Very good evening to everyone. So this is course for UPSC CSE examination, guys. And in this course, the theme is Let's Crack UPSC CSE. And today is very important and very interesting topic, that is art and culture. Art and culture ka jo bhi current affairs aapka last 1 year ke andar hai, right? I will cover that in utter detail, right? This course is for the prelims 2021, right? So kindly let me know that I am audible or not so that we can start, first of all. And second important thing is that if you want to crack UPSC combination, India's largest learning platform, that is an academy. You are at an academy platform, and then you have to click on the guest submission link that you will find on an academy website as well as an academy application. And after taking the submission, you will get following features like daily live classes, structure courses, live tests and quizzes, and unlimited access. These are the different features that are provided by the an academy, right? Kindly let me know that I am audible or not. Anybody in the class can let me know that I am audible or not. Can you start? Put in the class. Okay, fine. So before starting, I want to let you know that if you want to crack UPSC examination, and these are the different features that are provided by the an academy. Daily live classes will be there, structure courses will be there, live test and quizzes, and unlimited access. These are the different features, right? Apart from that, see, an academy is a big platform, and approximately 100 plus top educators are there on an academy. So these top educators will be in service of yours once you join the an academy plus, right? This is the plus charge sheet. For 1 year, it will cost you around 49,500. If you live DB code use karenge, you will get 10% discount. And after getting 10% discount, the effective fees will be 44,550. Still, this is 2 year, 3 year ke courses. Plus courses ke andar agar hum dekhenge, to this course for prelims as well as mains, as well as your prelims, mains, as well as your CSAT, and whole notes will be provided by the an academy. Okay, your your answer test series will be provided by the an academy, right? And notes and everything that is related these subjects will be provided by that. Apart from that, see, there is one more thing that is known as iconic submission. Iconic submission ka matlab kya hai? A team of mentors will be there along with the team of educators, right? Along with the team of educators, jaise ki hum keh sakte hain ki this team will provide you what? Personal guidance, test analysis, expert guidelines, study material, as well as study. Matlab one-to-one preparation will be provided by the an academy educators or an academy mentors. This is important. Apart from that, this is the option subscription, guys. You can see this one. For 1 year, it will cost you around 27,500. Live DB code use karke aap ye optional le sakte hain. This is separate for the optional. Optional ke liye separate hai. 10% discount will be available when you type the code live DB. Isi tarah se aap dekh sakte hain ki 80 test ki har saal 80 test ki kya hai, ek test series will be provided to the students, right? Aur iske andar hum dekhenge 50 prelims test as well as 30 mains test will be there, right? So this test is comprehensive test is there, right? Apart from that, agar aap optional subscription lete hain along with the GS subscription, theek hai, agar aap inka combo pack lete hain, to you will save 35, you will get 35% discount. Agar aap dekh rahe hain 10% aur discount hai, but ye limited offer hai. This is only for the limit. So matlab ab aapka fees aur bhi agar hum dekhenge effective discount jo hoga wo 45% discount ho chuka hai. Just imagine 45% discount for the 1 year. So 1 year ka subscription aap sirf aur sirf 49,680 rupees mein pa sakte hain. And this is the limited offer. Abhi ye limited offer hai that you have to understand. So aap ko 45% discount first time on an academy is provided to you, right? 14 July se pehle pehle aap subscription. Apart from that, ki agar dekhiye an academy ek promise kar raha hai aapko ki 14th July tak agar aap subscription lete hain, 1 year ka subscription lete hain, theek hai, to give 1 year extension if you do not clear the examination 2 year subscription. 2 year का सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो 1 year का एक्सटेंडेड सब्सक्रिप्शन. तो दिस इज द ब्यूटी ऑफ अन अकेडमी. 35% डिस्काउंट पहले दे रहे थे, अब अपन 45% डिस्काउंट देने लग गए हैं अन अकेडमी. कैन टेक द एंड दिस वन इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज 49,680 के अंदर तो आपका टेस्ट सीरीज है, 30,000 का टेस्ट सीरीज ही है, राइट? तो देखिए 14th जुलाई से नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं. यू कैन अवेल द बेनिफिट्स 14th जुलाई से और यू कैन टेक द सब्सक्रिप्शन बिफोर दैट. इसी तरह से आप देख रहे हैं अन अकेडमी अभी लोन भी प्रोवाइड कर रहा है एज वेल एज 20 बुक्स इज प्रोवाइडेड बाय द अन अकेडमी. दिस बुक्स विल बी एक्ट एज नोट्स फॉर यू, नोट्स, राइट? इसके बाद आपको कोई भी जो बेसिक बुक्स होती हैं वो खरीदने की जरूरत, राइट? फ्री टेस्ट सीरीज प्रोवाइडेड टू यू दो स्टूडेंट्स हु आर नॉट एबल टू टेक, राइट? चलिए
तो रिपोर्ट एंड विन फीचर, ये एक नया फीचर आया कि अगर आपको लगता है कोई भी एजुकेटर आपको इनअप्रोप्रिएट कंटेंट दिखता है वीडियो के अंदर, तो यू कैन रिपोर्ट, राइट। चलिए लेट्स स्टार्ट वन एंड लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट थिंग। फर्स्ट थिंग इज दिस वन, दिस इज इम्पॉर्टेंट, दैट गटका, कलारी पयाटू, थंगथा एंड मलखम्ब, इन चार स्पोर्ट्स, चार हम कहेंगे कि आर्ट्स के बारे में हम इसके अंदर पढ़ेंगे। दिस इज इम्पॉर्टेंट फॉर यू, एंड आर्ट एंड कल्चर का अपन ये स्टार्ट कर रहे हैं, बट बिफोर दैट प्लीज अंडरस्टैंड दैट कि आप शॉर्ट नोट्स बनाएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल शॉर्ट नोट्स विल बी देयर। सेकेंड इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट कि ये जो होगा इसका कंप्लीट रिवीजन आपको करना पड़ेगा, कंप्लीट रिवीजन करना पड़ेगा, कम से कम 2 बार आपको रिवीजन करना पड़ेगा आफ्टर द क्लास, राइट। थर्ड इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट कि कंप्लीट PDF विल बी प्रोवाइडेड टू यू वंस द क्लास एंडेड, कंप्लीट PDF विल बी प्रोवाइडेड, एवरीथिंग विल बी प्रोवाइडेड टू यू। एंड फोर्थ इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट ट्राई टू लर्न इट इन द क्लास, ठीक है। आई विल ट्राई टू मेक योर लाइफ एज इजी एज पॉसिबल, ठीक है। मैं रटवाने की कोशिश भी करूँगा इसमें आपको, बट आपको ये क्या है, आपको यहाँ पर ये समझ में आना है कि यहीं पर आपको पढ़ लेना है, राइट। फोर्थ इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट साउंड इज नॉट क्लियर, क्या बच्चों प्लीज लेट मी नो, प्लीज लेट मी नो साउंड इज नॉट क्लियर। Now am I audible completely? Please let me know. Sorry for the disturbance. Right? Anybody in the class can let me know that I am audible or not, so that we can start the lecture, guys. Anybody in the class? Sound is clear or not? Okay, fine. So first of all, we have to understand why in the news. ये news में क्यों है? News में क्या चीज़ है? पहले तो ये समझ लो। ये चार चीजें हैं: गटका, कलारी पयाटू, थंगथा एंड मलखम। ठीक है, ये चार चीजें news में थी। क्यों news में थी? Because Ministry of Youth Affairs and Sports recently included this thing in the Khelo India Youth Games 2021. Right? परफेक्ट फाइन, सो आई विल ट्राई टू मेक इट मोर लाउडेबल, राइट। आई विल ट्राई टू मेक इट मोर लाउड, राइट, नथिंग एल्स आई कैन डू, राइट। तो मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स, इन्होंने क्या करा है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स के अंदर गटका, कलारी पयाटू, थंगथा और मलखम, इन चार स्पोर्ट्स को डाला है, तो इनके बारे में हमको पढ़ना इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सबसे पहले गटका, गटका का मतलब क्या है, गटकना, गटकते क्या है अपन, लस्सी को गटकते हैं बच्चों, ठीक है, लस्सी को गटकते हैं। और ये देखो, इसको इससे याद करना है, गटका का मतलब लस्सी, और लस्सी कहाँ पर पीते हैं, पंजाब के अंदर। तो सबसे पहले ये समझो, गटका ओरिजिनेट फ्रॉम द स्टेट ऑफ पंजाब। आज का लेक्चर बहुत मस्त होने वाला है आपको, जो पता नहीं चलेगा कब 3 आवर्स चलेगा, दिस इज माई पर्सनल गारंटी, राइट। जो भी जिसको भी वॉइस कोई भी वॉइस का प्रॉब्लम है तो प्लीज आप कुछ यूज कर लीजिए अपने हेडफोन्स और ये सब, ठीक है, टू एंजॉय इट, ओके। फाइन, सो लेट्स अंडरस्टैंड द गटका। गटका क्या है, गटका एक स्टेट ऑफ पंजाब का एक क्या है, एक तरह से हम देखेंगे फाइटिंग स्टाइल है, राइट। और ये ट्रेडिशनल फाइटिंग स्टाइल है जो निहांग सिख वॉरियर्स जो है ना, उन्होंने यूज करा था। निहांग सिख वॉरियर्स कौन है, आपने देखा होगा कई कई मूवीज के अंदर इस तरह की पगड़ी बांध के सिख होते हैं, ठीक है। तो दिस आर नोन एज निहांग सिख्स, ठीक है। और इस निहांग सिख्स ने क्या है कि ये गटका एक फाइटिंग स्टाइल है जो कि अपना क्या है, गटका फाइटिंग स्टाइल है जो कि इन्होंने ट्रेडिशनली डेवलप करी थी, बोथ एज सेल्फ डिफेंस एंड एज वेल एज स्पोर्ट्स, खेलने के लिए भी और सेल्फ डिफेंस के लिए भी, राइट, ठीक है। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट कि दिस वन, गटका इज बिलीव टू हैव ओरिजिनेटेड बाय द सिक्स्थ गुरु। अब ये आपको लिखना है सिक्स्थ गुरु, तो फिफ्थ गुरु लिख देंगे, हर गोबिंद इज द सिक्स्थ गुरु, ठीक है। अडॉप्ट ए कृपान फॉर द सेल्फ डिफेंस ड्यूरिंग द मुगल एरा, मुगल से लड़ने के लिए उन्होंने क्या करा था, कृपान लिया था, तब गटका वॉज इन द इन ओरिजिनेटेड एट दैट टाइम, है ना। तो गटका का ओरिजिनेशन कब हुआ है, जब सिक्स्थ गुरु जैसे दैट इज हर गोबिंद उन्होंने डिसाइड करा कि हर हर महादेव हमें क्या करना है, हमें लड़ना है किससे, मुगल एरा से, ठीक है। और कृपाण वो रहने लग गए, तो हर हर महादेव करके ये लड़ रहे थे, इससे आपको याद करना है हर गोबिंद, ठीक है। सिक्स्थ गुरु है, सिक्स्थ गुरु हर गोबिंद, गटका पंजाब, ये आपको याद रखना है। और ये स्टार्ट हुआ था किसके अगेंस्ट में, मुगल इरा के अगेंस्ट, ठीक है, मुगल
साम्राज्य के अगेंस्ट में, राइट। तो गटका क्या है, इट वॉज अर्लियर कन्फाइंड टू द गुरुद्वारास, नगर कीर्तन, अखाड़ास, ठीक है, बट नाउ इट फाइंड प्रेजेंस इन द स्पोर्ट्स कैटेगरी आफ्टर द फॉर्मेशन ऑफ गटका फेडरेशन ऑफ इंडिया इन 2008 के अंदर ये स्पोर्ट्स की तरह अपन खेलने लग गए। देखिए ये बच्चे सारे स्पोर्ट्स खेल रहे हैं, यहाँ पे कहीं लड़ाई नहीं हो रही, पर पहले स्टार्टिंग के अंदर अखाड़ास के अंदर, नगर कीर्तन के अंदर, गुरुद्वारा के अंदर इसको यूज किया जाता था, फिर उधर से बाहर निकल कर आया, अब दिस इज फेमस थिंग, राइट। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थंगथा। थंगथा क्या है, देखो ठंग को याद रखो, ठग, ठग से। अब ठगता कौन है ये बताओ, कौन किसको क्यों ठगता है, कोई किसी को क्यों ठगता है, बिकॉज ऑफ द मणि और मणिपुर, लो हो गया यार, थंगथा किसके अंदर है, मणिपुर के अंदर है, राइट। मणिपुर का मार्शल आर्ट है। थंग का मतलब क्या होता है, स्वॉर्ड, और टा का मतलब स्पीयर, ठीक है। तो आप देख सकते हैं स्वॉर्ड, यहाँ पे आपको स्वॉर्ड दिख रही होगी, दूसरी चीज जो है ना ये जो है ढाल, ये दिख रहा होगा, राइट। थंगता इस तरह से आर प्राइमरी वेपन्स, द एक्सरसाइजेस, मूवमेंट्स एंड फाइटिंग स्टाइल्स आर मीन टू इंस्टिल डिसिप्लिन, ये डिसिप्लिन मेंटेन करने के लिए, प्लस टू सेफ गार्ड द वीमेन। और आप देखेंगे कि ये थंगता जो है जनरली वीमेन ही परफॉर्म करती हैं, ठीक है। मार्शल आर्ट फॉर्म है मणिपुर का, थंग का मतलब स्वॉर्ड, टा का मतलब स्पीयर, ठीक है। सेल्फ कॉन्फिडेंस के लिए, सेफ गार्ड वीमेन्स के लिए, राइट, रेस्पेक्ट एल्डर्स और टू फाइट फॉर द किंगडम्स, किंगडम की फाइट के लिए, किंगडम को जीतने के लिए और किंगडम का रक्षा करने के लिए, सॉरी, दैट वाज द वाज मेन एम ऑफ द थंगता, राइट। नेक्स्ट इज कलारी पयाटू। कलारी पयाटू आपने सुना होगा, के फॉर कलारी, के फॉर केरला, ठीक है, केरला में ओरिजिनेट होती है। तो हमको ये याद रखना है कि कहाँ कहाँ ओरिजिनेट होती है और कब कहाँ कहाँ ये ओरिजिनेट हुई है और किस किस रीजन के अंदर दिस आर फेमस, राइट। कलारी पयाटू ऑल्सो नोन एज सिंपली कलारी इज एन इंडियन मार्शल आर्ट दैट ओरिजिनेटेड इन द मॉडर्न डे केरला, केरला के अंदर, मॉडर्न डे केरला के अंदर ये है, राइट। This is clear? It is believed to be the oldest surviving martial art in the India. सबसे पुरानी surviving martial art है वो कलारीपयट्टू है, right? Next important thing is that the place where this martial art is practiced is known as कलारी। कलारी का मतलब क्या है कि जहां पर ये martial art होता है, जैसे जिम हो गया, ठीक है। तो कलारी का अगर मलयालम वर्ड देखेंगे तो जिम ही होता है, जिमनेजियम, ठीक है। कलारी का अगर मलयालम पार्ट देखेंगे तो कलारी लिटरली मीन्स थ्रेशिंग फ्लोर और बैटल फील्ड। The word Kalari first appeared in the Tamil Sangam literature to describe both a battlefield and the combat. ठीक है, आई होप कलारी पयाटू आपको क्लियर है। कलारी पयाटू केरला का मार्शल आर्ट का ये क्या है, मार्शल आर्ट का, मार्शल आर्ट है, राइट, केरला के अंदर मार्शल आर्ट है जो बहुत ही पुराना है, राइट। इट हैज बीन प्रिजर्व फॉर मेनी सेंचुरीज फॉलोइंग द ट्रेडिशन ऑफ गुरु शिष्य परंपरा। गुरु शिष्य परंपरा क्या होता है, गुरु है, गुरु ने शिष्य को कुछ बताया एंड देन शिष्य ने आगे इसको ट्रांसफर कर दिया, शिष्य किसी का गुरु बन गया और उसने आगे ट्रांसफर कर दिया, इसको बोला जाता है गुरु शिष्य परंपरा। गुरु से शिष्य, शिष्य से दूसरे शिष्य, और इस तरह से ये क्या हो रहा है, शिष्य एक दिन क्या हो जाएगा, गुरु बन जाएगा और दूसरे शिष्यों तक पहुंचाएगा कि मेरे गुरु ने मेरे को क्या सिखाया है। तो दैट इज नोन एज गुरु शिष्य परंपरा। इट इज होलिस्टिक आर्ट एंड नॉट ओनली होलिस्टिक आर्ट एंड नॉट ओनली हर्ट नो हाउ टू हर्ट बट हाउ टू हील भी है इसके अंदर, राइट। हाँ, पीडीएफ मिलेगा, टेक रिकॉर्ड्स, डोंट यू वरी अबाउट दिस वन, ठीक है, डोंट गेट डिस्टर्ब, पीडीएफ मिलेगा, जरूर मिलेगा। Is this clear? Please don't do that one. That what you are saying, please don't do that. And PDF मिलेगा, don't worry about this one. चलिए, कलारी पयाटू, I think this is clear to everyone. It is a holistic art that not only knows how to hurt others but also know how to heal. कैसे heal किया जाता है, पर कैसे hurt किया जाता है यही नहीं, but कैसे heal किया जाता है ये भी सिखाया जाता है। So that is कलारी पयाटू. Next was मलखम्ब। मलखम्ब का मतलब क्या होता है, खम का मतलब है खंबा, ठीक है। मलखम का मतलब खंबा है। तो ग्रेविटी के अगेंस्ट में देखो, इस संसार में अगर एक फोर्स है जो कि परमानेंट फोर्स है, दैट इज फोर्स ऑफ ग्रेविटी। तो ग्रेविटी से लड़ रहे हैं इसके अंदर, मलखम का मतलब क्या है, ग्रेविटी से हम लड़ रहे हैं। तो ग्रेविटी से कैसे लड़ रहे हैं, पोल के ऊपर, पोल के ऊपर लटक कर। अब पोल के ऊपर इस तरह से लटकेंगे जिससे क्या होगा कि ग्रेविटी के अगेंस्ट में वर्क करेगा, राइट। ग्रेविटी के अगेंस्ट में हम लड़ रहे हैं किसी तरह, दैट इज नोन एज मलखम्ब। इज वन ऑफ द फ्यू गेम्स दैट प्लेड अगेंस्ट द ग्रेविटी, ठीक है। अब देखो जैसे ये आदमी लटक गया, ये बच्चा लटका हुआ है, राइट, लटका हुआ, कैसे लटका हुआ, इतने अच्छे से इसने अपना पोस्चर बना रखा है, ठीक है, और इट रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ स्टैमिना, बहुत सारा स्टैमिना चाहिए इसको, तभी जाकर ऐसा हो सकता है, राइट। इज दिस क्लियर? नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट की स्टैमिना एंड बेटर हेल्थ, टू डेवलप स्पीड, स्टैमिना एंड बेटर हेल्थ, इसके लिए द नेम डेराइव्स फ्रॉम द पोल यूज्ड बाय द रेसलर्स फॉर प्रैक्टिसिंग देयर स्किल्स। पोल के ऊपर रेसलर अपनी स्किल्स की प्रैक्टिस। मलखम हैज डेवलप एन आइडेंटिटी दैट इज सेपरेट फ्रॉम द रेसलिंग ऑफ द कुश्ती। अब देखो ये ऐसे लटक गए हैं, ठीक है, इस पोल, ऐसे लटकना कितना ज्यादा स्टेमिना और कितना ज्यादा प्रैक्टिस,
कितनी देर तक ये लटक पाता है अगेंस्ट द ग्रेविटी, दैट विल डिफाइन दैट ही इज द विनर और नॉट, है ना, ही इज द फर्स्ट रैंक और नॉट, राइट। वर्ड मल मीन्स रेसलर एंड एथलीट इन द संस्कृत, एंड खम्भ मीन्स वाट, पोल, राइट। खम्भ का मतलब होता है पोल, मल का मतलब होता है रेसलर। तो मल्लखम्भ, मल्लखम्भ का मतलब क्या है, एक रेसलर है जो कि पोल पे लटका हुआ है, इस तरह से लटका हुआ है, कभी इस तरह से लटक जाते हैं, कभी इस तरह से, या फिर आप देखेंगे तो इस तरह से। इन सब के लिए कितना स्टैमिना चाहिए, कितना प्रैक्टिस चाहिए, आप सोच कर देख सकते हैं, राइट। देयरफॉर मल्लखम्भ हैज कम टू बी नोन एज रेसलिंग अगेंस्ट अ पोल, जो जितनी ज्यादातर देर तक लटका रहेगा वो विनर होगा, ये समझ ही रहे हैं। देयर आर टू अदर मल्लखम्भ स्टाइल सच एज रोप मल्लखम्भ एंड हैंगिंग मल्लखम्भ। रोप मल्लखम्भ और हैंगिंग मल्लखम्भ भी होता है, जिसके ऊपर रोप के ऊपर आप रोप इस पे लटका कर आप उससे क्या होता है रोप से लटकते हैं, और हैंगिंग मल्लखम्भ ये भी इस तरह से होता है, राइट। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन व्हाट इज दिस ऑल अबाउट। अब ये मल्लखम्भ कब स्टार्ट हुआ था, देखिए मेंशन ऑफ द रेसलर एक्सरसाइजिंग वुडन पोल्स इज फाउंड इन द मानाशूलास, ठीक है। मानाशूलास कौन है, जो कि रिटन बाय द चौलक्या, चौलक्या ने इनको लिखा हुआ है। तो हम ये समझ गए मल्लखम्भ क्या है, भैया खंभे के ऊपर लटकना है, रेसलर जो है खंभे पे लटक जाता है, अलग अलग तरीके से लटकता है, कभी ऐसे लटक जाएगा, कभी ऐसे लटक, ऐसे लटक, ठीक है। और इसके अंदर ये देखा जाता है कि कौन कितनी देर तक लटका जाता है, ठीक है, और ये भी देखा जाता है ग्रेविटी के अगेंस्ट में किस तरह से ये कर रहा है। तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा स्टैमिना, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस, ये सब चीज़ें चाहिए होती है, ओके। चलिए, इट वॉज रिवाइव्ड लेट इन द 19th सेंचुरी बाय बलम भट्ट दादा देवधर, फिजिकल इंस्ट्रक्टर ऑफ बाजीराव पेशवा, ठीक है। इतना नहीं याद करना, बस आपको पता जाएगा मल्लखम्भ किससे रिलेटेड, तो आप समझा देंगे कि इस तरह का ये किस, राइट। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। नेक्स्ट इज मोहिनीअट्टम। मोहिनीअट्टम अपन पढ़ रहे हैं, ये क्यों पढ़ रहे हैं, बिकॉज देखिए 6000 डांसर ने परफॉर्म करा एक साथ मोहिनीअट्टम, और गिनीज बुक रिकॉर्ड में इनका नाम आ गया। अब इनकी सबके आप ड्रेस देखिए, ठीक है, दिस ड्रेस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कॉस्ट्यूम इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन दिस डांस, वन ऑफ द क्लासिकल डांस। अगर इनकी ड्रेस देखेंगे, दिस इज जुरापिन, जुरापिन जिसको जुड़ा बोलते हैं, ठीक है, जुरापिन, ठीक है। दिस इज व्हाट, दिस इज एम्ब्रॉयडरी, गोल्डन एम्ब्रॉयडरी, ठीक है। दिस इज व्हाट, दिस इज घुंघरू, घुंघरू, और बहुत सारा गोल्ड भी यूज हो रहा है, अगर आप देख रहे हैं तो जगह जगह पे गोल्ड भी यूज कर रहा है, ठीक है, जुरापिन, घुंघरू। और ये देखिए कि एक पोस्चर बना रखा है इन्होंने इस तरह से, दिस इज अ पोस्चर, इसमें आप हाथ को देखें इनके, तो हाथ के अंदर मुद्राएं बनी हुई है, ठीक है, और इस दिस मुद्रा सिग्निफाइज समथिंग, ठीक है, ये हस्त मुद्राएं बोली जाती है, इसको बोला जाता है हस्त मुद्राएं, राइट। What it is known as is that कि it is known as हस्तमुद्रा, हस्तमुद्रा इसको बोला जाता है, राइट। तो देखिए, इट इज ऑफ स्पेशल इंपॉर्टेंस, कॉस्ट्यूम जो है ना बहुत स्पेशल इंपॉर्टेंस में है, मोहिनीअट्टम एंड व्हाइट एंड ऑफ व्हाइट बींग द प्रिंसिपल कलर, प्रिंसिपल कलर क्या है, व्हाइट और ऑफ व्हाइट, एंड प्रेजेंस ऑफ गोल्डन कलर ब्रोकरेट डिजाइन, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे आप गोल्डन कलर की ब्रोकरेट डिजाइन इज देयर, ठीक है। देयर इज नो एलोबरेट फेशियल मेकअप, कोई एलोबरेट फेशियल मेकअप नहीं यहाँ पे। डांसर वियर्स अ लेदर स्ट्रैप विद बेल्स घुंघरूज ऑन हर, आई थिंक नाउ द वॉइस इज क्लियर, राइट। अब मैंने कुछ करा इसके अंदर थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करा, प्लीज लेट मी नो दैट वॉइस इज क्लियर और नॉट। वॉइस इज क्लियर, ये टेक्निकल एरर से प्रॉब्लम कर, क्लियर है, ओके। तो मोहिनीअट्टम, मोहिनीअट्टम के अंदर कॉस्ट्यूम बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप देखेंगे ऑफ व्हाइट और व्हाइट तो ड्रेस होती है, प्रिंसिपल कलर होता है, और एलोबरेट फेशियल मेकअप इज देयर, ठीक है, एलोबरेट फेशियल मेकअप इज देयर। द डांसर वियर ए लेदर स्ट्रिप विद द बेल्स ऑन हर एंकल्स, ठीक है। दिस इज नोन एज व्हाट, दिस इज नोन एज मोहिनीअट्टम कॉस्ट्यूम, इसको मोहिनीअट्टम कॉस्ट्यूम बोलते हैं, राइट। इसके बाद क्या है, मोहिनीअट्टम जनरली नरेट्स द स्टोरी ऑफ फेमाइन डांस ऑफ द विष्णु, विष्णु जो है ना उनका फेमाइन डांस है ये, राइट। तो विष्णु क्या है, अवतार लेकर आए मोहिनी के रूप में, ठीक है, मोहिनी यार, राइट। एंड रेफरेंस ऑफ मोहिनीअट्टम कैन बी फाउंड इन द टेक्स्ट व्यवहार माला और गोश्यात्र, तो ऐसे समझो कि मोहिनी नाम की लड़की थी, ठीक है, वो एक्चुअल में थी नहीं, खुद बन के आई थी वो, ठीक है, विष्णु भगवान बनकर आए थे मोहिनी बनकर, ठीक है, फॉर ए टाइम बिंग। और उसका व्यवहार जो था ना सबसे अच्छा था, व्यवहार सबसे अच्छा था उनका, राइट। तो व्यवहार माला ये आप समझ रहे हैं, और गोश्यात्रा ये समझ जाएंगे, गोश मतलब गोश्त, ऐसे याद कर लेना मोहिनीअट्टम आपको इसका। एक दीपिका एक फ्रेंड भी थी, दीपिका हस्त लक्षण दीपिका, ठीक है, दीपिका नाम की एक फ्रेंड भी थी, राइट। तो देखिए हस्त लक्षण दीपिका, जिसके अंदर 24 हैंड गेस्चर मुद्राएं, हाथ की मुद्राएं, हस्त मुद्राएं दे रखी हैं हस्त लक्षण दीपिका के अंदर। यू आर आल्सो बोरोड फ्रॉम द नाट्यशास्त्र, अभिनय दर्पण एंड बलराम भारतम, ठीक है, इनसे भी डेराइव होके, इनसे भी बोरोड कर रखे। हस्त लक्षण दीपिका इज द बुक दैट यू हैव टू रिमेंबर,
विद द मोहिनीअट्टम, मोहिनीअट्टम डांस से आपको इसको रिलेट करना है, ठीक है। इज दिस क्लियर? तो देखिए ये क्या है, ये डांस है। अब इस डांस को अगर आप देखेंगे तो इस डांस के अंदर सबसे पहले तो देखो हाथों की मुद्रा है, ठीक है। पहले दूसरा देखो कि सर कितना गोल्ड लटका रखा है सर इन लोगों ने, ठीक है। तीसरा देखो जुरापिन, ठीक है, जुरापिन आप देख रहे हैं ऊपर, ठीक है। और आप इनका मूवमेंट देखो, दैट इज मूवमेंट इज सो डेलिकेट, देखिए कितना एक अब्रप्ट जर्क नहीं है कहीं पर, और बहुत ही अच्छे से ये मूवमेंट कर रही है, ठीक है। अगर आप देखें, इट इज करेक्टराइज बाय द ग्रेसफुल स्विंग बॉडी मूवमेंट, ठीक है, विद नो अब्रप्ट जर्क्स और सडन लीप्स, ठीक है। इट लेज इम्फेसिस ऑन द एक्टिंग, एक्टिंग के अंदर ज्यादा इम्फेसिस करती है, वेयर द डांस आइडेंटिफाई इटसेल्फ विद द करेक्टर्स, जिसके अंदर डांस के अंदर जो करेक्टर होता है वो अपन यूज करते हैं डांस का, राइट। डांस में जो करेक्टर होता है वो अपन इसके अंदर उसके ऊपर ये एक्टिंग करती है, राइट। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। तो दिस इज अबाउट द मोहिनीअट्टम, अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डांस, क्लासिकल डांस ऑफ केरला, राइट। नेक्स्ट इज पयानूर। पयानूर क्या है? केरला प्लान्स टू सेटअप महात्मा गांधी स्मृति म्यूजियम एट पयानूर। पयानूर एक जगह का नाम है, ठीक है, एंड दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। गांधी जी ने यहाँ पर कुछ इवेंट्स करे थे और ये फ्रीडम स्ट्रगल के अंदर इसमें कोई कुछ इवेंट्स हुए थे जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्रीडम स्ट्रगल पॉइंट ऑफ व्यू पयानूर इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। सबसे पहले इसका देखते हैं कहाँ क्या क्या हुआ है इसके अंदर। साइमन कमीशन प्रोटेस्ट हुआ है 1928 के अंदर, पहली चीज। सत्याग्रह, साल्ट सत्याग्रह 1930 के अंदर अंडर द लीडरशिप ऑफ केरला गांधी, जिसको के केलापन बोलते हैं अपन, ठीक है। पयानूर के अंदर क्या है, के केलापन नाम से है ना, पयानूर जब नाम सुनोगे ना तो ये है ना फ्रूट्स के लिए बहुत फेमस है, ठीक है, ऐसे याद कर लो, ठीक है। तो एक तो केला का फ्रूट है, केला का मतलब कि केलापन पयानूर के अंदर है, उनको केरला गांधी भी बोलते थे। उन्होंने साल्ट सत्याग्रह के अंदर बहुत अच्छी भूमिका निभाई थी। साय प्रोसेशन ऑफ 33 सत्याग्रहीज फ्रॉम कोझिकोड़े टू पयानूर, राइट। सेकेंड इज दैट्स वाई इट इज नोन एज सेकेंड बरदोली, इसको सेकेंड बरदोली भी बोलते हैं। तो पयानूर को सेकेंड बरदोली बोलते हैं, ठीक है। तो ये समझ में आ गया, फ्रूट से आप केला याद रख लेना, केला से केलापन, ठीक है, क्योंकि फ्रूट एक और आने वाला है वो मैं आपको बताऊंगा, मैंगो फ्रूट, ठीक है। ही प्लांटेड, मतलब गांधी जी का यहाँ पे बहुत अच्छा सिग्निफिकेंस है, और उन्होंने मैंगो ट्री प्लांट करा था इन इस आश्रम, विच स्टिल थ्राइव्स एट दैट साइट, अभी भी है उसमें, अभी भी आम के पेड़ के अंदर आम के फल आते हैं, ठीक है। तो गांधी जी के कर कलमों से ये पेड़ लगाया गया था, मैंगो ट्री लगाया गया था पयानूर के अंदर, ठीक है। तो आई होप दिस इज क्लियर। एक तो केलापन याद रखना है आपको, एक मैंगो ट्री लगाया था गांधी जी ने, ये याद रखना है, ठीक है। और यहाँ पे एंटी अनटचेबिलिटी मूवमेंट हुआ था, इसको सेकंड बरदोली भी बोलते हैं, सेकंड बरदोली गाइज, सेकंड बरदोली इज देयर इज द नेम, ठीक है, सेकंड बरदोली भी बोलते हैं पयानूर को, राइट। आई होप दिस इज क्लियर, क्लियर है गाइज। चलिए नेक्स्ट इज दाराशिको। दाराशिको क्या है कि अभी न्यूज में क्यों है, देखिए एक जो है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, उन्होंने अभी ये करा है कि आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से बोला है टू लोकेट द ग्रेव ऑफ द मुगल प्रिंस। मुगल प्रिंस थे दाराशिको, दाराशिको का क्या करें, ग्रेव मतलब ग्रेव का मतलब कब्र उनकी ढूंढी जाए, ठीक है। अब ऐसा क्यों ढूंढ रहे हैं इनकी कब्र, दैट आई विल लेट यू नो, राइट। तो देखिए सबसे पहले इनका ये है कि ये एल्डेस्ट सन थे शाहजहाँ के, और शाहजहाँ के बहुत ही प्रिय बेटे थे शाहजहाँ। शाहजहाँ ऐसे बोलते थे कि भाई देखो तुम राजा बनोगे और राजा बन के प्रजा को सेकुलरिज्म सिखाना, ठीक है। मतलब ये एक ऐसा राजा थे, ये एक ऐसे पर्सन थे दाराशिको, जो कि क्या करते थे सारे रिलीजन को के अंदर कुछ ना कुछ कॉमनलिटीज ढूंढने की कोशिश करते थे, ठीक है। बहुत सारी लैंग्वेज की ज्ञाता, ठीक है, बहुत सारी लैंग्वेज इनको आती थी, राइट। और ये बहुत सारी कॉमनलिटीज ढूंढने की कोशिश करते थे रिलीजन के बीच में। एक मॉडर्न थिंकर थे, मॉडर्न थिंकर, मॉडर्न थिंकर। बट जब ये बात औरंगजेब को पता चलेगी कि पिताजी को पसंद है कौन, मेरा बड़ा भाई, तो औरंगजेब विल किल दिस पर्सन, ठीक है, और दाराशिको को औरंगजेब मार देंगे, राइट। और इसके अंदर औरंगजेब और उनके भाइयों के बीच में जो युद्ध हुआ था, ठीक है, सारे भाई आपस में लड़े थे कि कौन जीतता है देखते हैं, ठीक है, इसको बोलते हैं बैटल ऑफ समूग्रह, बैटल ऑफ समूग्रह, ठीक है। तो इसके अंदर लास्ट के अंदर फिर औरंगजेब जीते थे और वो किंग बन गए थे। तो बैटल ऑफ समूग्रह के अंदर इनकी डेथ हो गई थी, राइट। ही वॉज द एल्डेस्ट सन ऑफ शाहजहाँ, ये आपको याद रखना है। बैटल ऑफ समूग्रह के अंदर इनकी डेथ हो गई थी। ही वॉज किल्ड आफ्टर लूजिंग द वॉर ऑफ सक्सेशन अगेंस्ट हिज ब्रदर औरंगजेब। औरंगजेब के अगेंस्ट में लड़ते लड़ते क्या हुए थे, इनकी डेथ हो गई, राइट। ही इज डिस्क्राइब्ड एज ए लिबरल मुस्लिम, लिबरल मुस्लिम बोला जाता है इनको, हु ट्राइड टू फाइंड द कॉमनलिटीज बिटवीन द हिंदू एंड द इस्लामिक ट्रेडिशन। हिंदू ट्रेडिशन और इस्लामिक ट्रेडिशन के बीच में क्या करने की कोशिश की थी इन्होंने, कॉमनलिटीज निकालने की कोशिश की थी। क्या होगा कॉमनलिटीज से, देखो बच्चों कॉमनलिटीज निकल जाती है तो ऐसा लगता है कि अपना सा ही है,
और इसके अंदर फिर आती है हिंदू मुस्लिम यूनिटी। तो दारा शिकोह को क्या क्या है, कॉमनिटीज निकालने की कोशिश कर रहे हैं, लिबरल मुस्लिम है राइट। ये ट्रांसलेटेड इनटू पर्शियन द भगवद गीता, भगवद गीता को पकड़ा और पर्शियन में ट्रांसलेट कर दिया। एंड 52 उपनिषद, देखो कितना खाली टाइम था राइट उस टाइम पर राइट। अकॉर्डिंग टू शाहजहां नामा, आफ्टर औरंगजेब डिफीटेड दारा शिकोह, हिज हेड वॉज कट ऑफ। देखिए क्या करा, दारा शिकोह का हेड को कट करा और उसको ले जाकर आगरा फोर्ट में लेकर गए, जबकि टॉर्सो मतलब धड़ जो है वो कहाँ डाला, हुमायूं टॉम में। अब समझ में आया क्यों आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर कह रहा है कि भाई को ढूंढो कहाँ पर उसका धड़ है, कहाँ पर उसका सिर है, ये ढूंढो उसको ठीक है। वन ऑफ द ग्रेटेस्ट फ्री थिंकर ऑफ दैट टाइम, बहुत बड़े ग्रेटेस्ट फ्री थिंकर थे ठीक है उस समय के, जब उस समय जब औरंगजेब का टाइम, सोच कर देखो कि कितना सेकुलरिज्म के अगेंस्ट में और कितना ज़्यादा इनटॉलरेंस था सोसाइटी के अंदर राइट। तो उस टाइम पे दारा शिकोह जो पर्सन थे वो बहुत ही ज़्यादा क्या है, फ्री थिंकर थे राइट। और ऐसा माना जाता है कि अगर मान लो दारा शिकोह अगर बनते वहाँ पे मुगल एम्परर ठीक है इंस्टेड ऑफ औरंगजेब, तो चीज़ें और अलग तरह से होती इंडिया के अंदर राइट। तो देखिए दारा शिकोह ने मजमा उल बहरीन ये बुक भी लिखी है, द कन्फ्लुएंस ऑफ टू सी, मतलब वेदांता और सूफिज्म, दो सी है समुंदर है इनके अंदर, गहराई इतनी है जितनी समुंदर के अंदर गहराई है वेदांता और सूफिज्म के अंदर। तो इन दोनों को मिला, कन्फ्लुएंस ऑफ टू सीज का मतलब क्या है, इन दोनों के अंदर कॉमनिटीज ढूंढने के ऊपर मजमा उल बहरीन नाम की बुक इन्होंने राइट। इसी तरह से इटालियन ट्रैवलर जो थे निकोलो मानोकी ठीक है, हैज रिटन डाउन द डिटेल्स ऑफ द दारा शिकोह डेथ इन हिज बुक ट्रैवल्स ऑफ मानोकी ठीक है। तो ये इनके टाइम के थे, तो इज कंटेम्प्रेरी टू द दारा शिकोह, ऐसे आपको इसके अंदर याद रखना है राइट। चले आगे, नेक्स्ट इज मोनपा हैंडमेड पेपर। मोनपा हैंडमेड पेपर क्या है, ये देखिए अभी अरुणाचल प्रदेश ने कहा है कि अरुणाचल प्रदेश की गवर्नमेंट ने कहा है कि अभी हम क्या करेंगे, इसको वापस से रिवाइव करा जाएगा ठीक है। और रिवाइव कौन करेगा, खादी एंड विलेज इंडस्ट्रियल कमीशन KVIC इसको वापस से रिवाइव करेगा। क्या था ये मोनपा हैंड पेपर, आपको नाम से पता चल रहा होगा, मोनपा नाम का एक हैंडमेड पेपर होता था, अब लोगों ने इसको छोड़ दिया। पहले इसको एक तरह से कल्चर की तरह माना जाता था कि मोनपा के अंदर हैंड पेपर ठीक है, दिस इज इन द अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश का एक कल्चर माना जाता था इस पेपर को बना राइट। तो आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन कि द फाइन टेक्सचर्ड हैंडमेड पेपर विच इज मोंग शुंगू इन द लोकल डायलैक्ट, लोकल डायलैक्ट के अंदर इसको क्या बोलते हैं, मोंग शुंगू ठीक है, इज इंटीग्रल टू वाइब्रेंट कल्चर ऑफ द लोकल ट्राइब्स इन तवांग ठीक है। द पेपर हैज ग्रेट हिस्टोरिकल एंड रिलीजियस सिग्निफिकेंस, हिस्टोरिकल और रिलीजियस सिग्निफिकेंस है, एज इट इज ए पेपर यूज फॉर द राइटिंग बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर्स एंड हिम इन द मॉनेस्ट्रीज के अंदर बुद्ध के स्क्रिप्चर और बुद्ध के हिम्स लिखने के काम में आता था ये पेपर, इसका ये रिलीजियस सिग्निफिकेंस ठीक है। मोनपा हैंड पेपर इज मेड फ्रॉम द बार्क ऑफ द लोकल ट्री कॉल्ड द सुगुशेंग नाम के लोकल ट्री के बाग से, बाग समझते हैं लोकल ट्री के बाग से बनता है ये, विच हैज मेडिसिनल वैल्यू ऑल्सो, इसकी मेडिसिनल वैल्यू भी है राइट। इज दिस क्लियर, आर्ट ऑफ मेकिंग मोनपा पेपर ओरिजिनेटेड ओवर थाउजेंड ईयर्स तक ओरिजिनेट हुआ था, ग्रेजुअली द आर्ट बिकम एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ लोकल कस्टम एंड कल्चर इन त्वांग इन अरुणाचल प्रदेश ठीक है। और त्वांग इसके लिए फेमस हो गया, त्वांग ठीक है किसके लिए, मोनपा हैंडमेड पेपर। अभी क्या है, मोनपा हैंडमेड पेपर की इंडस्ट्री डिसअपीयर्ड हो गई, तो वापस से इसको रिवाइव अपन को करना है राइट। दिस इज अबाउट द मोनपा हैंडमेड पेपर ठीक है। तो मोनपा मतलब क्या है, अरुणाचल प्रदेश, अरुणा नाम की लड़की थी ठीक है, वो क्या करती थी, एक पेपर बनाती थी, हैंडमेड पेपर बनाती थी, हैंडमेड पेपर, और उसके अंदर क्या करती थी, उसके अंदर स्क्रिप्चर्स लिखती थी, किसकी स्क्रिप्चर लिखती थी, बुद्ध की स्क्रिप्चर्स लिखती थी, बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर। तो इट इज रिलीजियसली लिंक्ड विद द बुद्धिज्म, रिलीजियसली लिंक्ड विद द बुद्धिज्म राइट। आई होप दिस इज क्लियर। अब चलो पढ़ते हैं अपन, नेक्स्ट इज हॉर्नबिल्स, हॉर्नबिल्स के बारे में पढ़ते हैं और इसके अंदर अपन कुछ कल्चर के बारे में पढ़ेंगे राइट। हॉर्नबिल्स क्या है, देखिए ऐसी जो ये चिड़िया होती है इसको अपन हॉर्नबिल बोलते हैं। स्टडी बेस्ड ऑन द सैटेलाइट डेटा हैज इंडिकेटेड अ हाई रेट ऑफ डिफॉरेस्टेशन इन मेजर हॉर्नबिल हैबिटाट्स, मेजर हॉर्नबिल हैबिटाट्स के अंदर अगर हम देखें तो हाई रेट ऑफ डिफॉरेस्टेशन है, जिसके कारण क्या है, जिसके कारण इनका हैबिटाट लॉस होता रहा है ठीक है। डिफॉरेस्टेशन के कारण हॉर्नबिल्स का हैबिटाट जो है वो लॉस होता जा रहा है अरुणाचल प्रदेश के अंदर और आसाम के अंदर, ऐसा एक सैटेलाइट डेटा ने बताया राइट। हॉर्नबिल्स क्या है, अ फैमिली ऑफ बर्ड्स फाउंड ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल अफ्रीका, अफ्रीका और एशिया के अंदर, ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल अफ्रीका और एशिया के अंदर ये पाए जाते हैं ठीक है। इंडिया इज द होम ऑफ 9 स्पीसीज ऑफ द हॉर्न,
और यहाँ पे 9 स्पीसीज मिलती है। हॉर्नबिल एक क्या है, एक बर्ड का जनरल नाम है जिसके अंदर बहुत सारी स्पीसीज होती हैं, ठीक है। और स्पीसीज जो है हमारे यहाँ पे 9 तरह की हॉर्नबिल की स्पीसीज। नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है द हाईएस्ट डाइवर्सिटी ऑफ द हॉर्नबिल विद इन द इंडिया। नॉर्थ ईस्ट रीजन के अंदर सबसे ज़्यादा हॉर्नबिल्स मिलते हैं। ग्रेटेस्ट हॉर्नबिल इज द स्टेट बर्ड ऑफ द अरुणाचल प्रदेश एंड द केरला। ग्रेट हॉर्नबिल जो है वो क्या है, अरुणाचल प्रदेश और केरला की स्टेट बर्ड है। तो आपको ये याद रखना है, ग्रेट हॉर्नबिल जो है अरुणाचल प्रदेश और केरला की क्या है, एक तरह से स्टेट बर्ड है। तो आप कैसे याद रखोगे इसको, रूना नाम की लड़की थी, अगेन एक रेस्टोरेंट में गई, होटल में करेला खाना था, तो करेला खाया तो उसके बाद फिर आके जा रही थी तो बिल भी चुकाना पड़ेगा। और एक करेले का बहुत बड़ा बिल आया था, तो ग्रेट हॉर्न बिल अरुणाचल प्रदेश और करेला, ठीक है, करेला मतलब केरला, इसकी क्या है, स्टेट बर्ड है, राइट। याद हो जाएगा बच्चों, दिस इज क्लियर, आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन, जस्ट लेट मी नो दैट दिस इज क्लियर और नॉट। तो ये है अपनी हॉर्नबिल, राइट। आगे हम देखते हैं, दे आर कल्चरल सिंबल ऑफ सम एथनिक कम्युनिटीज इन द नॉर्थ ईस्ट, स्पेसिफिकली द निशीस ऑफ अरुणाचल प्रदेश। निशीस क्या है, निशीस ट्राइब है, ट्राइब ऑफ अरुणाचल प्रदेश की क्या है, ये एथनिक कम्युनिटीज है। दे आर रेफर टू एज अ फॉरेस्ट इंजीनियर, इसको फॉरेस्ट इंजीनियर भी बोलते हैं, और फार्मर्स ऑफ द फॉरेस्ट भी बोलते हैं। फॉर प्लेइंग अ की रोल इन डिस्पर्सिंग सीड्स ऑफ ट्रॉपिकल ट्रीज इंडिकेटिंग द प्रॉस्पेरिटी एंड बैलेंस ऑफ द फॉरेस्ट दे बिल्ड नेस्ट इन, ठीक है। उनकी फॉरेस्ट की प्रॉस्पेरिटी के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों, क्योंकि ये क्या करती है, सीड्स को एक जगह से दूसरी जगह करती है, ये हॉर्नबिल का फंक्शन है, राइट। They are also known as the forest engineers. देखो हॉर्नबिल, the great hornbill जो है वो किस किस का है, अपन जल्दी से बताओ, great hornbill कौन कौन सी स्टेट का है, जल्दी से बताएं। एक तो है केरला का और एक है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। अरुणा नाम की लड़की करेला खाने गई और बहुत बड़ा बिल आ गया उसका, ग्रेट हॉर्नबिल इसकी स्टेट बर्ड है, ठीक है। एक पॉइंट तो आपको याद रखना है, हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है ना वो सेलिब्रेट होता है कहाँ पर, नागालैंड के अंदर। इस नेम्ड आफ्टर द बर्ड हॉर्नबिल विच इज मोस्ट ट्रेवल्ड एंड एडमायर्ड बर्ड ऑफ द नागास। नागास जो है उनकी बहुत ही एडमायर्ड बर्ड है और बहुत ही सीक्रेट बर्ड है जो कि जिसको बोला जाता है हॉर्नबिल, राइट। तो हॉर्नबिल फेस्टिवल अगर आ जाता है कहाँ पर है तो आपको लिखना है नागालैंड के अंदर है साहब, राइट। चलिए अब देखो, एक रियांग ट्राइब है, रियांग ट्राइब दे आर द पेस्ट्रल ट्राइब्स, पेस्ट्रल ट्राइब्स है, दे आइडेंटिफाई देमसेल्फ एज द ब्रू ट्राइब्स होती है, ठीक है। रियांग सोसाइटी से पैट्रियार्कल इन नेचर है ना, रियांग के बारे में बताया गया है कि रियांग ट्राइब कैसी होती है, तो पेस्ट्रल ट्राइब्स है, ब्रू अपने आप को बोलते हैं तो उसको ब्रू ट्राइब भी बोलते हैं, ब्रू ट्राइब। पेस्ट्रल का मतलब क्या है, जो पक्षी पशु जो होता है ना, पशुपालन जो करते हैं, दैट इज नोन एज पेस्ट्रल ट्राइब, ठीक है। दे स्पीक काऊ ब्रू लैंग्वेज, काऊ ब्रू लैंग्वेज विच ऑफ द तिब्बतियन तिब्बतो ब्रूमिस ऑरिजिन, हाउएवर इट डज नॉट हैव एनी स्क्रिप्ट, इनके पास कोई स्क्रिप्ट नहीं होती, पर इस तरह से ये तो एक रियांग ट्राइब के बारे में आपको इसके अंदर समझना है, राइट। अब देखो, दे आर नोन फॉर द होजागिरी फोल्क डांस, होजागिरी फोल्क डांस के लिए जानी जाती है कौन, रियांग ट्राइब, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ग्रुप ऑफ वीमेंस है, अब ये देखिए किस तरह से, जैसे आपने देखा वो मैट्रिक्स मूवी के अंदर न्यू करता था, ठीक है, वैसे ही इस टाइप कर रही है, राइट। तो ये देखिए, और उसके ऊपर ये बैलेंस भी कर रखा है ना, तो होजागिरी फोक डांस इसके अंदर इस तरह से होता है, इन विच अ ग्रुप ऑफ वीमेंस बैलेंस देमसेल्फ ऑन द अर्थन फीचर्स, ठीक है। और यहाँ पर सर पे ज़्यादा ही हुआ और कुछ बैलेंस का दिखाना है, तो यहाँ पर सर पे क्या लगा लिया इन्होंने, सर के ऊपर मटका सा रख लिया है कुछ, राइट। तो इस तरह से ये डांस होता है, और देखिए खड़े कहाँ पर है, ये देखो खड़े कहाँ पर है, पिक्चर के ऊपर खड़े हैं, मटके के ऊपर, राइट। इस तरह के ये बैलेंसिंग डांस है, बैलेंस करके अपनी बॉडी को बैलेंस करके ये क्या कर रहे हैं, शो ऑफ कर रहे हैं, राइट। तो देखिए, द परफॉर्मेंस इज एसोसिएटेड विद द हार्वेस्ट, हार्वेस्ट से परफॉर्मेंस जो है एसोसिएटेड है, और इस तरह से ये क्या करते हैं, इस तरह से तो ये पिक्चर दिखाकर इस तरह से बताने का मतलब क्या होता है, जिससे कि जैसे एग्जाम में आए होजागिरी, तो मतलब ये क्या करना है, गिरने की कोशिश कर रहे हैं, देखो होजागिरी है ना, याद करने के लिए अपन कर रहे हैं, प्लीज डोंट टेक इट सीरियसली, ठीक है, सिर्फ याद हो जाए अपना, यही मेन एम रहता है अपनी क्लास के अंदर, राइट। कोई हो तो कोई ज़्यादा सीरियसली और ज़्यादा पर्सनली मत लेना उसको, प्लीज़ ये मेरा तरीका है आपको याद कराने का। हो जागरी मतलब इस तरह की पिक्चर आपको याद आ जानी चाहिए, इन विच ए ग्रुप ऑफ वीमेन बैलेंस देमसेल्फ ऑन अर्थन पिक्चर्स एंड मैनेज अदर प्रॉप्स,
द परफॉर्मेंस इज एसोसिएटेड विद द हार्वेस्ट, हार्वेस्ट से एसोसिएट होता है ये, राइट। ठीक है, नेक्स्ट इज तंगमास। ठीक है, तंगाम्स, तंगाम्स क्या है ये अपन देखते हैं। तंगाम्स एक बेसिकली एक ट्राइब है, ठीक है, जिसके अंदर क्या है, अब बस 253 स्पीकर्स बचे हैं। द लैंग्वेज ऑफ तंगमास, ठीक है, इसके 253 स्पीकर बचे हैं, मतलब ये लोग भी खत्म हो गए ना 253 स्पीकर्स, तो इस डायलैक्ट को कोई बोलने वाला कोई रह नहीं जाएगा, राइट। तो इसके बारे में ये न्यूज़ क्यों है ये अपन देखते हैं इसके अंदर। लास्ट वीक अरुणाचल प्रदेश CM, ठीक है, मिनिस्टर पेमा खांडू, ठीक है, रिलीज अ बुक टाइटल तंगमास एन एथनो लिंग्विस्टिक स्टडी ऑफ क्रिटिकली एंडेंजर्ड ग्रुप ऑफ द अरुणाचल प्रदेश। ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड ग्रुप है, दैट इज नोन एज तंगमास। आई होप दिस इज क्लियर, जस्ट गिव मी थम्स अप इफ एवरीथिंग इज क्लियर बच्चों। ठीक है, तंगमास का जाए तो क्या है कि अरुणा है ना, अरुणा के ऊपर अपन सब कुछ बना रहे हैं। अरुणा बहुत ही तंग करती थी, वो लड़की जो थी ना बहुत तंग करती थी, राइट। हमने देखा अरुणा ने क्या बनाया था, पेपर भी बनाया अरुणा ने, मोनपा पेपर, राइट, तवांग मोनपा पेपर अपन ने देखा था, राइट। दूसरा हमने देखा कि अरुणाचल प्रदेश, अरुणा और केरला, करेला कहाँ गए थे, होटल में गए थे, बिल आया था उनके पास हॉर्नबिल, ग्रेट आया था, ग्रेट हॉर्नबिल, देखो कितना ईजी है याद करना। ओके, तंग मतलब तंग कर रही है अरुणाचल, अरुणा, अरुणा जो है लड़की वो बहुत तंग कर रही है, फिर तंग मास को अपन उस तरह से याद करेंगे, राइट। नेक्स्ट इज तंगमास, तंगमास आर ए लिटिल, देखिए नेक्स्ट इज तंगमास, तंगमास आर ए लिटिल नोन कम्युनिटी विच विद इन द लार्जर आदि ट्राइब ऑफ अरुणाचल प्रदेश, राइट, लार्जर आदि ट्राइब ऑफ द अरुणाचल प्रदेश एंड रिसाइड इन द हेमलेट ऑफ द कुगिंग इन द अपर सियांग डिस्ट्रिक्ट ऑफ पेंडियम सर्किल। बिल्कुल याद नहीं करना है इसको, बस आपको ये याद रखना है तंगमास, तंगाम्स जो हैं दैट इज रिलेटेड टू व्हाट, दैट इज रिलेटेड टू अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश से रिलेटेड, राइट। अर्लियर तंगाम्स कम्युनिटीज पॉपुलेशन वॉज पैक्ड 2000, पहले 2000 थी और 25 गांवों में फैली हुई थी, बट अब क्या है सिर्फ एक विलेज के अंदर रह गई, एक गांव के अंदर रह गई तंगमास की, और 253 रिपोर्टेड स्पीकर, मतलब 253 स्पीकर अब रह गए, ठीक है, तंगमास के अंदर। तंगाम्स क्या था कि रीजन फॉर ओनली 253 स्पीकर ये है कि भाई देखो कुगिंग जो गांव है उसके अंदर ये रहते हैं, ठीक है, और कुकिंग गांव के आसपास देखोगे तो बहुत सारे सब ग्रुप्स हैं, ठीक है, इस गांव में भी बहुत सारे सब ग्रुप्स हैं। अगर इनको इससे बात करनी होगी तो ऑब्वियसली लैंग्वेज चेंज करनी पड़ेगी, बिकॉज दिस पीपल्स डोंट अंडरस्टैंड द, ये पीपल जो है वो तंगाम्स की जो लैंग्वेज है उसको नहीं जानते हैं, ठीक है। तो कुकिंग इज सराउंडेड बाई नंबर ऑफ विलेजेस इनहेबिटेड बाई द आदि सब ग्रुप सच एज शिमोंग, मिनियोंग्स एज वेल एज बुद्धिस्ट ट्राइबल कम्युनिटी ऑफ खम्बास, ठीक है, अमॉन्ग अदर्स, टू कम्युनिकेट विद इन देयर नेबर्स ओवर द ईयर्स द तंगाम्स हैव बिकम मल्टीलिंगुअल, इसलिए उनको मल्टीलिंगुअल बनना पड़ गया और वो अपनी लैंग्वेज को छोड़ के दूसरों की लैंग्वेज बोलने लग गए, राइट। नेक्स्ट इज मंगोलियन कंजूर, ठीक है, मंगोलियन कंजूर क्या है, देखिए ये अपन समझते हैं इसके अंदर। अभी इसको भी क्या बोला गया है, क्यों न्यूज में है, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने ऐसे बोला है, द प्रोजेक्ट ऑफ रीप्रिंटिंग 108 वॉल्यूम ऑफ मंगोलियन कंजूर, मंगोलियन कंजूर जो है उसको अपन को वापस से रीप्रिंट करना है। ये एक नेशनल मिशन फॉर मैन्युफैक्चरिंग मैन्युस्क्रिप्ट्स का क्या है, एक पार्ट है कि हमको 108 वॉल्यूम जो है, 108 वॉल्यूम किसकी, मंगोलियन कंजूर की वापस से रिवाइव करनी है। तो ये पूछा जा सकता है मंगोलियन कंजूर इज रिलेटेड टू व्हाट, कौन से रिलीजन से रिलेटेड है, तो एनीबडी इन द क्लास कैन लेट मी नो किस रिलीजन से रिलेटेड है मंगोलियन कंजूर, राइट, दिस इज रिलेटेड टू द बुद्धिस्ट, बुद्धिस्ट रिलीजन, ये आपको याद रखना है कि ये क्या है, ये न्यूज के अंदर है, दैट्स व्हाई यू हैव टू अंडरस्टैंड। इस पर गवर्नमेंट ध्यान दे रही है कि इट इज बुद्धिस्ट कैनोनिकल टेक्स्ट इन 108 वॉल्यूम, 108 वॉल्यूम में, एंड इज कंसीडर्ड टू बी मोस्ट इंपॉर्टेंट रिलीजियस टेक्स्ट इन द मंगोलिया, इट इज सोर्स ऑफ प्रोवाइडिंग कल्चरल आइडेंटिटी, मंगोलिया को कल्चरल आइडेंटिटी ये देता है। इन द मंगोलियन लैंग्वेज कंजूर का मतलब क्या होता है, कॉन्साइज ऑर्डर, कॉन्साइज ऑर्डर जो होता है उसको अपन क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं कंजूर, राइट। द वर्ड ऑफ द लॉर्ड बुद्धा इन द पर्टिकुलर, लॉर्ड बुद्धा ने शॉर्ट में क्या कहा था, ठीक है, कंसाइसली इसके अंदर बता रखा है, पूरी रामायण नहीं लिख रखी है, बस कंसाइसली इसके अंदर बता रखा है, दैट्स वाई मंगोलियन कंजूर नेम इज, राइट। इट हैज बीन ट्रांसलेटेड फ्रॉम तिब्बतियन एंड इज री रिटर्न इन द क्लासिकल मंगोलियन, क्लासिकल मंगोलियन के अंदर उसको वापस से इसको लिखा गया है और ट्रांसलेटेड फ्रॉम द तिब्बतियन, तिब्बतियन से इसको ट्रांसलेट किया, राइट। नेक्स्ट इज पद्मनाभ स्वामी टेम्पल, ठीक है,
पद्मनाभा स्वामी टेम्पल अपन इसके अंदर पढ़ते हैं, पद्मनाभा स्वामी टेम्पल किस लिए न्यूज के अंदर है ये अपन इसके अंदर राइट। तो देखिए पद्मनाभा स्वामी टेम्पल जो है ये अभी न्यूज में इसलिए बिकॉज सुप्रीम कोर्ट अपहेल्ड द राइट ऑफ द त्रावणकोर रॉयल फैमिली, त्रावणकोर रॉयल फैमिली को कहा है कि भाई तुम ही मैनेज करोगे इसकी प्रॉपर्टी ऑफ डेटी एट द पद्मनाभा स्वामी टेम्पल, पद्मनाभा स्वामी टेम्पल के अंदर तुम ही क्या करोगे, तुम ही रॉयल फैमिली माना जाएगा, रॉयल फैमिली ही मैनेज करेगी प्रॉपर्टी को। बीच में क्या हो गया था, रॉयल फैमिली से अधिकार ले लिया था कि आप मैनेज करेंगे, उसका अधिकार ये ले लिया गया था राइट। आई होप दिस इज क्लियर। एज पर द इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन, देखो डिस्प्यूट एक्सप्लेन कर रहे हैं अपन, साइंड बिटवीन द प्रिंसली स्टेट एंड द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सिंस 1949 तक, ये 1949 के अंदर क्या कहता है, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन करा गया था त्रावणकोर के साथ, आपको पता है। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ पद्मनाभ स्वामी टेम्पल वॉज वेस्टेड इन द ट्रस्ट इन द रूलर ऑफ द त्रावणकोर, त्रावणकोर ने कहा कि भैया ये टेम्पल तो मैं ही रखूंगा, ठीक है ये टेम्पल मैं नहीं जाने दूंगा राइट, तो इस टेम्पल का मैनेजमेंट तो मैं ही करूंगा 1949 के अंदर, ऐसा बोला गया इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन के अंदर राइट। क्लियर है। इन 1991 व्हेन द लास्ट रूलर्स ब्रदर टुक ओवर द टेम्पल मैनेजमेंट क्रिएटेड ए फुरोर, तो 1991 के अंदर क्या हुआ, लास्ट जो रूलर था उसके ब्रदर ने कहा कि मैं इसका क्या करता हूँ, मैं इसका मैनेजमेंट ले रहा हूँ। अब लोग भड़क गए, लोग ने कहा कि भाई ट्रस्ट के अंदर होना चाहिए। अब रूलर जब लास्ट रूलर था उनके भाई ने इसका क्या कर लिया, भाई ने इसको मैनेजमेंट ले लिया। इट क्रिएटेड फ्रोर अमंग द डिवोटीज हु मूव टू द कोर्ट, कोर्ट में चले गए, लीडिंग टू ए लॉन्ग ड्रॉन लीगल बैटल, ठीक है लॉन्ग ड्रॉन लीगल बैटल के अंदर ये इसके अंदर फंसा दिया राइट। अब ये समझो कि इस टेम्पल के अंदर ऐसा क्या है, इस टेम्पल के अंदर अकूत खजाना छुपा हुआ है, अकूत खजाना, और उस टेम्पल के अंदर बहुत सारी क्या है, बहुत सारी लॉक है ठीक है, और एक लॉक है आई थिंक सिक्स्थ और सेवन्थ लॉक, आई डोंट नो एग्जैक्टली ठीक है, उसके अंदर अभी तक ये खोले नहीं गए और बाकी के लॉक खोल लिए गए और बाकी के लॉक के अंदर अकूत खजाना मिला है। तो मैनेजिंग द मतलब टेम्पल मीन्स व्हाट, कि ये सारा अकूत खजाना को भी मैनेज करेंगे ठीक है। तो प्लस ये दो अभी तक खुले नहीं है, इन दोनों के अंदर भी बहुत कुछ है ऐसे इसके अंदर लिखा है, खुले इसलिए नहीं है क्योंकि तो इसके अंदर वार्निंग दे रखी है कि अगर तुम इसको खोलोगे तो प्रलय आ जाएगी ठीक है, इसलिए नहीं खोल रहे राइट। अब पता नहीं इसके अंदर क्या है, नोबडी नोज राइट। केरला हाईकोर्ट इन 2011 ruling passed an order that a board to be constituted to manage the affairs of the temple ruling against the royal family, ठीक है 2011 के अंदर केरला हाईकोर्ट ने बोला था कि भाई देखो रॉयल फैमिली इसको नहीं करेगी, अब एक ट्रस्ट बनाया जाएगा, एक बोर्ड बनाया जाएगा ठीक है, टू मैनेज द अफेयर्स ऑफ द टेम्पल, टेम्पल के अफेयर्स को मैनेज करने के लिए एक बोर्ड बनाया जाएगा। द अपील अगेंस्ट द वर्डिक्ट वॉज फाइल्ड बाय द रॉयल फैमिली, ठीक है इसके अगेंस्ट में रॉयल फैमिली चली गई कि भाई ऐसा नहीं होना चाहिए, हमसे इसका रूलिंग क्यों छीन रहे हो आप, ठीक है रूलिंग हमसे छीन कर क्या कर रहे हो आप, बोर्ड को दे रहे हो, दैट इज नॉट राइट ठीक है। According to historian, the temple dates back to the 8th century. 8th century के आसपास का temple है, but the present structure was built in the 18th century by the Travancore Maharaj Martanda Varma. ठीक है, और Martanda Varma जो थे ना उन्होंने बहुत पैसा खर्च करके, ऐसा बोला जाता है कि अपना जो सारा पैसा था उन्होंने temple के ऊपर लगा दिया था पद्मनाभा स्वामी temple के अंदर। The temple was initially made up of wood, but later it was constructed with the granite. फिर उसको granite से बनाया गया, right? तो बहुत खर्चा आया था उस वक्त 18th century के अंदर ही त्रावणकोर के महाराज मारथंडा वर्मा ने इसको बनाया था राइट। द टेम्पल इज बिल्ट इन द यूनिक चेरा स्टाइल, ठीक है चेरा स्टाइल राइट। तो आप आना ऐसे याद करते हैं कि विस पद्मनाभ स्वामी टेम्पल जो है ठीक है, पद्मा से आप याद कर लो उसको, पद्मा जो थी ना वो चेरी खाती थी, चेरी ठीक है चेरी खाती थी, ऐसे याद कर लो, पद्मा इज हैविंग द हैबिट ऑफ ईटिंग चेरी ठीक है। तो चेरा स्टाइल के अंदर ये है ऑफ आर्किटेक्चर एंड इज मेन डेटी इज विष्णु, लॉर्ड विष्णु का ये टेम्पल है पद्मनाभ स्वामी टेम्पल राइट। अच्छा इज दिस क्लियर टू एवरीवन, प्लीज लेट मी नो, प्लीज गिव मी थम्स अप इफ एवरीथिंग इज ओके, और वॉइस क्लियर है क्या बच्चों, आई थिंक वॉइस इज ऑडिबल, ऑडिबल ठीक है। इट इज नोन टू बी द वन ऑफ द 108 होली प्लेस, ठीक है होली टेम्पल्स एसोसिएटेड विद द वैष्णविज्म, वैष्णविज्म की जो 108 जगह हैं टेम्पल्स हैं उसमें से एक को बोला जाता है पद्मनाभ राइट। नेक्स्ट इज लोया जिगरा, लोया जिगरा क्या है भाई, लोया जिगरा एक असेंबली है भाई, कहाँ पर होती है ये असेंबली, होती है अफगानिस्तान, और ये एक रिलीजियस असेंबली है, मतलब एक रिलीजियस असेंबली का मतलब क्या है, ऐसा माना जाता है कि ये असेंबली जो बोली जैसे हमारे यहाँ पर होती है ना पंचायत महापंचायत, और ये इसी तरह से यहाँ पर होता है अफगानिस्तान के अंदर लोया जिगरा, पर हमारे तो लोकल लोकल जगह पर होती है, मतलब कि रीजनल जगह पर होती है, यहाँ पर पूरे नेशन वाइड एक असेंबली बैठ। रिसेंटली थ्री डे लोया जिगरा
ग्रांड असेंबली हैज बीन कॉल्ड इन अफगानिस्तान टू डिसाइड ऑन द फ्रीइंग अबाउट 400 तालिबान्स, 400 तालिबान्स को छोड़ देना चाहिए, ऐसा इसके अंदर बोला है, राइट। ठीक है, तो ये देखिए, फाइटर्स कन्विक्टेड फॉर द सीरियस क्राइम्स इंक्लूडिंग मर्डर एंड अबडक्शन, तो 400 तालिबानी वो छोड़ दो, ऐसा क्या बोला है लोया जिगरा ने अपना एक फैसला सुनाया, राइट। लोया जिगरा ऐसा है कि इसका फैसला वैसे तो रिकमेंडेशन ही, एक तरह से रिकमेंडेशन भी नहीं है, बस ये तो क्या बोल रहा है, ये तो बोल रहा है कि भाई हमारे पंचों ने, जैसे हम कहते हैं ना, हमारे पंचों ने ये फैसला सुनाया कि ऐसा होना चाहिए, वैसे ही लोया जिगरा ने कहा है कि हमने ये फैसला सुनाया है कि ये क्या होना चाहिए, 400 तालिबानी को छोड़ दो। इट इज़ ए मास नेशनल गैदरिंग, इट इज़ नेशनल गैदरिंग कहाँ पर होती है ये पूछा जा सकता है, अफगानिस्तान के अंदर होती है, दैट ब्रिंग्स टुगेदर रिप्रेजेंटेटिव फ्रॉम वेरियस एथनिक रिलीजियस एंड ट्राइबल कम्युनिटी इन द अफगानिस्तान, इट इज़ हाईली रेस्पेक्टेड सेंचुरी ओल्ड कंसल्टेटिव बॉडी दैट हैज़ बीन कन्वेंड एट द टाइम्स ऑफ व्हाट टाइम ऑफ द नेशनल क्राइसिस और टू सेटल द नेशनल इशू। ठीक है, क्लियर है, नेशनल इशूज़ को या फिर नेशनल प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करने के लिए इसको बिठाया जाता है लोया जिगरा को, और लोया जिगरा ऐसे कुछ कानूनी नहीं है, बट इसका जो एक्सप्रेशन माना जाता है दैट इज़ हाइएस्ट एक्सप्रेशन, इन लोगों ने बोल दिया, लोया जिगरा वाले लोगों ने बोल दिया, तो दैट इज़ दैट शुड बी टेकन फॉर टेकन राइट, दैट शुड बी टेकन एज ए ऑर्डर राइट। अकॉर्डिंग टू अफगान कॉन्स्टिट्यूशन लोया जिगरा इज कंसिडर द हाइएस्ट एक्सप्रेशन, देखिए हाइएस्ट एक्सप्रेशन है अफगान पीपल का, अफगान पीपल का हाइएस्ट एक्सप्रेशन है, मतलब इट रिप्रेजेंटेटेड अफगान पीपल राइट। सेकेंड इंपॉर्टेंट, इट इज नॉट एन ऑफिशियल डिसीजन मेकिंग बॉडी एंड इट्स डिसीजन आर नॉट लीगली बाइंड, हाउएवर गवर्नमेंट के ऊपर ये लीगली बाउंड नहीं है राइट। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। तो हाउएवर लोया जिगरास डिसीजन इज सीन एज फाइनल, फाइनल इसलिए दिया जाता है, विद द प्रेसिडेंट एंड पार्लियामेंट एक्सपेक्टेड टू रेस्पेक्ट द रूलिंग, किस रूलिंग को अपन क्या करें रेस्पेक्ट करें, ऐसा एक्सपेक्ट किया जाता है पार्लियामेंट से। ठीक है, बट अगेन दिस इज नॉट लीगली बाइंडिंग, कभी आपसे पूछा जाए लीगली बाइंडिंग है तो ऑब्वियसली यू हैव टू राइट नो इट इज़ नॉट लीगली बाइंडिंग, बट इसको मान्यता है किसके अंदर, पार्लियामेंट और प्रेसिडेंट इसको मानते हैं क्योंकि उसको एक तरह से रेस्पेक्ट करते हैं लोया जिगरा। ठीक है, नेक्स्ट इज लिंगराज टेम्पल, लिंगराज टेम्पल के बारे में हम पढ़ते हैं। देखिए लिंगराज टेंपल क्या है, अभी उड़ीसा गवर्नमेंट ने रिसेंटली अनाउंस टू गिव फेस लिफ्ट टू 11th सेंचुरी लिंगराज टेंपल, तो आप ये तो समझ गए होंगे कि लिंगराज टेंपल कहाँ पर है, उड़ीसा में पाया जाएगा। ठीक है, सिमिलर टू इट्स प्री 350 ईयर स्ट्रक्चरल स्टेटस, तो उसका जो पहले 350 साल पहले जो स्ट्रक्चरल स्टेटस था वैसा का वैसा हम क्या करें, वैसा का वैसा उसको बनाने की कोशिश करें, दैट इज लिंगराज टेंपल राइट। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग, इट वॉज बिल्ट इन 11th सेंचुरी, कब ये हुआ था, 11th सेंचुरी में हुआ था, बाय द किंग जजाति केसरी। ठीक है, जजाति केसरी ऑफ सोमवंशी डायनेस्टी, तो लिंगराज टेम्पल, एक तो लिंग से याद करो, कलिंग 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 स्कूल ऑफ टेम्पल आर्किटेक्चर के अंदर ही आता है। ठीक है, ठीक है, और लिंगराज के अंदर क्या रखा है, जजाति जजाति केसरी। ठीक है, और सोमवंशी डायनेस्टी के हैं विद द लेटर एडिशन बाय द गंगा डायनेस्टी रूलर, के बाद गंगा डायनेस्टी रूलर ने भी कहा। तो अब अगर ऐसा क्वेश्चन आता है बच्चों कि कौन कौन सी डायनेस्टी इज रिलेटेड, विच डायनेस्टी, विच ऑफ द फॉलोइंग डायनेस्टी इज रिलेटेड विद द व्हाट, इज रिलेटेड विद द लिंगराज टेंपल, जिसमें पहला आता है सोमवंशी डायनेस्टी, सेकंड आता है गंगा डायनेस्टी, और तीसरा आता है बोथ, और चौथा आता है नन। तो क्या लगाओगे जल्दी से बताओ, अभी भी कई लोग गलत करेंगे इसको, इज रिलेटेड टू विच डायनेस्टी, लिंगराज टेंपल, मैं बता रहा हूँ आपको, गारंटी दे रहा हूँ, समबडी विल मेक इट रॉन्ग, बताओ ए बी सी डी 1 2 3 4 जल्दी से बताओ इसका आंसर। देखिए आगे ना, प्रियंका जैसे बोल रही है ए, एंड जॉन बोल रहे हैं टू। देखो यहाँ पे लिख रहा है बच्चों, सोमवंशी डायनेस्टी गंगा डायनेस्टी, दोनों डायनेस्टी से रिलेटेड ही तो है, लिंगराज टेंपल इज एसोसिएटेड विद, मेरे को पता था कोई ना कोई तो गलत लिखता ही है। यहाँ पर देखिए फर्स्ट और सेकेंड इज द राइट आंसर, तो बोथ आपको लगाना था इसमें। ठीक है, तो लिंगराज लिंगराज टेंपल राइट, मेरे को लगता है कई लोग जानबूझकर गलत लिख देते हैं, क्या सर को थोड़ा सा छेड़ देते हैं राइट, इसलिए गलत लिख देता है, नहीं तो यहाँ पर लिख रहा है सोमवंशी डायनेस्टी और गंगा डायनेस्टी। ठीक है, कलिंगा स्कूल ऑफ टेंपल आर्किटेक्चर यहाँ पर इसके अंदर आपको देखना होगा राइट। बहुत सारे लोगों ने, जैसे प्रियंका ने, जॉन ने, और तो बाकी सब तो बोथ लिख ही रहे हैं। ठीक है, मेजोरिटी तो बोथ लिख ही रहे हैं, तो आप देख रहे हैं कई बच्चे ऐसे हैं कि जब पढ़ा रहे हैं उस वक्त भी सही नहीं लिख रहे हैं
टेम्पल कैन ब्रॉडली बी डिवाइडेड इनटू द फोर मेन हॉल्स, गर्भगृह जो कि हर टेम्पल में होता है ऑलमोस्ट, सेंक्टम सेंक्टोरम, ये क्या होता है सेंक्टम सेंक्टोरम, जहाँ पर जो ओरिजिनल जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट मूर्ति होती है वो रखी होती है, राइट। यज्ञ मंडप, यज्ञ मंडप क्या होगा जिसमें यज्ञ किया जाएगा, यज्ञ का मतलब क्या होता है प्रेयर किया जाता है, हे प्रभु ऐसा ऐसा कर देना, उसके लिए यज्ञ करवा रहे हैं, ठीक है। नाट्य मंडप, नाट्य मंडप जहाँ पे डांस और म्यूजिक होता है, डांस और म्यूजिक, एंड भोग मंडप यहाँ पे भोग लगाया जाता है भगवान को, ये सब चीज़ें। तो गर्भगृह, यज्ञ मंडप, नाट्य मंडप और भोग मंडप, ये लिंगराज टेम्पल अपन पढ़ रहे हैं, लिंगराज टेम्पल, ठीक है। द अदर अट्रैक्शन ऑफ टेम्पल इज बिंदु सागर लेक, बिंदु सागर लेक है, देखिए यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो बिंदु सागर लेक है, और यहाँ पर ये देखिए टेम्पल है, साइड में बिंदु सागर लेक है, लोकेटेड इन द नॉर्थ साइड ऑफ द टेम्पल, टेम्पल के नॉर्थ साइड में लोकेटेड, राइट। तो आपसे पूछा जाए बिंदु सागर टेम्पल के तट पर कौन सा टेम्पल है, तो लिंगराज टेम्पल आपको, ठीक है। लिंगराज इज रेफर टू द स्वयंभू, स्वयंभू का मतलब क्या है, सेल्फ ओरिजिनेटेड शिवलिंग, स्वयंभू का मतलब समझ रहे हैं, खुद ही ओरिजिनेट हो रही है स्वयंभू, एंड शिवलिंग इज नोन एज हरिहरा, ठीक है। और इस शिवलिंग को हरिहरा बोलते हैं, हरी का मतलब क्या है, हरी का मतलब यहाँ पर समझो, हरी का मतलब है विष्णु, और हरा का मतलब क्या है, हर हर महादेव जैसे होता है ना वैसे समझ लो इसको, वो बोलेंगे अपन शिव। तो शैविज्म और वैष्णविज्म, ठीक है, इन दोनों का सिंक्रेटाइजेशन है, सिंक्रेटाइजेशन मतलब कि मिला जुला रूप है, देखिए आधे अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो आधे विष्णु है और आधे शिव है, ठीक है, इस तरह की मूर्ति है इधर, ठीक है। लिंगराज इज रेफर्ड टू स्वयंभू, स्वयंभू से बोला जाता है सेल्फ ओरिजिनेटेड शिवलिंग, इट सिग्निफाइज द सिंक्रेटाइजेशन ऑफ शैविज्म एंड वैष्णविज्म इन उड़ीसा, राइट। शिवरात्रि फेस्टिवल इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फेस्टिवल इन द टेम्पल, टेम्पल के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट फेस्टिवल शिवरात्रि फेस्टिवल है। द टेम्पल कंपाउंड इज नॉट ओपन टू द नॉन हिंदूज, नॉन हिंदूज के लिए ओपन नहीं है, बट देयर इज ए वेइंग प्लेटफॉर्म बिसाइड द वॉल ऑफरिंग, देखिए तो नॉन हिंदूज के अंदर एंटर नहीं कर सकते, पर यहाँ पर क्या है एक प्लेटफॉर्म है जिसपे खड़े होकर आप देख लो आराम से दिख जाएगा टेम्पल, ठीक है। टेम्पल को देखना है तो इसके ऊपर खड़े होकर देखिए, ये प्लेटफॉर्म पता है किसके लिए बनाया था, लॉर्ड कर्जन के लिए बनाया था। तो लॉर्ड कर्जन जब आए तो लॉर्ड कर्जन से पूछा सर आप एंटर ही नहीं कर सकते, बोले कहाँ है, बिकॉज यू आर नॉट हिंदू। तो लॉर्ड कर्जन ने बोला भाई देखूंगा तो सर ही, तो उनके लिए एक प्लेटफॉर्म बनाया गया इस पर खड़े होकर देख लो, ठीक है। तो रिलीजियस जो सेंटीमेंट्स थे उसको अंग्रेज भी छेड़ना पसंद नहीं करते थे लोगों, ठीक। नेक्स्ट धम्म चक्र डे, धम्म चक्र डे जो है बुद्धिज्म के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट होता है और सेकेंड इंपॉर्टेंट डे होता है, ये सेकेंड इंपॉर्टेंट डे, ठीक है। तो देखिए तो फर्स्ट तो बुद्ध पूर्णिमा होता है, उसके अंदर ये सेकंड इंपॉर्टेंट डे माना जाता है। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन पार्टनरशिप विद द इंटरनेशनल बुद्धिस्ट कॉन्फेडरेशन विल सेलिब्रेट द अपकमिंग आषाढ़ पूर्णिमा ऑन 4th July 2020 एज धर्म चक्र डे, ठीक है। अब धर्म चक्र डे क्या हो जाएगा, इसके अंदर न्यूज़ में आ जाएगा कि भैया मैं आ गया हूँ न्यूज़ में, मुझे पढ़ लो, ठीक है। धर्म चक्र डे क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर मेरे पर ध्यान दे रही है, राइट। तो क्या है, देश सेलिब्रेटेड ऑल ओवर द वर्ल्ड टू कमेमोरेट द फर्स्ट सर्मन, पहली बार बुद्ध ने यहाँ पर ज्ञान बांटा था और पांच इसके शिष्य थे, पांच शिष्यों को बुद्ध ने ज्ञान बांटा था, राइट। पांच शिष्यों को पहली बार बुद्ध ने ज्ञान बांटा था इस दिन, दैट्स व्हाई इट इज नोन एज धम्मा चक्रा डे, राइट। गौतम बुद्ध गेव हिज फर्स्ट सर्मन ऑन द डे ऑन द फुल मून, फुल मून को दिया था इन द मंथ ऑफ आषाढ़, आषाढ़ की पूर्णिमा, पूर्ण मून जो होता है आषाढ़ की पूर्णिमा में इसको क्या है, इसको बनाया जाता है धम्मा चक्रा डे को, राइट। गौतम बुद्ध गेव द फर्स्ट सर्मन एट द डियर पार्क, डियर पार्क में देखो पांच लोग बैठे हैं और बुद्ध क्या है ज्ञान बांट रहे हैं, पहले इसके स्टूडेंट हैं, फर्स्ट फाइव स्टूडेंट ऑफ द बुद्धिस्ट, बुद्ध गौतम बुद्ध, ठीक है। तो ये देखेंगे गौतम बुद्ध गेव द फर्स्ट सर्मन एट द डियर पार्क इन द ऋषिपटना, ठीक है, प्रेजेंट डे सारनाथ इन द उत्तर प्रदेश, इट इज सेकेंड मोस्ट सेक्रेड डे फॉर द बुद्धिस्ट आफ्टर द बुद्धा पूर्णिमा और वैसाख, बुद्धा पूर्णिमा और वैसाख के बाद में ये सेकेंड मोस्ट सेक्रेड डे है बुद्धिस्ट, इज दिस क्लियर टू एवरीवन। तो ये आपको इसके अंदर धम्म चक्र डे का समझ में आना चाहिए, क्यों है, क्योंकि बुद्ध ने इसमें ज्ञान बांटा था इस दिन, ठीक है। आषाढ़ पूर्णिमा, आषाढ़ पूर्णिमा याद रखो, आषाढ़ मंथ की मतलब जुलाई मंथ की पूर्णिमा, फुल मून को ये मनाया जाता है धम्म चक्र डे, राइट। चलिए नेक्स्ट अपन पढ़ते हैं इसके अंदर, टीचिंग ऑफ धम्मा चक्का और पवटना सुत्ता और धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र, ठीक है, इज नोन एज फर्स्ट टर्निंग ऑफ द व्हील, पहली टर्निंग ऑफ व्हील का मतलब पहला पहिया घुमा, अब एक बार पहिया घुमाए तो आगे तक जाएगा, राइट, ऑफ धर्म एंड कंप्राइज द फोर नोबल ट्रुथ एंड नोबल एट फोल्ड पाथ, ठीक है। फोर नोबल ट्रुथ क्या होते हैं, एनीबडी इन द क्लास, देखो मैं बता देता हूँ आपको, वैसे तो कई बार बता चुका है,
कि दुख इज ओनली रियलिटी, ऐसा बोलते हैं पहला नोबल ट्रूथ. सेकंड इज देयर इज कॉज ऑफ सफरिंग, सफरिंग का कुछ कॉज है, बहुत शॉर्ट में बता रहे हैं. सफरिंग कैन बी सीज्ड, सफरिंग को और सॉरो और सफरिंग कैन बी सीज्ड, सीज्ड का मतलब इसको ख़त्म किया जा सकता है. एंड देयर इज ए वे फॉर, देयर इज ए वे फॉर सीजेशन ऑफ सफरिंग. सीजेशन ऑफ सफरिंग के लिए एक तरीका है जिसको अपन बोलते हैं अष्टांगिक मार्ग. अष्टांगिक मार्ग, आठ स्टेप्स बताए गए इसके अंदर अष्टांगिक मार्ग के अंदर. ठीक है, तो दुख इज द रियलिटी. ठीक है, ऐसे बोलते हैं दुख इज देयर, दुख इज इनएविटेबल, इस संसार के अंदर दुख है. देयर इज ए कॉज फॉर सफरिंग, इस संसार के दुख का कोई कॉज है. कॉज सफरिंग कैन बी सीज्ड, मतलब दुख को अपन रोक सकते हैं, इसको ख़त्म कर सकते हैं. इसका एक तरीका है जिसको अष्टांगिक मार्ग इन्होंने बोला है. ठीक है, तो इसके इसका इन्होंने ज्ञान बांटा था इनको, इन पांच लोगों को, दसवें धम्मचक्र डे से. माधवपुर मेला, अब ये बहुत मस्त चीज़ है. माधवपुर मेला क्या है, देखिए गुजरात के अंदर ऐसा माना जाता है, गुजरात के अंदर कृष्ण का शादी हुई थी. कृष्णा की शादी कहाँ हुई थी, गुजरात के अंदर. किससे हुई थी कृष्णा की शादी, एनीबडी इन द क्लास जल्दी से बताओ किससे हुई थी कृष्णा की शादी, एनीबडी इन द क्लास कैन लेट मी नो. देखते हैं तुम्हारी जनरल नॉलेज कितनी अच्छी है, जल्दी बताएं. दे स्पेसिफिक रीजन फॉर दिस क्वेश्चन. वेरी गुड, चलो रुकवानी से. ओके, क्योंकि जब मैंने पिछली बार ये क्वेश्चन पूछा था क्लास में, फर्स्ट टाइम जब मैं पढ़ा रहा था, मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट हैज रिटन द मीरा. ठीक है, दैट्स व्हाई आई आस्क्ड दिस क्वेश्चन. ठीक है, तो सब समझदार बच्चे बैठ गए, तो कई बार पढ़ चुके हैं इसलिए. माधवपुर का मतलब, माधव का मतलब क्या होता है, माधव का मतलब है कृष्ण, माधव इनका नाम है. ठीक है, तो जैसे अर्जुन भी कई बार बोलता है हे माधव मुझे ये बता दीजिए आप, ठीक है ये शंकाएं मेरे अंदर हो रही है, जब गीता का पाठ हो रहा होता है. राइट, तो माधव मतलब कृष्ण है. माधवपुर मेला का मतलब क्या है, कृष्ण की बारात आ रही है, ये समझ. ठीक है, कहाँ से आ रही है, रुक्मणी जो थी ना, दैट इज़ फ्रॉम द नॉर्थ ईस्ट, ही वॉज फ्रॉम द नॉर्थ ईस्ट. तो नॉर्थ ईस्ट से एक जत्था चलता है और कहाँ पर जाके रुकता है, गुजरात के अंदर जाके रुकता है. एंड दिस इज़ नोन एज व्हाट, दिस इज़ नोन एज, इसको एक जत्थे को अपन मेला बोलते हैं कि मेला निकल रहा है. और इस मेले को क्या बोलते हैं, माधवपुर मेला, कि कृष्ण की शादी हो रही है और बारात निकल रही है. राइट, ठीक है. तो माधवपुर मेला इज एनुअल फेस्टिवल एट माधवपुर घेड ऑफ पोरबंदर डिस्ट्रिक्ट इन गुजरात. माधवपुर इज गुजरात एज इट्स हिस्टोरिकल आइडेंटिटी एज ए प्लेस वेयर लॉर्ड कृष्णा मैरिड रुक्मणी, जहां पर लॉर्ड कृष्णा ने शादी करी थी किसके साथ, रुक्मणी के साथ. मिश्मी ट्राइब ट्रेसेस इट्स एंसेस्ट्री टू द लेजेंडरी किंग भीष्मक एंड दो थ्रू हिम टू हिज डॉटर रुक्मणी. ठीक है, भीष्मक नाम का किंग है, वो उसको मिश्मी ट्राइब से वो रिलेट करता है. तो मिश्मी ट्राइब वाले जाते हैं कि भैया हम क्या करके जा रहे हैं, बारात लेकर जा रहे हैं कहाँ तक, कृष्णा के घर तक. ड्यूरिंग द इवेंट अ जत्था ऑफ 150 पीपल, ठीक है, फ्रॉम नॉर्थ ईस्ट विल विजिट द मेला एज ए रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द रुक्मणी फैमिली. रुक्मणी फैमिली के रिप्रेजेंटेटिव, उनकी लड़की वालों की तरफ से है मतलब. ठीक है, दिस इवेंट इज कमेमोरेटेड बाय द कल्चरल फेयर हेल्ड एवरी ईयर कमेंसिंग ऑन द रामनवमी. ठीक है, रामनवमी पे ही होता है. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इज नटराज एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर कई बार क्वेश्चन भी पूछ लिया. तो नटराज की मूर्ति देखिए ध्यान से बच्चों. ठीक है, यहाँ पर आपको देख रहा है पैरों के नीचे तले कुछ कुचला हुआ सा लग रहा है. ठीक है, कौन है ये, ये है आपका ईगो. ठीक है, दिस इज योर ईगो. यहाँ पर अगर आप देखेंगे राइट हैंड, सॉरी लेफ्ट हैंड, लेफ्ट हैंड में फायर है, इटर्नल फायर, आग लगी हुई है. ठीक है, देखो इनके चार हाथ है, पहले ये देख लो, 1, 2, 3 एंड 4. ठीक है, चार हाथ है इनके. राइट, तो चार हाथ के अंदर लेफ्ट हैंड में देखेंगे फायर है. ठीक है, लेफ्ट हैंड में अगर देखेंगे फायर है, मतलब ये इस तरह से जैसे खड़े हैं ना, जैसे दिख रहे हैं, तो ये लेफ्ट है इनका और ये राइट है, कंफ्यूज मत हो जाना, ये लेफ्ट है ये राइट है ना, ये जिस तरह से ऐसे उल्टे खड़े हैं ना, इस तरह से. राइट, अपने आपको ऐसे उल्टे होकर देखो, मतलब ये वाला जो हाथ जाएगा वो, अच्छा इसमें तो उल्टा दिखेगा मेरा हाथ, ये देखो यहाँ पर ये लेफ्ट है और ये राइट है. तो राइट हाथ में अच्छी चीज़ होगी, दैट इज ड्रम, ड्रम विल बी देयर. राइट हाथ में अभय मुद्रा, अभय मुद्रा का मतलब क्या है कि मैं तुम्हें अभयदान देता हूँ. ये मुद्रा बना रखी है, ऐसे अभय मुद्रा होती है ना, ये वाली मुद्रा, ये देखो लेफ्ट राइट हैंड के अंदर अभय मुद्रा बना रखा है और डमरू पकड़ रखा है. तो ये हाथ कहाँ से आ रहा है, ये कौन सा हाथ है, ये देखो यहाँ से आ रहा है, ये हाथ यहाँ से आ रहा है, ये ईगो को दिखा रहा है.
राइट, और ये जो है ना ये फायर है, मतलब क्या है, लेफ्ट हैंड इज डिस्ट्रॉय, ये डिस्ट्रॉयर है, यहां पर फायर है, और राइट हैंड अगर आप देखेंगे राइट हैंड के अंदर ड्रम है, ड्रम किस काम आता है, बजाने के काम आता है सर, नहीं, यहां पर ड्रम का मतलब है क्रिएशन, ऐसा माना जाता है कि संसार के अंदर सब कुछ स्टार्ट हुआ साउंड से, ठीक है, इसको बोलते हैं ब्रह्मनाद, ब्रह्मनाद, ठीक है, ब्रह्मनाद, ये साउंड से हुआ ब्रह्मनाद, राइट, तो ड्रम जो है दैट इज व्हाट, दैट इज द क्रिएशन। अभय मुद्रा मतलब क्या है, अभय मुद्रा मतलब कि तुमको अभयदान दे रहे हैं कि भैया डोंट फियर विद एनीवन, ठीक है, आई एम देयर विद यू, राइट। ये क्या है, लेफ्ट हैंड में एक जगह फायर है और इस तरह से, आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन, दिस इज हाउ यू हैव टू अंडरस्टैंड, राइट। तो देखो अपर राइट हैंड, अपर राइट हैंड, राइट मतलब कुछ अच्छी पॉजिटिव चीज होगी, वहां पर ड्रम है, विच सिग्निफाइज द साउंड ऑफ क्रिएशन। अपर लेफ्ट हैंड इटर्नल फायर, तो एक हाथ से क्या कर रहे हैं, एक हाथ से सृजन कर रहे हैं और दूसरे हाथ से डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, इटर्नल फायर विच रिप्रेजेंट डिस्ट्रक्शन, जिसको डिस्ट्रक्शन रिप्रेजेंट करता है। लोअर राइट हैंड, अगर हम लोअर राइट हैंड को देखें तो उसमें अभय मुद्रा है, इस तरह से अभय मुद्रा है, सिग्निफाइज बेनिडिक्शन, बेनिडिक्शन मतलब आशीर्वाद देना, एंड रीअश्योरिंग द डिवोटी टू नॉट बी अफ्रेड, कि भाई तू डर मत, आई एम विद यू, राइट। लोअर लैंड हैंड, लेफ्ट हैंड अगर हम देखेंगे, पॉइंट्स टूवर्ड द अप्रेस फुट एंड इंडिकेट द पाथ ऑफ सेल्वेशन, सेल्वेशन के पाथ को वो क्या कर रहा है, वो दिखा रहा है, राइट। नटराज, नटराज के अंदर अगर हम देखेंगे तो ये क्या है, इसके अंदर अर्ध नारीश्वर भी बोला जाता है इसको, आधी नारी, आधी नारी होगा तो दूसरा कौन सा होगा, दूसरा ऑब्वियसली नर होगा, ठीक है। तो इस तरह का फ्यूजन है, फ्यूजन ऑफ मेल एंड फीमेल, दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड, एंड इज ऑफन रेफर टू एज अर्ध नारीश्वर, अर्ध नारीश्वर इसको बोला जाता है। इन ऑर्नामेंट, ऑर्नामेंटेशन वन ईयर ऑफ द शिव, ठीक है, अगर लॉर्ड शिवा का देखेंगे एक ईयर में मेल ईयरिंग है, ठीक है, मेल ईयरिंग है, वाइल द अदर हैज फीमेल, दूसरे के अंदर फीमेल की ईयरिंग है, तो एक में मेल की ईयरिंग है, दूसरे में फीमेल की ईयरिंग है, ये आपको याद रखना है। स्नेक इज ट्विस्टेड अराउंड द आर्म ऑफ द शिवा, शिवा के बाहों पर, ठीक है, क्या है कि स्नेक लिपटे हुए हैं, द स्नेक सिंबलाइजेज द कुंडलिनी पावर, ठीक है, स्नेक जो होता है उसको कुंडलिनी पावर, मतलब हम ऐसे समझते हैं कि हमारे अंदर एक पावर है, दैट इज नोन एज कुंडलिनी पावर, वो क्या है, कुंडली मार के बैठी हुई है और वो धीरे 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 ऊपर इस तरह से उठती है, दैट इज नोन एज वॉट, दैट इज जैसे सांप उठता है ना, इस तरह से कुंडली मार कर इस तरह से हो जाता है सांप, उसी तरह से पावर जो है ना लास्ट के अंदर अपना जो चक्र होता है, ठीक है, सेक्स ऑर्गन के जस्ट अपोजिट जो चक्र होता है, ठीक है, जैसे माना गया योगा फिलोसफी के अंदर, तो उस चक्र को, वो एक्टिवेटेड चक्र है, उससे अपन को एनर्जी को ऊपर उठाना है, ठीक है, दैट इज नोन एज कुंडलिनी जागरण, कुंडलिनी को जागरण कर रहे हैं अपन, दैट इज नोन एज कुंडली जागरण, राइट। तो स्नेक सिंबलाइजेस कुंडलिनी पावर, ठीक है, विच रिसाइड इन द ह्यूमन स्पाइन इन द डॉर्मेंट स्टेट, डॉर्मेंट स्टेट के अंदर रहती है, इफ अरोज्ड वन कैन अटेन ट्रू कॉन्शियसनेस। द नटराज इज सराउंडेड बाय निम्बस ऑफ ग्लोइंग लाइट्स विच सिंबलाइजेस द वास्ट अनएंडिंग साइकिल ऑफ द टाइम। देखिए यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर इतने सारे निम्बस हैं, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं हम, अनएंडिंग लाइफ साइकिल, चक्र में है ना ये, चक्र के अंदर, तो अनएंडिंग लाइफ साइकिल इसके अंदर अपन देखें। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। नेक्स्ट इज अंबुबाची मेला। अंबुबाची मेला के अंदर क्या है, इसको जब भी याद करो ना अंबुबाची मेला को, तो ऐसे याद करा करो कि भैया दिस इज रिलेटेड टू द तांत्रिक कल्ट, तांत्रिक कल्ट से रिलेटेड है, ठीक है। तो लेट्स अंडरस्टैंड दिस वन, अंबुबाची मेला, कामाख्या टेम्पल है कहाँ पर, आसाम के अंदर, गुवाहाटी के अंदर, वहाँ पर ये अंबुबाची मेला बनाया जाता है, ए फॉर अंबुबाची, ठीक है, ए फॉर आसाम, कामाख्या टेम्पल है वहाँ पर बनाया जाता है, राइट। इट इज़ वन ऑफ द 51 शक्तिपीठ, शक्तिपीठ है 51 शक्तिपीठ, और सीट ऑफ द शक्ति फॉलोअर, शक्ति क्या है, शक्ति बहुत सारे पीठ है ना, बहुत सारे पीठ है शक्तिपीठ, तो उसमें से 51 में से वन ऑफ द शक्तिपीठ इज अंबुबाची, राइट। तो ऐसा बोला जाता है कि यहाँ पे जो सती थी उनके जिनाइटल्स, सती के जिनाइटल्स और वॉर्म, जिनाइटल्स और वॉर्म ऐसे हर जगह गिरे, बहुत सारी जगह गिरे, और 51 जगह गिरे, और जहाँ पर गिरे ना वहाँ पर शक्तिपीठ बन गई, एक शक्तिपीठ बन गई, ठीक है। तो जेनाइटल्स एंड व्हाट वॉर्म्स क्या है, बहुत सारी जगह गिरेंगे और वहाँ पर क्या होगा, एक पीठ बन जाएगा, दैट इज नोन एज शक्तिपीठ, राइट। अब ये देखिए, टेम्पल इज बिलीव टू बी साइट वेयर द हिंदू डेटी सतीज वॉर्म एंड जेनाइटल्स फेल आफ्टर शी बर्न टू द डेथ, जब उनको बर्न कर दिया गया था। टेम्पल सेंक्टम सेंक्टोरम हाउसेज द यूनी फीमेल जेनाइटल्स, ठीक है, सिंबलाइज्ड अ रॉक, ठीक है। तो टेम्पल की सेंक्टम सेंक्टोरम का मतलब क्या है, जहाँ पे मेन चीज है, ठीक है, वहाँ पर क्या है, योनि रखी हुई है, जिसको फीमेल जेनाइटल्स, ठीक है, रखे हुए हैं, सिंबलाइज बाय द रॉक, एक रॉक से सिंबलाइज कर रखा है कि ये क्या है, फीमेल जेनाइटल्स है, ठीक है। जो सती माता है उनके वॉर्म्स और जेनाइटल जो थे 51 जगह पर गिरे और वहाँ पर शक्तिपीठ बन गए,
ठीक है, वन ऑफ द शक्तिपीठ इज अंबुबाची मेला, जहाँ पर हो रहा है गुवाहाटी के अंदर, आसाम में वो चीज है, राइट, कामाख्या टेम्पल दैट इज राइट. तो ड्यूरिंग द फोर डे इवेंट इट इज बिलीव दैट द प्रिसाइडिंग गॉडेस ऑफ द टेम्पल देवी कामाख्या गोज थ्रू हर एनुअल साइकिल ऑफ मेंस्ट्रुएशन, एनुअल साइकिल ऑफ मेंस्ट्रुएशन हो रहा है उनका, इसलिए उनको इस तरह से बोला जाता है, राइट. अब आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन. नेक्स्ट इज छापचर कुट. छापचर कुट क्या है, एक फेस्टिवल है जिसके अंदर बैम्बूज और ट्रीज के लिए जब काटे जाते हैं तो ये बनाया जाता है ये फेस्टिवल. तो छापचर कुट इज ए फेस्टिवल हेल्ड ड्यूरिंग द पीरियड व्हेन द बैम्बूज एंड द ट्रीज दैट हैव बीन कट डाउन आर बीइंग अवेटेड टू ड्राई एंड टू बी बर्न्ड फॉर द जूमिंग. ठीक है, जूमिंग कल्टीवेशन से रिलेटेड है. तो जूमिंग कल्टीवेशन क्या होता है, शिफ्टिंग एग्रीकल्चर. शिफ्टिंग एग्रीकल्चर क्या होता है कि भाई एक जगह है, एक जगह अपने खेती करी और खेती करके मान लो बैम्बू की खेती करी, बैम्बू के ट्री लगा दी, फिर आप क्या करेंगे, ट्री को काट लिए ना, काटोगे ना भाई, उसको देखने के लिए थोड़ी लगाए, काट लोगे ट्री को. ट्री को काटने के बाद ये रेसिड्यू बच जाएगा, इसमें आग लगा दो, आग लगा के फिर क्या करो, दूसरी भूमि के अंदर वापस ये प्रोसेस. तो शिफ्ट हो रहा है एग्रीकल्चर, यहाँ पर आग लगा के शिफ्ट हो जाता है, इज दिस ओके. ठीक है, तो यहाँ पर दिस इज नोन एज शिफ्टिंग एग्रीकल्चर. अब इन्होंने तो लगा दी आग, अब इससे क्या हुआ, इससे फर्टिलिटी जो होगी सॉइल की हो जाएगी खराब, फर्टिलिटी पे इफेक्ट पड़ेगा, फर्टिलिटी खराब हो जाएगी. यहाँ पर इस तरह से आपको इसको समझना है, राइट. तो छापचर कुट इज ए फेस्टिवल हेल्ड ड्यूरिंग द पीरियड व्हेन द बैम्बूज एंड द ट्रीज दैट हैव बीन कट डाउन आर बीइंग अवेटेड टू ड्राई टू बी बर्न्ड फॉर द जूमिंग, राइट. डिफरेंट ट्राइब्स ऑफ मिजोरम कम टुगेदर ऑन ए कॉमन ग्राउंड टू शोकेस देयर डांस और द म्यूजिकल टैलेंट ड्यूरिंग दिस फेस्टिवल. इस फेस्टिवल के अंदर डांस और म्यूजिकल टैलेंट दिखाने के लिए डिफरेंट टाइप्स ऑफ मिजोरम विल बी देयर. परफॉर्मेंस ऑफ वेरियस फोक डांस ऑफ द मिजोरम. सब क्या है, फोक डांस का क्या करते हैं, परफॉर्मेंस करते हैं. यहाँ पर देखिए, ये बहुत सारे फोक डांस है, जैसे चेरा, चेरा के अंदर खुल्लम और चेलियम. ठीक है, ये क्या है, ये फोक डांस है. अपन एक एक करके पढ़ लेते हैं, कभी पूछा जा सकता है. चेरा डांस को है ना, चिरा डांस को और चेराव डांस को क्या है, एक बैम्बू डांस भी बोला जाता है मिजोरम के अंदर. इसके अंदर बड़ी मस्त चीज़ होती है, अगर आप देखें इसके अंदर, तो यहाँ पर देखो ये दो क्या है, इसके अंदर अगर आप देखोगे, दिस टू आर द बैम्बू स्टिक्स. ठीक है, ये बैम्बू स्टिक्स है और यहाँ पर ये देखेंगे लेडीज आर देयर. ठीक है, यहाँ पर एक जो मेल्स है, ठीक है, वो यहाँ पर खड़े हैं और यहाँ पर देखो, ये देखो, अब ये क्या कर रहे हैं, इनका काम यही है, सारे दिन में इनको बैम्बू को इस तरह करता रहे, अंदर बाहर इस तरह से बैम्बू करते रहेंगे. और इनका काम क्या है, इनका काम यह है कि ये बैम्बू जब ये इस तरह की पोजीशन पे होगी, तब ये बीच में डांस कर देंगे, थोड़ा सा कूद लेंगे, फिर जाकर फिर जैसे ही बैम्बू क्लोज होंगी फिर उधर कूदने लग देंगे. इस तरह का ये क्या है, इसका डांस करने का ये तरीका है. दिस इज नोन एज व्हाट, दिस इज नोन एज चेराव डांस, समझ रहे. और ये क्या करते हैं, फिर जैसे जैसे म्यूजिक बढ़ता जाता है, म्यूजिक में टेम्पो बढ़ता जाता है, तो वैसे वैसे स्पीड से इस तरह से करते रहते हैं. दिस इज नोन एज व्हाट, दिस इज नोन एज चेराव डांस, राइट. इज दिस क्लियर टू एवरीवन. तो देखो, मैन सिटिंग फेस टू फेस, सामने सामने बैठे, द ग्राउंड टैप लॉन्ग पेयर्स ऑफ हॉरिजॉन्टल एंड द क्रॉस बैम्बू स्टिक्स. ठीक है, ओपन एंड क्लोज इन द रिदमिक बीट्स. रिदमिक बीट के अंदर ही कर रहे हैं, जैसे जैसे बीट हो रही है वैसे वैसे बीट के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, राइट. बैम्बू डांस ऑफ मिजोरम के अंदर अगर हम देखें तो गर्ल इन कलरफुल मिजो कॉस्ट्यूम्स, इसको बोलते हैं पौंछी, वारछी, वकीरा एंड थिन्हा. ठीक है, पौंछी और वारछी बोलते हैं, जिसको बोलते हैं मिजो कॉस्ट्यूम्स. मिजो कॉस्ट्यूम्स, ठीक है, ये मिजो कॉस्ट्यूम्स, राइट, मिजोरम की कॉस्ट्यूम्स है. फकीरा एंड थिना डांस इन एंड आउट बिटवीन द बीट्स ऑफ द, राइट. गोंग एंड ड्रम्स आर यूज टू अकंपनी द डांस. ड्रम्स से क्या करते रहते हैं, ड्रम्स से टेम्पो इधर उधर करते रहते हैं. तेज बजा देंगे कभी ड्रम, कभी धीरे बजा देंगे, धीरे बजाएंगे तो धीरे डांस करने लगेंगे, तेज बजा देंगे तो बैम्बू स्टिक्स होंगे वो तेज से उनका मूवमेंट कराने लगेंगे, राइट. नेक्स्ट इज खुल्लम डांस. खुल्लम डांस के अंदर आप देख रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, खुल्लम डांस लिटरली मीन्स डांस ऑफ द गेस्ट. ठीक है, गेस्ट का डांस है, गेस्ट आ रहे हैं उनसे डांस करवा. तो ये एक तरह से क्या है, एक सेरेमनी है. ठीक है, इट इज डांस यूजुअली परफॉर्म इन द सेरेमनी कॉल्ड द खुंग चावी. ठीक है, खुंग चावी, इसके अंदर ये एक तरह से सेरेमनी का नाम है. सेरेमनी के अंदर क्या है कि गेस्ट है, इनमें से सबसे बेस्ट गेस्ट कौन है. ठीक है ना, कि कौन सबसे बेस्ट है और इसको है ना बेस्ट जगह, अपन इसको सोसाइटी के अंदर बेस्ट माना जाएगा, ईस्ट और वेस्ट ही इज़ द बेस्ट, ऐसा माना जाएगा खुल्लम डांस के अंदर. अगर इस सेरेमनी के अंदर उस डिसाइड करता है कि कौन ये ऐसा हो. वन हैज़ टू अटेन द कोविड टाइटल, उसको टाइटल मिलेगा थंग चुआ. ठीक है, थंग चुआ उसको बोला जाएगा, कि सोसाइटी में इसको बोला जाएगा, उसको बहुत रिस्पेक्ट से देखा जाएगा कि भाई ही इज़ द विनर, ही इज़ द थंग चुआ, राइट. इस तरह से इसको बोला जाएगा.
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, देयर आर टू वेज ऑफ अटेनिंग दिस टाइटल. देखो दो तरीके से थंग चुआ टाइटल को आप ले सकते हैं. एक तरीका क्या है, एक तरीका तो यह है कि जाओ अस्त्र शस्त्र उठाओ और किल करो किसको, हंटिंग करके आओ. हंटिंग करके जितने एनिमल मारोगे ना तुम, उतना तुम मतलब उतना बड़ा तुम थंग चुहा बन जाओगे, ठीक है, उतना मतलब उतने ज़्यादा मार्क्स तुम्हारे आएंगे. दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका है डांस. डांस करो, ठीक है, कौन सा डांस, खुल्लम डांस करो. खुल्लम डांस वैसे करोगे तो थंग चुहा मिल जाएगा. तो दो तरीके हैं, तो डांस से कर लो या फिर हंटिंग करके कर लो. फर्स्ट वन कुड अटेन द टाइटल थंग चुहा बाय प्रूविंग वंस मेटल इन द वार और इन हंटिंग बाय द बाय किलिंग द मैनी एनिमल्स विच शुड इंक्लूड एनिमल्स लाइक बार्किंग डियर, राइट, वाइल्ड बोर, बियर, वाइल्ड गहाल एंड वाइपर, ऑक्स. इन सबको क्या है, इन सबको मारना जरूरी होगा. देखो ऐसे नहीं किसी को भी मार के आ गया, चीटी मारकर आ गया बोले वो थंग चुहा बना दो, नो नो नो, चुहा मार के कि नो, आपको इन एनिमल्स में से मारना पड़ेगा, राइट. सेकेंड वन कैन गेट द टाइटल ऑफ थंग चुहा बाई परफॉर्मिंग फीट्स इन द डांस. दूसरा तरीका बहुत ईजी है, डांस करो, कोई हिंसा विंसा नहीं है, लोगों का मनोरंजन हो रहा है, डांस करके आप थंग चुहा बन सकते हैं, राइट. नेक्स्ट इज दिस वन, खुल्लम अपन ने पढ़ लिया, चेराव पढ़ लिया, अब यह है छेलम, ठीक है. नेक्स्ट इज छेलम. तो छेलम डांस के अंदर क्या है कि गर्ल्स और बॉयज का एक ड्यूट होता है, दैट इज नोन एज छेलम डांस, राइट. सारे डांस नॉर्थ ईस्ट के अंदर बड़े फेमस है. चलिए नेक्स्ट इज पलानी पंच अमृतम, ठीक है. पलानी पंच अमृतम ये आप देख रहे हैं इस तरह का ये होता है, ठीक है. ये एक प्रसाद है और इसको पता है इस प्रसाद को इतना फेमस है ये प्रसाद, तो इसको क्या मिला गया, इसको मिला गया है ना का GI टैग, ठीक है. तो अपन समझते हैं पलानी पंचमृतम क्या है, लेट्स अंडरस्टैंड, राइट. इट इज़ एन अभिषेक, अभिषेक प्रसादम, फूड दैट इज रिलीजियस ऑफरिंग, जो रिलीजियस ऑफरिंग के लिए डालते हैं ना भगवान के ऊपर भोग जो चढ़ाते हैं, वैसा है पलानी पंचमृतम, राइट. विच इज सर्व्ड इन द सेमी सॉलिड स्टेट, सेमी सॉलिड स्टेट के अंदर रहता है सेमी सॉलिड, ठीक है. नेक्स्ट इज पंच का मतलब क्या होता है, पंच अमृतम मतलब क्या है, पाँच चीज़ें है ना. अमृतम का मतलब क्या है, अमृतम मतलब बहुत ही डेलिकेसी है, इसके अंदर फूड है, राइट. फाइव नेचुरल सब्सटेंस है जिसके अंदर होता है गुड़, गुड़ का मतलब जैगरी, ठीक है, पहला ये. दूसरा है बनाना, तीसरा है काऊ का घी, काऊ घी, चौथा है हनी, और नेक्स्ट है फिफ्थ वन इज कार्डमम. ये पांच चीजें हैं जो जिससे मिलकर ये बनता है, और ये सारी की सारी अगर आप देखेंगे दिस आर द नेचुरल वंस, ठीक है भाई, नेचुरल है, नेचुरल नेचर से आता है, इसको बनाया जाता है, राइट. अब इसके अंदर कहीं पे भी पानी नहीं मिलाया जाता, पानी मिलाएंगे तो सेमी सॉलिड कैसे रहेगा, लिक्विड हो जाएगा, राइट. बिसाइड दिस फाइव बेसिक इंग्रेडिएंट्स और काजू बादाम पिस्ता वो सब चीज़ें डालते रहते हैं, शुगर कैंडीज आर ऑल्सो एडेड इन फॉर द फ्लेवर, फ्लेवर के लिए शुगर भी थोड़ा सा डाल देते हैं, राइट. ये है पंचमृतम, पलानी पंचमृतम. इट इज़ स्वीट इन द टेस्ट ऑब्वियसली सर, जैगरी यूज़ करें तो स्वीट होगा, और इट इज़ वन ऑफ द मेन ऑफरिंग ऑफ लॉर्ड धंधा युथपनी स्वामी, ठीक है. धंधा युथपनी स्वामी जो लॉर्ड है उसके लिए ये मेन ऑफरिंग है. टेम्पल सिचुएटेड इन द पलानी हिल्स, पलानी हिल्स के अंदर नो वाटर इज एडेड, वाटर एड नहीं किया जाता है बच्चों, ये बिल्कुल ध्यान रखना है. यार ऑडियो चले. दिस गिव इट्स क्लासिकल सेमी सॉलिड कंसिस्टेंसी एंड टेस्ट, क्लासिकल सेमी सॉलिड कंसिस्टेंसी इसको दिया जाता है और टेस्ट इसको मिलता है, राइट. इट इज़ प्रिपेयर अंडर द गाइडेंस गिवन बाय द CFTRI, ठीक है, मैसूर, ए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग. इसकी गाइडेंस के अंदर पलानी पंचमृतम इसके अंदर बनता है, राइट. दिस इज पलानी पंचमृतम. इसको क्या करते हैं, इसको चढ़ाते हैं जाकर टेंपल के ऊपर, ये आपको इसके अंदर याद रखना है, राइट. कुटियट्टम, नेक्स्ट इज कुटियट्टम. कुटियट्टम क्या है ये अपन, लेट्स अंडरस्टैंड दिस वन, राइट. देखो ये बैटर तो है, दैट आई नो दैट दिस इज बैटर वन, जब मैं ऐसे पकड़ रहा हूँ उसको बैटर है, बट समझिए कि तीन घंटे तक ऐसा पकड़ना पॉसिबल नहीं हो पाएगा, राइट. तो यू हैव टू बियर विद मी, ठीक है. वॉइस मैं जितना तेज बोल सकता हूँ ना उतना तेज बोल रहा हूँ, राइट. फिर भी अगर नहीं आ रहा है तो प्लीज़ यूज़ द हेडफोन्स, ठीक है, हेडफोन्स यूज़ करिए, दैट विल गिव यू अ बेटर साउंड, राइट. कोटियट्टम, कोटियट्टम क्या है, इज अ फॉर्म ऑफ थिएटर. पूछा जाए सबसे पहले भाई कोटियट्टम क्या होता है, तो बोलो भाई थिएटर है, ठीक है. तो थिएटर मतलब जिसमें एक्टिंग वैक्टिंग सब है, ठीक है, दैट इज जैसे बोलते हैं थिएटर आर्टिस्ट है, राइट. कोटियट्टम इज परफॉर्म बाय कम्युनिटी ऑफ द मेल एक्टर्स, मेल एक्टर्स करते हैं, कॉल द चक्यार्स, ठीक है, इसको बोलते हैं चक्यार्स, चक्यार्स आर द मेल एक्टर्स, एंड फीमेल परफॉर्मर कॉल्ड एज नंग्यार्स, नंग्यार्स और चक्यार्स, ठीक है. इसमें आपसे पूछा जा सकता है व्हाट डू यू मीन बाय द चक्यार्स, राइट.
इज दिस क्लियर? असिस्टेड बाय द ड्रमर्स कॉल्ड द नंबियार्स, और डंबियार्स को ड्रमर्स को बोलते हैं नंबियार्स, तो अपन क्या बोल रहे हैं तकियार्स, ठीक है, नंगियार्स और नंबियार्स, ये तीन नाम याद कर लेना, कोटियट्टम से रिलेटेड है तीनों, ये देख लीजिएगा आप, राइट। कोटियट्टम रिप्रेजेंट सिंथेसिस ऑफ क्लासिकल संस्कृत क्लासिकल क्लासिकिज्म, राइट, एंड रिफ्लेक्ट द लोकल ट्रेडिशन ऑफ केरला, केरला का लोकल ट्रेडिशन, ठीक है, के फॉर कोटियट्टम, कोटियट्टम और के फॉर केरला, राइट। एक और पढ़ा है केरला से, जल्दी से बोलो, यट्टम, यट्टम, यट्टम एक और पढ़ा है अपन ने, कैन यू प्लीज लेट अस नो व्हाट इज यट्टम, एक यट्टम पढ़ा था केरला से रिलेटेड, जल्दी से बता दो। मोहिनीअट्टम, ठीक है, वो भी केरला से था, राइट। तो ये देखिए, एक्टर गोज अंडरगो 10 to 15 ईयर्स ऑफ रिगर्स, तो कुटियट्टम के लिए पता है 10 से 15 साल लगते हैं, इतने में तो 3 बार IAS बन जाए आदमी, ठीक है। ट्रेनिंग टू बिकम फुली फ्लैश परफॉर्मर विद सोफिस्टिकेटेड ब्रीथिंग कंट्रोल, ब्रीथ कंट्रोल करना पड़ता है, ब्रीथिंग का कंट्रोल करना पड़ता है, एंड सटल मसल शिफ्ट ऑफ द फेस एंड द बॉडी, फेस और बॉडी के ऊपर मसल्स का शिफ्ट सटल होना चाहिए, बहुत सटल, उसकी प्रैक्टिस करते रहते हैं और 10 से 15 साल तक प्रैक्टिस करते रहते हैं। तो कुटियट्टम ऐसा ही नहीं है, थिएटर है जिसके अंदर क्या है, एक एक चीज को बारीकी से देखा जाता है, कुटियट्टम, राइट। नेक्स्ट इज कुचिपुड़ी डांस, कुचिपुड़ी डांस क्या है, इंडियन एम्बेसी इन US लॉन्च ऑनलाइन कुचिपुड़ी डांस कोर्स टू बीट द COVID-19 ब्लूज, ठीक है, COVID-19 के कारण अपन जो डिप्रेशन एंजाइटी और इसके अंदर आ गए हैं, उसके लिए क्या है, कुचिपुड़ी डांस USA के अंदर लॉन्च किया गया है, इंडियन एम्बेसी के अंदर डांस देखो और बिल्कुल डिप्रेशन फ्री हो जाओ, राइट। कुचिपुड़ी वॉज ओरिजिनेटेड, कुचिपुड़ी का मतलब कच्ची है पूड़ी, पूड़ी कच्ची कब रहती है बच्चों, जब कोई अंधा आदमी उसको बनाए, तो आंध्र प्रदेश, समझ जाओगे, तो कच्ची पूड़ी मतलब पूड़ी कच्ची है और आंध्र प्रदेश से आपको उसको याद रखना है। तीर्थ नारायण रयति एंड हिज डिसाइपल कौन है, सिद्धेंद्र योगी ऑर्गेनाइज एंड फाउंडेड द मॉडर्न वर्जन ऑफ कुचिपुड़ी, उन्होंने मॉडर्न वर्जन ऑफ कुचिपुड़ी बनाया इसके अंदर, राइट। कुचिपुड़ी ग्रेजुअली डेवलप एज ए सोलो डांस, सोलो डांस ग्रेजुअली डेवलप हुआ है एंड फॉर्म, एंड टूडे वी कैन सी बोथ मेल एंड फीमेल परफॉर्म, स्टार्टिंग के अंदर पुड़ियाँ कौन बनाते हैं, सोलो डांस था पहले सोलो, अब दोनों बनाते हैं मेल और फीमेल, ठीक है, दोनों मिलकर बनाते हैं। अगर आप देखो शादियों के अंदर जो पुड़ियाँ बनती हैं, ठीक है, तो मेल और फीमेल दोनों मिलकर बनाते हैं, राइट। तो कुची पुड़ी, पुड़ी से याद कर लेना, अभी सोलो डांस नहीं रहा है, पहले सोलो डांस था, ठीक है। कुची पुड़ी आर थीम्स रिलेटेड टू वैष्णविज्म, लॉर्ड कृष्णा, रुक्मणी, सत्यभामा एंड अदर मिथ्स, ये माइथोलॉजिकल करेक्टर्स जो होते हैं उसके अंदर ये अपन देखते हैं इसको, राइट। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। इट इन्वॉल्व डिफिकल्ट फुट मूवमेंट, ऑब्वियसली डिफिकल्ट हो गए तभी ये डांस क्लासिकल डांस है, ठीक है, डिफिकल्ट तो हो गई, एंड इज जनरली ए टीम परफॉर्मेंस, टीम परफॉर्मेंस है। मोस्ट ऑफ द कुचिपुड़ी रिसाइटल्स आर बींग यूज ऑन द आर बेस्ड ऑन स्टोरीज ऑफ भगवत पुराण बट हैव ए सेकुलर थीम, ऐसे तो ये भगवत पुराण पे हैं पर ये सेकुलर थीम के ऊपर होता है, राइट। भगवत पुराण के इसके अंदर जो रिसाइटल्स होते हैं वो लेते हैं, राइट, स्टोरीज लेते हैं, रिसाइटल्स करते हैं स्टोरीज को भगवत पुराण का, राइट। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, ईच प्रिंसिपल कैरेक्टर इंट्रोड्यूस इटसेल्फ ऑन द स्टेज विद द दारू, सर क्या बात कर दी है, नहीं ये वो नहीं है जो आप समझ रहे हैं, दारू का मतलब क्या है कि स्मॉल कंपोजिशन ऑफ डांस एंड सॉन्ग, कि अपने आप को अपना करेक्टर बताए कि भाई मेरा नाम ये है और मैं क्या हूँ, मैं ये करेक्टर प्ले करूंगा इसके अंदर, दैट इज नोन एज व्हाट, दैट इज नोन एज दारू, नहीं तो आपने क्या सोचा स्टेज पे लेकर आ गए बोतल, ठीक है, ऐसा नहीं, राइट। विच इज स्मॉल कंपोजिशन ऑफ डांस एंड द सॉन्ग स्पेशली कोरियोग्राफ्ड फॉर द रिविलेशन ऑफ ईच करेक्टर, हर करेक्टर के रिविलेशन के लिए, ठीक है। अब इस डांस के अंदर तीनों चीजें हैं, कौन है सर, नृत्ता, ये कौन है, कहाँ रहती है बताएंगे अभी, दूसरा है नृत्य, नृत्य, नृत्य और नाट्य, तीन चीजें, नाट्य, नृत्ता, नृत्य एंड नाट्य, ठीक है। तो एक बार बोलो घर में, नृत्या, नृत्य और नाट्य, राइट, नृत्य, नृत्य, नाट्य, ज्यादा तेज मत बोलना, घर वाले सोचेंगे पता नहीं क्या पढ़ा रहे। तो नाट्य का मतलब क्या है, ड्रामेटिक, नाट्य का मतलब नाटक करना, नाटक, नाटक का मतलब जैसे अपन करते हैं ना ड्रामा, घर वालों के सामने ड्रामा करते हैं, राइट, दैट इज नाट्य, इस हाईलाइट्स द ड्रामेटिक, ड्रामेटिक एलिमेंट, ड्रामेटिक एलिमेंट इसके अंदर, राइट, ठीक है। नृत्य का मतलब क्या है, नृत्य का मतलब एक्सप्रेशनल परफॉर्म्ड, एक्सप्रेशन परफॉर्म्ड ड्यूरिंग, ये एक्सप्रेशनल डांस है, इसमें एक्सप्रेशन देंगे, मतलब इसमें सिर्फ एक्सप्रेशन एक्सप्रेशन दे रहे हैं अपन, राइट, मीनिंग ऑफ द थीम और द आइडिया,
और नृत्य जो है, नृत्य ये है प्योर डांस, इसमें आना चाहिए तुमको डांस, ये प्योर डांस है। तो इसमें क्या है, तीनों चीज़ें आनी चाहिए, या तुमको ड्रामा करना भी आना चाहिए, तुम्हारे अंदर एक्सप्रेशन भी होनी चाहिए, एक्सप्रेशन लेस नहीं होने चाहिए तुम, राइट। जस्ट लाइक कैटरीना कैफ, जिसकी तरह एक्सप्रेशन लेस नहीं होनी चाहिए, आपके पास अंदर एक्सप्रेशन होनी चाहिए। नृत्य ऑन द अदर हैंड इज प्योर डांस, और डांस भी आना चाहिए। बॉडी मूवमेंट डू नॉट एक्सप्रेस एनी मूड, कोई भाव या कोई मूड निकलना, नॉट डू दे कन्वे एनी मीनिंग, कोई मीनिंग नहीं है, बस प्योर डांस है, नृत्य, ठीक है, नृत्य, नृत्य और नाट्य, राइट। चलिए अब इसके फीचर सुन लो, कुछ कुचिपुड़ी के फीचर सुन लो। सबसे पहले मंडुक शब्दम, मंडुक शब्दम क्या है, टेल्स द स्टोरी ऑफ द फ्रॉग, फ्रॉग की स्टोरी सुनाई है, ठीक है। मंडुक, मंडुक शब्दम, तरंगम, तरंगम में क्या है, द डांस ऑफ परफॉर्म विद हिज फीट ऑन द एज ऑफ द ब्रास प्लेट एंड बैलेंसिंग ए पॉट ऑफ द वाटर ऑन द हेड और ए सेट ऑफ डियास। मतलब देखो कि डांस कर रहे हैं सिंपल, उसमें मजा नहीं है, कुछ डांस में कुछ कर्तव्य होना चाहिए। कर्तव्य कैसा है, ये देखो, ये कर्तव्य है, ये देखो ये क्या कहा है, ये क्या कर रही है, ये एक ब्रास की प्लेट है और ऊपर रख लिया एक अपना पॉट, अब करूंगी डांस, ठीक है। और ये डांस कर रही है, इसको पीछे लेके जा रही है और इसको वापस लेकर आ रही है, दिस इज वॉट, और ये बैलेंस करके रख रही है, दिस इज कुचिपुड़ी डांस। समझ में आ रहा है, दिस इज कुचिपुड़ी डांस, इज दिस क्लियर टू एवरीवन, एंड दिस इज नोन एज तरंगम। तरंगम इज ए पार्ट ऑफ व्हाट, कुचिपुड़ी डांस, ये आपको याद रखना है, तरंगम, ठीक है। चलिए एक और इसका जलचित्रम, जलचित्रम का मतलब क्या है, देखो इसने क्या करा, यहां पर इस तरह का एक ये रखा और इसके ऊपर डांस कर रही है, डांस करती जा रही है, करती जा रही, करती जा रही, 15 मिनट बाद उसने बोला, थक गई, जब इसने बोला कि इसको सीधा करो और पता चला, अरे भैया इसने तो शेर बना दिया डांस करते करते पैरों से। तो दिस इज जलचित्रम, जलचित्रम का मतलब क्या है, जलचित्रम का मतलब इन दिस आइटम द डांसर ड्रॉस पिक्चर ऑन द फ्लोर विद हिज और हर टोज वाइल डांसिंग, डांसिंग के वक्त टोज को यूज करते हुए पिक्चर बना देंगे, ठीक है। तो इसको है, ये आपको याद रखना चाहिए, एक तो मंडुक शब्दम, तरंगम और जलचित्रम, कच्चीपुड़ी डांस, कुचिपुड़ी डांस, कुचिपुड़ी डांस क्या है, कच्ची पुड़ी, ठीक है, जिसको अपन याद कर रहे हैं किससे, आंध्र प्रदेश से, ठीक है, अंधा आदमी है जो, और पुड़ी के अंदर दोनों बनाते हैं ना जैसे शादियों में, मैन एंड वीमेन दोनों उसके अंदर आ रहे हैं, राइट। नेक्स्ट इज सत्यमेव जयते, ये क्या है सर, सत्यमेव जयते डिजिटल मीडिया का लिटरेसी कैंपेन है सर, आजकल है ना बहुत फेक न्यूज़ है, क्या बताएं सर, दूसरा हर हर दिन कोई ना कोई फेक न्यूज़ आती है सर, पहले जब तक चेक नहीं करें हम तो मानते ही नहीं सर, बिलीव करना छोड़ दिया। और डिजिटल मीडिया है ना, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी बन गई है सर एक, वो ऐसी फैलाती है फेक न्यूज़, क्या बताएं सर, ठीक है। तो उसके अगेंस्ट में सत्यमेव जयते, कि भाई सत्यमेव जयते, ठीक है, जयते, राइट, सत्यमेव, ट्रुथ ऑलवेज विंस, ठीक है, ट्रुथ हमेशा क्या होता है, जीतता है, राइट, तो ट्रुथ ही जीतता है। तो केरला गवर्नमेंट ने अभी ये अनाउंस करा है कि डिजिटल मीडिया लिटरेसी प्रोग्राम बनाएंगे, जिसके अंदर फेक न्यूज़ है ना उसको हम खत्म करने की कोशिश करेंगे। द प्रोग्राम वुड बी टॉट एट स्कूल्स एंड कॉलेजेस, विच वुड बी एनकरेज टू डेवलप करिकुलम ऑन डिजिटल मीडिया लिटरेसी, डिजिटल मीडिया लिटरेसी के ऊपर करिकुलम देंगे, राइट। नेक्स्ट बताएं इसके अंदर क्या है, 5 पॉइंट इसके अंदर बोले जाते हैं कि रॉन्ग इन्फॉर्मेशन होती क्या है ना, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन आखिर होती क्या है, ये बताता है सत्यमेव जयते, व्हाई दे आर स्प्रेडिंग फास्ट, इतनी तेज को मेरे फैल जाती है, आग की तरह फैल जाती है, राइट, व्हाट प्रिकॉशंस हैव टू बी अडॉप्टेड व्हाइल यूजिंग द कंटेंट ऑन द सोशल मीडिया, सोशल मीडिया में कंटेंट यूज करते हुए क्या प्रिकॉशंस अपन को लेने चाहिए, प्लस हाउ दोज हु स्प्रेड फेक न्यूज मेक प्रॉफिट, कैसे प्रॉफिट हो जाता है इनको, एंड व्हाट स्टेप कैन बी इनिशिएटेड बाय सिटीजन, सिटीजन किस तरह के स्टेप्स इसके अंदर इनिशिएट कर सकता है। सत्यमेव जयते इज ए पार्ट ऑफ मंत्र फ्रॉम द हिंदू स्क्रिप्चर मुंडक उपनिषद, दिस कैन बी आस्क्ड इन द एग्जामिनेशन, इसीलिए इसको अंदर डाला गया है आर्ट एंड कल्चर के लिए, ठीक है। तो इसमें क्या है, मुंडक उपनिषद जो है उसके अंदर से लिया गया है सत्यमेव जयते, फॉलोइंग द इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया इट वॉज अडॉप्टेड एज द नेशनल मोटो ऑफ द इंडिया, दैट इज 26 जनवरी 1950 को यहाँ पर इसको नेशनल मोटो की तरह बोला है सत्यमेव जयते, राइट। इट इज इंस्क्राइब्ड इन देवनागरी स्क्रिप्ट एट द बेस ऑफ द लॉइन कैपिटल ऑफ द अशोका एंड फॉर्म एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ द इंडियन नेशनल एम्बलम, इंडियन नेशनल एम्बलम का एक इंटीग्रल पार्ट ये माना जाता है। द एम्बलम एंड द वर्ड सत्यमेव जयते आर इंस्क्राइब्ड ऑन वन साइड ऑफ ऑल द इंडियन करेंसी एंड द नेशनल डॉक्यूमेंट, सारे इंडियन करेंसी और नेशनल डॉक्यूमेंट में एक तरफ क्या होता है इसके अंदर लिखा हुआ होता है, दैट इज नोन एज व्हाट, सत्यमेव जयते, राइट। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। करेक्ट है,
किसी को पता चला, 1.5 घंटा हो गया अपन को पढ़ते हुए, और आई थिंक अभी तक ब्रेक की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बट फिर भी आई विल टेक अ ब्रेक ऑफ 5 मिनट्स, ठीक है। क्यों ले रहे हैं सर ब्रेक? क्योंकि आई विल से सम माई टीम दैट वॉल्यूम राइट, ये वॉल्यूम इशू को रिजॉल्व करने के लिए मैं एक बार टीम से बात कर लेता हूँ। लेट्स होप फॉर द बेस्ट, और वॉल्यूम सही रहे तो अपन आराम से 2 घंटे और पढ़ सकते हैं, 2 आवर्स वी कैन पढ़, ठीक है। जस्ट टेक अ ब्रेक ऑफ व्हाट, टेक अ ब्रेक ऑफ 5 मिनट्स, 5 मिनट्स का ब्रेक लीजिए, एंड आई विल लेट यू नो कि आगे के टॉपिक्स जो हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, और सारे टॉपिक्स आज अपन कंप्लीट करेंगे। 3 और 4 आवर्स की क्लास चलेगी, तो जो भी डिनर करते हैं तो क्लास देखते देखते ही डिनर करें, ठीक है। तो दैट्स, लेट्स टेक अ ब्रेक ऑफ 5 मिनट्स।
हेलो एवरीवन, एम आई ऑडिबल? काइंडली लेट मी नो दैट आई एम ऑडिबल ऑन। वी स्टार्ट द लेक्चर गाइस। वॉल्यूम का बताएं, वॉल्यूम इज ओके और चलिए। तो अब नेक्स्ट इज बनाना ग्रिट। बनाना ग्रिट क्या है ये अपन इसके अंदर समझते हैं। नेक्स्ट इज बनाना ग्रिट। ओके, तो देखिए रिसेंटली साइंटिस्ट एट काउंसिल ऑफ साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च, राइट, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरडिसिप्लिनरी साइंस एंड टेक्नोलॉजी NIIST इन केरला हैव कम अप विद ए न्यू प्रोडक्ट नोन एज बनाना ग्रिट और ग्रेनुअल्स डेवलप फ्रॉम द रॉ नींद्रन बनानास। नींद्रन बनानास से क्या करा है उन्होंने, एक बनाना ग्रिट बनाया, ठीक है, दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड कि बनाना ग्रिट बनाया कि एक नींद्रन बनानास से, राइट। लेट्स स्टार्ट। तो क्या है बनाना ग्रिट, क्या है, एक बाय प्रोडक्ट होता है, कैन इंप्रूव द गट हेल्थ को इंप्रूव कर सकता है एंड इज एन आइडियल इंग्रेडिएंट्स इन द हेल्दी डाइट के अंदर एक आइडियल इंग्रेडिएंट है। द कंसेप्ट वाज इंट्रोड्यूस्ड टू यूटिलाइज द प्रेजेंस ऑफ रेजिस्टेंस स्टार्च इन द बनानास। बनानास के अंदर जो स्टार्च होता है, रेजिस्टेंस स्टार्च होता है, उसको यूटिलाइज करने का क्या है, उसका यूटिलाइज करने का कॉन्सेप्ट है ये, राइट। हेल्दी डाइट के लिए होता है, गट हेल्थ एंड इज आइडियल इंग्रेडिएंट्स इन द हेल्दी डाइट, राइट। स्टार्च इज वाइट ग्रेनुलर ऑर्गेनिक केमिकल दैट इज प्रोड्यूस बाय ऑल द ग्रीन प्लांट्स। सारी ग्रीन प्लांट से स्टार्च निकलता है, ठीक है। इट इज सॉफ्ट वाइट टेस्टलेस पाउडर दैट इज इनसॉल्युबल इन द कोल्ड वाटर एल्कोहल और अदर सॉल्वेंट, राइट। नेंद्रन बनानास क्या है ये देखिए, केरला के अंदर है, ठीक है। नेंद्रन बनानास भी केरला के अंदर है। इट इज अमॉन्ग द मोस्ट पॉपुलर ट्रेडिशनल फ्रूट है, कल्टिवेटेड इन थ्रिशूर डिस्ट्रिक्ट केरला। दिस वेराइटी ऑफ नींद्रन बनाना इज फेम्ड फॉर इट्स कैरेक्टरिस्टिक टेस्ट बंच शेप एंड द फ्रूट कलर्स, ठीक है। द क्रॉप इज मेनली कल्टिवेटेड इन द ऑर्गेनिक मोड के अंदर इसको कल्टिवेट किया जाता है, राइट। नींद्रन बनानास जो है इसको GI टैग मिल चुका है। कब मिला था, 2014 के अंदर मिला था नींद्रन बनानास को, क्योंकि केरला। तो ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, GI टैग है कि नहीं है नींद्रन बनाना, यस है। कहाँ पे उत्पन्न होते हैं, ठीक है, तो ये केरला के अंदर होते हैं, राइट। दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड। नेक्स्ट इज क्लासिकल लैंग्वेज। क्लासिकल लैंग्वेज क्या होता है देखिए, पर उससे पहले ये देखिए अभी ये न्यूज़ के अंदर क्यों है, क्योंकि अखिल भारतीय मराठी संगठन सम्मेलन ये बोलते हैं मराठी जो है उसको भी हम क्लासिकल लैंग्वेज के अंदर डाल देना चाहिए, ऐसा इनका डिमांड है, ठीक है। और ये डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, दैट्स वाई इट इज़ इन द न्यूज़, क्लासिकल लैंग्वेज इन द न्यूज़, राइट। तो देखिए करंटली 6 लैंग्वेज, अगर आपसे पूछा जाए कितनी लैंग्वेज है तो 22 मत लिख कर आ जाना प्लीज़, ठीक है। दैट आर ऑफिशियल लैंग्वेज, यहाँ पर क्या है 6 लैंग्वेज है। इन्जॉय द क्लासिकल स्टेटस, कौन कौन है, तमिल, संस्कृत, कन्नड़, ठीक है, और अगर हम देखेंगे तेलुगु और मलयालम और उड़िया, ठीक है। ये जो है ना, दिस आर द 6 लैंग्वेज। और अगर हम देखेंगे इसके अंदर संस्कृत इज ऑल्सो दे, बाकी सब की सब साउथ इंडिया की लैंग्वेज, जो भी साउथ इंडिया की लैंग्वेज याद हो वो आप लिख देना इसके अंदर, दैट विल बी ए क्लासिकल लैंग्वेज। तो क्लासिकल लैंग्वेज का कोई क्राइटेरिया होता होगा ना सर, कोई क्राइटेरिया होता होगा, उसके हिसाब से क्लासिकल लैंग्वेज देते होंगे। सबसे पहले ये जो क्लासिकल लैंग्वेज का क्राइटेरिया ये है कि एंटीक होनी चाहिए लैंग्वेज, दिस आर द लैंग्वेज दैट शुड बी हाईली एंटीक ऑफ अर्ली टेक्स्ट होने चाहिए, कम से कम 1500 से 2000 साल पुराने इसके टेक्स्ट होने चाहिए, ठीक है। अ बॉडी ऑफ एंशियंट लिटरेचर टेक्स्ट विच इज कंसिडर्ड ए वैल्यूएबल हेरिटेज बाय द जनरेशन ऑफ द स्पीकर्स। स्पीकर्स की जनरेशन ऑफ स्पीकर्स बहुत एंशियंट लिटरेचर होना चाहिए और जनरेशन टू जनरेशन होना चाहिए। तो मतलब ऐसा नहीं है कल को मैंने लैंग्वेज आज को बना देंगे, ठीक है, 200-300 साल पुरानी लैंग्वेज है उसको क्लासिकल लैंग्वेज लिख देंगे, नो। क्लासिकल लैंग्वेज किसको लिखेंगे जो कि 1500 से 2000 साल पुरानी है, पहली पॉइंट, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट इज दिस वन, 1500 से 2000 साल पुरानी है। दूसरा क्या है, एंशियंट लिटरेचर और टेक्स्ट होना चाहिए, ठीक है। तीसरा क्या है, द लिटरेचर ट्रेडिशन शुड बी ओरिजिनल होना चाहिए बच्चों, देखो ओरिजिनल एंड नॉट बोरोड फ्रॉम द अनदर स्पीच कम्युनिटी, कहीं कॉपी पेस्ट कर लिया हो, कट कॉपी पेस्ट कर ले, नहीं, ओरिजिनल होना चाहिए। द क्लासिकल लैंग्वेज एंड लिटरेचर बींग अ डिस्टिंक्ट फ्रॉम द मॉडर्न से अलग होना चाहिए, मॉडर्न लैंग्वेज के से अलग होना चाहिए, 1500 से 2000 साल पुराना ये होना चाहिए क्लासिकल लैंग्वेज, राइट। आई होप यू आर गेटिंग दिस वन, सो दिस इज हाउ यू हैव टू अंडरस्टैंड।
नेक्स्ट इज पुरीला चाहू, पुरीला चाहू डांस, ठीक है, चाहू पुरीला डांस। इसके अंदर क्या होता है, ये देखो एक मुकुट पहनकर डांस कर रहे हैं, ठीक है, दिस इज हेडगेयर, हेडगेयर है और मास्क लगाकर डांस कर रहे हैं। चाहू डांस हमेशा क्या होता है, मास्क लगाकर, चाहू छाया, वैसे याद कर लीजिएगा, राइट। चाहू डांस इज वन ऑफ द मोस्ट रिनॉर्ड ट्राइबल मार्शल डांस ऑफ इंडिया, ट्राइबल मार्शल डांस है, ठीक है, मतलब इसके अंदर जो डांस के स्टेप्स होंगे बहुत ही टिपिकल डांस के स्टेप होंगे। द डांस इज परफॉर्म विद ए मास्क, मास्क पहन के डांस करते हैं, तो इनको कभी कोविड नहीं होता पुरीला चाहू को, क्यों, क्योंकि मास्क पहन रखा है, राइट। विच गिव देम द नेम चाहू, चाहू का मतलब छाया, छाया का मतलब क्या हुआ, मास्क, ठीक है, तो इनको पहले ही पता चल गया था, राइट। तो मास्क पहन के डांस करते हैं, डांस कर रहे हैं तो भी मास्क पहन रखा है, सोच कर देखो। और हम क्या करते हैं, हम बाहर जाते हैं सब्जी खरीदने तभी मास्क नहीं लगाते, मास्क पहन के डांस कर रहे हैं, इनका मास्क अलग है भैया, इनका मास्क कैसा होता है, राइट, दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड, ठीक है। तो सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग इज मास्क एंड एलोबरेट हेडगेयर, ये क्या है, ऑर्नामेंटल अपीयरेंस, इनके आभूषण है, दिस इज कंसिडर्ड एज आभूषण, राइट। अब देखिए नेक्स्ट इज द डांस इज अ नेशनल पार्ट ऑफ गंजम गजन फेस्टिवल दैट सेलिब्रेटेड लॉर्ड कृष्णा लॉर्ड शिवा सॉरी द डांस इज थीम्ड ऑन द बेसिस ऑफ रामायण एंड महाभारत। तो पुरीला चाहू डांस जो है रामायण और महाभारत के बेसिस पे क्या होता है, रामायण और महाभारत के थीम के ऊपर ये होता है। डांस इज अकम्पेन्ड बाय द लाउड बीट्स एंड इंस्ट्रूमेंट्स लाइक द ड्रम एंड मरवी, ठीक है, इसके अंदर अपन। नेक्स्ट इज मीना बहरेनी फेस्टिवल, देखो कितने सारे टॉपिक्स अपने जल्दी जल्दी कंप्लीट हो रहे हैं। मीना बहरेनी फेस्टिवल इज 7 डे फेस्टिवल, एक तो 7 दिन का है, ठीक है, 7 दिन का फेस्टिवल है, लोकल फेस्टिवल ऑफ केरला, केरला का फेस्टिवल है मीना बहरेनी फेस्टिवल। द टेक प्लेस एट श्री कुरुम्बा भगवती टेम्पल, ठीक है, एनुअली, एनुअली ये टेम्पल में होता है, केरला का ये डांस है मीना बहरेनी, राइट। तो फेस्टिवल स्टार्ट वेन वन अमंग द रॉयल फैमिली अनफोल्ड द पाटू उड्डा। अब ये क्या है ये समझो, ये एक है रेड फ्लैग, रेड अम्ब्रेला, रेड अम्ब्रेला है, इस छाते को ओपन करना है, जैसे छाते को ओपन करते हैं फेस्टिवल स्टार्ट, और कौन ओपन करेगा, ऐसा आप लोग और मैं लोग नहीं करेंगे, ठीक है, ये रॉयल फैमिली वाले जो होंगे ना वो अनफोल्ड करेंगे पट्टुकुड्डा को, रेड अम्ब्रेला को, यूज फॉर डिक्लेयरिंग द कमेंसमेंट ऑफ द बहरेनी फेस्टिवल। और फिर ऐसा होता है, बधाई हो बहरेनी फेस्टिवल स्टार्ट हो गया, और फिर कॉमन पीपल जो होते हैं वो एंटर करते हैं फिर टेम्पल के अंदर, पहले क्या करेंगे रॉयल जो होता है, रॉयल फैमिली जो है, ठीक है, वो एंटर करेगी, उसके बाद कॉमन पीपल एंटर करेंगे, पहले छाता खोला जाएगा, फिर रॉयल फैमिली एंटर करेंगे, फिर कॉमन पीपल कहेंगे चलो भाई इनका हो गया तो हम भी एंटर कर लेते हैं, राइट। तो श्री कुरुम्बा भगवती टेम्पल क्या है ये हम समझते हैं, इट इज़ हिंदू टेम्पल, सबसे पहले ये देखो एक हिंदू टेम्पल है सिचुएटेड इन द कोडन गलूर केरला के अंदर, विच वॉज वंस अ पोर्ट सिटी, जो कि एक पोर्ट सिटी थी पहले, बहुत इंपॉर्टेंट, चेरा किंग ऑफ तमिलनाडु के लिए, एक अंडर द चेरा किंग ऑफ तमिलनाडु एंड इंटीग्रल पार्ट ऑफ देयर कैपिटल महोदयापुरम, ठीक है, महोदयापुरम के कैपिटल थी उनकी, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट इंटीग्रल पार्ट था। और पोर्ट जो होते हैं ना वो जनरली बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, पुराने समय से ही बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं बिकॉज ऑफ द ट्रेड एंड ऑल, राइट। द ग्रीक एंड रोमन्स ऑल्सो न्यू द सिटी एज मुजिरी, इस सिटी को मुजिरी भी बोलते हैं, ग्रीक और रोमन टेक्स्ट के अंदर इनको मुजिरी भी लिखा हुआ है। तो अपन क्या पढ़ रहे हैं, श्री कुरुम्बा भगवती टेम्पल क्यों पढ़ रहे हैं, बिकॉज मीना बहरेनी फेस्टिवल अपन देखते हैं। मीना बहरेनी फेस्टिवल में क्या है कि रॉयल फैमिली जो होती है वो छाता खोलती है, एनुअली फेस्टिवल होता है, छाता खोलेंगी, अम्ब्रेला खोलेंगी रेड कलर का, उसके बाद फिर क्या करेंगी, उसके बाद कॉमन लोग उस टेम्पल के अंदर जाएंगे, इस टेम्पल के अंदर श्री कुरुम्बा भगवती टेम्पल, कहाँ पर है ये टेम्पल, केरला के अंदर, एज सिंपल एज दैट। और सर ये पोर्ट के ऊपर बना है, ठीक है, ये पहले एक पोर्ट सिटी हुआ करता था, है ना, अब ये क्या है, अब ये एक टेम्पल है, राइट। हाँ बिल्कुल गुड, सुबह ने बिल्कुल सही लिखा है, मीना बहरानी पढ़ा है अपने, कलारी पयाटू पढ़ा है, मोहिनी अट्टम पढ़ा है, कुटी अट्टम पढ़ा है, यट्टम यट्टम सब केरला के हैं, ये अपन ने इसके अंदर याद करा है, राइट। एनीबडी नो द मीनिंग ऑफ यट्टम, एनीबडी फ्रॉम केरला कैन टेल अस व्हाट इज द मीनिंग ऑफ यट्टम, इफ एनीबडी इज देयर फ्रॉम केरला, राइट, और एनीबडी कैन गूगल सर्च इट, यट्टम का मतलब क्या होता है। अकॉर्डिंग टू पॉपुलर नरेटिव श्री कुरुम्बा भगवती, ठीक है, द मेन डेटी इज एसोसिएटेड विद टू लीजेंड्स, एक तो है कन्नगी, अभी कन्नगी की अपनी कहानी है, ठीक है, ये कन्नगी जो है अपनी कहानी है, तमिल एपिक शिलापट्टिकरम, ठीक है, शिलापट्टिकरम के अंदर जो लिखा था किसने, इलांगो अडिगल ने, उसकी करेक्टर है कन्नगी, कन्नगी को बोलते हैं पत्नी कल्ट, मतलब पत्नी हो तो कन्नगी जैसी, ठीक है, ऐसा होता है, पत्नी कल्ट बोलते हैं कन्नगी, राइट। इट इज बिलीव दैट द टेम्पल वॉज बिल्ड बाय द चेरा किंग ऑफ कन्नगी, चेरा किंग कन्नगी ने बनाया था, पत्नी कल्ट कन्नगी को रेस्पेक्ट करते हुए पत्नी कल्ट, ठीक है। अब कन्नगी जो है ना उसकी स्टोरी सुन लो, कन्नगी के एक हस्बैंड थे, ठीक है,
हस्बैंड ऑफ कन्नगी, ठीक है, मेरे को अभी नाम याद नहीं आ रहा, पर उनके हस्बैंड थे, अगर किसी को याद हो तो चैट में लिख देना, राइट। तो उनका क्या था, वो एक बिजनेसमैन थे, बहुत बड़े बिजनेसमैन थे, ठीक है। तो वो क्या करे, वो एक बार कोर्ट में गए, राजा के कोर्ट में गए और वहाँ काम करने लग गए, ठीक है। वो पहले बिजनेसमैन थे, पर वो पूरा जो उनके पास पैसा था वो कोर्ट में लेकर उन्होंने सोचा कि नए बिजनेस आते हैं, और कोर्ट में गए। कोर्ट में एक माधवी नाम की एक लड़की थी, माधवी, माधवी डांसर, माधवी द डांसर। अब माधवी के डांसर के मोह माया के अंदर वो फंस गए और सारा का सारा पैसा इन पर लुटा दिया और हो गए कंगाल। कंगाल हो गए तब वो गए डियर कन्नगी, वाइफ याद आ गई उनको, कंगाल हुए, और फिर वो गए डियर कन्नगी, अब बिजनेस कैसे चलाऊँ, मैं तो पूरा कंगाल हो गया माधवी के चक्कर में, ठीक है। तो कन्नगी ने बोला कि आप क्या करो, आप मेरा ये एंकलेट ले लो, ठीक है, घुंगरू, और एक घुंगरू उसको दे दिया, बोला कि एक घुंगरू लो और इसको बेच देना दूसरे घुंगरू। तो उसने बोला अभी ये तो बेचो, बिजनेस तो स्टार्ट करो, उसके बाद दूसरे घुंगरू का देखो। अब ये घुंगरू लेकर जा रहा था वो बंदा, ठीक है, और उन्होंने उस घुंगरू को बेचा, हाँ, कोवलन जो नाम था, मीन्स क्विक मोशन, ओके, कोवलन। कोवलन क्या था, अब कंगन लेकर जा रहा था, कंगन लेकर जा रहा था, राजा ने उसको पकड़ लिया, राजा के सिपाहियों ने पकड़ लिया, बोले चल बेटा ये जो कंगन है ना ये रानी का है, रानी का एक कंगन खो गया। बोले नहीं नहीं ये कंगन मेरी वाइफ का है। बोले नहीं चलो, इसको ले गए और राजा के सामने खड़ा करा कि सर हमने रानी का जो कंगन था ना उसका चोर को पकड़ लिया। राजा को गुस्सा है, राजा ने कहा तलवार निकाली और तलवार निकाल के कोवलम की फिनिश कर दिया, ठीक है, कोवलम गेट हेड। तलवार नहीं निकाली मतलब पनिशमेंट, बोला कि कैपिटल पनिशमेंट दे दिया। अब जब ये कन्नगी को पता, कन्नगी का गुस्सा सातवें आसमान, वही राजा के पास दूसरा कंगन लेकर, ये देखो दूसरा कंगन मेरा, बोला वो जो कंगन था ना वो मेरा ही था, ये मैच कर लो। राजा ने बोला भारी मिस्टेक हो गई, ठीक है। उन्होंने बोला मिस्टेक विस्टेक नहीं, मैं दे रही हूँ तुमको शाप, कर्स दे रही हूँ कि तुम अपने पूरे राज्य, तुम्हारा जो होगा ना वो नष्ट हो जाएगा राज्य। ऐसी थी हमारी कन्नगी, ठीक है। तो इसलिए इसको कन्नगी कल्ट बोला जाता है, कन्नगी को कल्ट बोला जाता है, कन्नगी कल्ट मतलब ऐसी पत्नी, पत्नी कल्ट बोला जाता है कन्नगी, राइट, कि ऐसी पत्नी थी, ठीक है। और इनको गॉडेस भी माना जाता है कहीं कहीं जगह, इनको इस तरह वर्शिप करा जाता है, राइट। इज दिस क्लियर, घुंगरू का मतलब, हाँ, इनक्लेट ही होता है। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। चलिए भैया आगे चलते हैं। गॉडेस भद्रकाली, भद्रकाली जो है, देखो तो पहली क्या है कि एक तो ये टेम्पल है ना दो चीज़ों के लिए जाना जाता है, ठीक है। कन्नगी, कन्नगी का मतलब आपको बता ही दिया, कन्नगी क्या करेक्टर था, इनकी एक स्टोरी थी, जैसे तमिल एपिक शिलापत्तिकरम रिटन बाय द इलांगो एडिगल, ठीक है। दूसरी है गॉडेस भद्रकाली, ठीक है, भद्राकली, भद्राकली ऑफ काली तरु का स्टोरी, पार्ट ऑफ द भगवती कल्ट, राइट। इट इज बिलीव दैट द सेज परशुराम, परशुराम द सिक्स्थ अवतार ऑफ लॉर्ड विष्णु बिल्ड दिस टेम्पल, इस टेम्पल को महान परशुराम जी ने बनाया था, ठीक है, ऐसा माना जाता है भद्रकली को, राइट। नेक्स्ट इज ट्रिब्यूट टू लेजेंडरी कथकली आर्टिस्ट, अब कथकली का आर्टिस्ट तो अपन कथकली भी पढ़ लेते हैं। सर आई एक बात बताएं आपको, सर आपने सारे क्लासिक डांस कहीं ना कहीं करा दिए, कुचिपुड़ी करा दिया सर, यस सर, आपने करा दिया अपना मोहिनीअट्टम, मोहिनीअट्टम करा दिया आपने, ठीक है। और डांस कराया था मैंने, कौन सा कराया था क्लासिकल डांस में से। अब थर्ड वाला अपन पढ़ रहे हैं कथकली, कथकली का मतलब समझते हैं, कथा का मतलब होता है स्टोरी, कली का मतलब होता है ड्रामा, स्टोरी कथा मतलब कली, कथा का मतलब क्या होता है स्टोरी, और कली का मतलब होता है ड्रामा, और इसको जो सुनाते हैं ना दैट इज नोन एज कथाकार्स, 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 ठीक है, कथाकार्स बोलते हैं। अब इनमें तुमको क्या चीज़ दिख रही है, क्या अजीब सी चीज़ दिख रही है सर, अजीब सी क्या, इनका मेकअप देखो सर, कोई हरे रंग का मेकअप, इसने काले रंग का मेकअप पढ़ लिया सर, तो एलोबरेट मेकअप इज द इम्पॉर्टेंट थिंग। दूसरा सर, सर पे क्या रख रखा है, इस सर पे जो रख रखा है दैट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, एलोबरेट मेकअप इज इम्पॉर्टेंट थिंग। और ये हरा काला इन्होंने अपनी शौक में नहीं रखा है, इसका कोई मीनिंग होता है, हरे और काले का मीनिंग है कुछ, ठीक है। तो आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन, ठीक है। तो डेराइव इज नेम फ्रॉम द कथा मीन्स स्टोरी, और कली मीन्स ड्रामा, कथकली इज एसेंशियली एन ऑल मेल ट्रोप परफॉर्मेंस, मेल ही कर रहे हैं ये परफॉर्मेंस, इतना सारा मेकअप वेकअप लगाकर, ठीक है। तो मेल्स ने बोला कि भाई देखो मेकअप इज नॉट कि भाई तुम्हारी धरोहर नहीं है, फिर भी लगा सकते हो, कथाकली के अंदर उन्होंने लगाकर दिखाया। एलोबरेट फेशियल मेकअप अलॉन्ग विद द हेड गियर इज यूज फॉर द डिफरेंट कैरेक्टर्स, अब कैरेक्टर्स के नाम सुनो, देखिए ग्रीन कलर जो होगा ना वो कहेगा नोबिलिटी डिविनिटी एंड वर्च्यू,
वर्चुअस है, तो ये बंदा पता है तुमको नोबल है, नोबिलिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है, वर्चुअस, वर्चुअस है, इसके अंदर वर्चू है, ठीक है। और अगर हम देखिए रेड पैचेस बिसाइड द नोज, नोज के पीछे रेड पैचेस, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है, रॉयल है, देखते हैं भाई इनमें से किसी के क्या, इसके तो नहीं है रेड पैचेस, राइट, बिहाइंड द नोज, नोज के बिहाइंड अगर रेड पैचेस होगा तो रॉयल होगा, ठीक है। ग्रीन होगा तो नोबिलिटी, डिविनिटी और वर्चू, राइट। ब्लैक वो जो दिख रहा था ना काले मुका, ठीक है, ये क्या है, इविल, विकेडनेस, ये इविल है, देखो लग भी रहा है शक्ल से, पता नहीं क्या बोल रहा है, ठीक है, इविल और विकेडनेस लग रहा है, तो ब्लैक, इविल एंड विकेडनेस। येलो, सेंट एंड विमेन, येलो कलर का होगा ना तो मतलब सेंट है, फिर विमेन है। कंप्लीटली रेड पेंटेड फेस, रेड पेंटेड, कंप्लीट रेड पेंटेड फेस है, मतलब नाक के पास में थोड़ा सा रेड है तो मतलब रॉयल हो गया, और कंप्लीटली रेड पेंट कर दिया ना फेस को, दैट इज इविल, दैट इज ऑल्सो इविल। व्हाइट बियर्ड, अगर सफेद डाली है तो मतलब हाई कॉन्शियसनेस एंड डिविनिटी, या इनको मोमा ऐसा मतलब नहीं है, ये मोक्ष के द्वार को के अंदर एंटर कर चुके हैं, राइट। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। एनी डाउट्स, एनीवन हैज एनी डाउट्स, प्लीज लेट मी नो। ऐसे अपन को है ना पढ़ना है जिससे कि अपन को याद रह जाए चीजें, हमको इसको बर्डन लेकर नहीं पढ़ना है, याद रह जाए चीजें, ऐसा पढ़ना है, राइट। मोस्ट कथकली रिसाइटल्स आर ए ग्रैंड रिप्रेजेंटेशन ऑफ व्हाट, ऑफ इटर्नल कन्फ्लिक्ट बिटवीन द गॉड एंड द इविल, गॉड और इविल के ऊपर इटर्नल कन्फ्लिक्ट है। इट ड्रॉज इट सीम्स फ्रॉम द स्टोरी नरेटेड इन द एपिक्स एंड द पुराण, ठीक है, ठीक है। तो इसके अंदर ये कथकली को आपको इसमें इस तरह से देखना है, राइट। नाइन इंपॉर्टेंट फेशियल एक्सप्रेशन कॉल्ड द नवरस, नवरस है, आर टॉट टू कन्वे द डिफरेंट इमोशंस, कभी रोते वक्त, कभी हंसते वक्त, कभी खुशी का इंप्रेशन, कभी डर का, तो ये एक्सप्रेशन जो है ना नवरस, ये फेस से ही करेंगे, और फेस के ऊपर लगा रखा इन्होंने मेकअप, ठीक है। कथकली इज जनरली परफॉर्म इन द ओपन एयर, अब भाई इतना सारा मेकअप वेकअप करेंगे तो गर्मी लगेगी बंद कमरों में, तो ओपन एयर के अंदर करते हैं। कवर्ड विद द कोर्स मैट्स और द टेम्पल प्रीमिसेस विद लश ग्रीन ट्रीज ऑफ केरला प्रोवाइडिंग ए बैकड्रॉप, ठीक है, हरे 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 जो पेड़ होंगे, ठीक है, लश ग्रीन पेड़, उनके अंदर डांस कर रहे हैं, ठीक है, उनकी छाया के अंदर डांस कर रहे हैं कथकली। ब्रास लैम्प इज यूज फॉर द लाइटनिंग, लाइटनिंग के लिए ब्रास लैम्प है, राइट। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन, ठीक है। नेक्स्ट इज खुशीनगर, खुशीनगर क्या है, बहुत खुशी होती है सर यहाँ पर आकर, नहीं ऐसा नहीं है, यहाँ पर बुद्ध जो थी उनकी डेथ हुई थी, ठीक है। यूनियन कैबिनेट हैज रिसेंटली गिवन इट्स अप्रूवल फॉर डिक्लेरेशन ऑफ खुशीनगर एयरपोर्ट उत्तर प्रदेश, दैट्स वाई क्या हो गया कि न्यूज के अंदर आ गया, ठीक है। लॉर्ड बुद्धा ने यहाँ पे महापरिनिर्वाण मिला था, ऐसा लग रहा है सर बहुत कुछ मिल गया हो, नहीं, डेथ, सर डेथ महापरिनिर्वाण होता है क्या, हाँ, अगर बुद्ध मरे तो, हम लोग मरते हैं तो उसको महापरिनिर्वाण नहीं बोलते, महापरिनिर्वाण का मतलब ये होता है कोई एनलाइटेंड पर्सन की डेथ हुई है उसको अपन बोलते हैं महापरिनिर्वाण। तो वहां पर डेथ हुई थी किसकी, बुद्धा की, खुशीनगर के अंदर। इज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट पिलग्रिम साइट्स एंड इज ऑल्सो ए पार्ट ऑफ द बुद्धिस्ट सर्किट एज लॉर्ड बुद्धा टेन महापरिनिर्वाण है, राइट। अब देखिए नेक्स्ट इज प्रोमिनेंट आर्कोलॉजिकल साइट्स इन द सिटीज आर महापरिनिर्वाण स्तूपा एंड टेम्पल एंड द मुक्त बंधन स्तूपा, मुक्त बंधन स्तूपा और महापरिनिर्वाण स्तूपा और टेम्पल इसके अंदर प्रोमिनेंट आर्कोलॉजिकल साइट है, राइट। ये है महापरिनिर्वाण स्तूपा, राइट। द साइट ऑफ कुशीनगर वॉज आइडेंटिफाई, देखो अंग्रेज ने आइडेंटिफाई करी थी अलेक्जेंडर कनिंगम, ठीक है, बहुत ही कनिंगम थे, ठीक है, कनिंग थे, उनको पता चल गया कि कहाँ पर मरे थे, कौन, बुद्ध का डेथ कहाँ पर होता, महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था, ठीक है, कुशीनगर में हुआ, ठीक है। द फर्स्ट डायरेक्टर जनरल ऑफ आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इज लाई हराओबा, ठीक है, लाई हराओबा क्या है ये अपन इसके अंदर समझते हैं। ऑन जनवरी 2020 द लाई हराओबा फेस्टिवल बिगिंस इन त्रिपुरा, दैट्स वाई इट इज इन न्यूज, 5 दिन तक ये चला गया। और कौन है, मिट्टी कम्युनिटी जो होते हैं ना, मिट्टी कम्युनिटी, वो क्या है इसको सेलिब्रेट करती है। द कम्युनिटी इज स्प्रेड अक्रॉस द आसाम, त्रिपुरा, मणिपुर, मेघालय, म्यांमार, बांग्लादेश, इन सब के अंदर ही कम्युनिटी है मिट्टी कम्युनिटी, राइट। तो अगर आपसे पूछा जाए लाई हराओबा जो है कहाँ पर, कौन सी कम्युनिटी सेलिब्रेट करती है, तो आप बोलेंगे भैया मिट्टी कम्युनिटी सेलिब्रेट करती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े सर, ठीक है। देखो ये एक्चुअल में क्या है कि फेस्टिवल सेलिब्रेट बाय द मेठी पीपल टू प्लीज द सीक्रेटरी, सीक्रेटरी जो है ना उमंगलाई, इस ट्री का नाम है, ये ट्री क्या है, उमंग ला रहा है, उमंगलाई, ये सीक्रेटरी है।
तो सीक्रेट ट्री को क्या करते हैं, सीक्रेट ट्री को सेलिब्रेट मतलब सीक्रेट ट्री को पूजने के लिए ये क्या होता है, लाई हरोबा फेस्टिवल बनता है। उमंग लाई आर द सीक्रेट ट्रीज दैट आर प्रिजर्व फॉर द लोकल फॉरेस्ट डेटीज, ठीक है। द ट्रीज हैव सिग्निफिकेंट प्लेस इन सना महिजम, ठीक है। द फॉलोअर ऑफ द रिलीजन, ये रिलीजन है सना महिजम रिलीजन, मेनली वर्शिप एलिमेंट्स ऑफ द नेचर सच एज माउंटेन, तो नेचर होता है उसको क्या करते हैं पूजते हैं, जैसे कि माउंटेन हो गया, वाटर हो गया, फायर हो गया, इनको पूजा जाता है, ठीक है। माइक शर्ट में लगा तो देंगे बट चलेगा नहीं, फिर आवाज़ नहीं आएगी आप लोग, राइट। तो अभी आवाज़ आ रही है सबको, इज वॉइस क्लियर, प्लीज़ लेट मी नो। वॉइस इज क्लियर और नॉट, ईश्वर चंद विद्यासागर के बारे में पढ़ते हैं। देखो पर्सनालिटीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, पता है आपको एग्जाम के अंदर पेपर वन के अंदर साफ साफ लिख रखा है इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़, तो उसमें से एक पर्सनैलिटी है ईश्वरचंद विद्यासागर। विद्यासागर मतलब जिसका अंदर ओशन ऑफ नॉलेज हो, विद्या का सागर हो, ये उपाधि है, ये नाम नहीं था, सरनेम नहीं था, ईश्वरचंद विद्यासागर इस तरह से अपन। अब यहाँ पर ये देखिए कौन खड़ी है, ममता बनर्जी, और बहुत उदास है, क्यों, क्योंकि विद्यासागर जी की मूर्ति तोड़ दी गई है, राइट। तो अब ये क्या है, लेट्स अंडरस्टैंड ईश्वरचंद विद्यासागर। वेस्ट बंगाल के अंदर ये क्या थे, वेस्ट बंगाल के अंदर इनका जन्म हुआ था। ही वॉज बेस्टोर्ड द टाइटल ऑफ विद्यासागर, क्योंकि इनके पास मास्टरी थी किसके ऊपर, संस्कृत और फिलोसॉफी के ऊपर इनके पास मास्टरी थी। द वर्ड विद्यासागर मीन्स ओशन ऑफ द नॉलेज, राइट, ओशन ऑफ द नॉलेज के अंदर बोला, राइट। इज क्रेडिटेड विद द रिकंस्ट्रक्शन द बंगाली अल्फाबेट, बंगाली अल्फाबेट को रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए इसके अंदर। इस बुक वर्ण परिचय, वर्णों परिचय, ठीक है, वर्णों परिचय अगर अपन ऐसे बोले तो ये होता है बंगाली के अंदर बोलना, अपन जो समझेंगे तो वर्ण, वर्ण समझ तो वर्ण, वर्ण बोलते हैं वर्णों, वर्णों परिचय, ठीक है। परिचय का मतलब समझ रहे हैं, परिचय का मतलब है इंट्रोडक्शन, वर्ण का इंट्रोडक्शन। तो इन्होंने क्या है बंगाली अल्फाबेट्स को रिकंस्ट्रक्ट किया था, और जो इंट्रोडक्शन ऑफ लेटर इज यूज एज इंट्रोडक्टरी टेक्स्ट टू लर्न द बंगाली अल्फाबेट, ठीक है। तो बहुत ईजी उन्होंने मतलब बंगाली अल्फा, बंगाली सीखना बहुत ईजी हो गया था। ये लिंग्विस्ट भी थे सर ईश्वरचंद विद्यासागर, तो मतलब सर मल्टी टैलेंटेड थे, लैंग्वेज भी आती राइट, ठीक है। विद्यासागर रोट नियरली 10 books, 10 books लिखी थी, ठीक है, ऑन बंगाली हिस्ट्री एंड लिटरेचर, सर बंगाली हिस्ट्री और लिटरेचर के ऊपर, ऑल ऑफ देम बीइंग कंसीडर क्लासिक्स इन टुडेज टाइम, क्लासिकल बुक लिखी, राइट। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। इन 1839 ही सक्सेसफुली क्लियर्ड हिज लॉ एग्जामिनेशन, लॉ एग्जामिनेशन क्लियर करा, ही पास्ड आउट संस्कृत कॉलेज, संस्कृत कॉलेज से पास हुए। इन 1841 क्वालिफाइंग इन द संस्कृत ग्रामर लिटरेचर डायलेक्ट्स वेदांता स्मृति एंड एस्ट्रोनॉमी, ये समझो कि इतनी सारी चीज़ें आती है सर, एस्ट्रोनॉमी भी आती है, ठीक है, वेदांता भी पढ़ लिए हैं, स्मृतिज भी पढ़ लिए हैं, ठीक है, लिटरेचर डायलेक्ट्स सब कुछ इन्होंने पढ़ रखा है इन सब सब्जेक्ट्स के अंदर, राइट। एट द एज ऑफ 21 साल की उम्र में क्या कर रहे थे अपन लोग, सर कॉलेज में थे, राइट। ईश्वरचंद विद्यासागर ज्वाइन द फोर्ट विलियम कॉलेज एज अ हेड, वो आपके हेडमास्टर बन गए, ठीक है, हेड ऑफ द संस्कृत। अपन कॉलेज में जाते थे तो वो हेडमास्टर बनते थे, समझ में आ रहा है आपको, ठीक है, हाउ टैलेंटेड दे आर। हम कॉलेज में जा रहे हैं तो उस कॉलेज के हेडमास्टर बन रहे हैं। सर 11वीं क्लास की इकोनॉमिक्स कब स्टार्ट होगा गौरव जी, बात ये कि अभी वैसे ही मैं आई एम ऑन लीव फॉर द 10 days, ठीक है, फिर भी मैं ये क्लास ले रहा हूँ आपकी, बिकॉज दिस इज इम्पोर्टेंट आ रहा है, क्योंकि बच्चे भूलते जा रहे हैं करंट अफेयर, करंट अफेयर्स को अभी रिवाइव करें तो 11th क्लास की इकोनॉमिक्स इस महीने तो स्टार्ट नहीं होगी, दैट इज गेट राइट। आई होप दिस इज क्लियर। ही इवन ओपन फॉर द प्रीमिसेस फॉर द संस्कृत कॉलेज, देखो पहली बार ऐसा होगा कि संस्कृत कॉलेज को खोला गया लोअर कास्ट के लोगों के लिए भी, लोअर कास्ट, संस्कृत को लैंग्वेज को क्या माना जाता है, देवताओं की लैंग्वेज माना जाता है, लोअर कास्ट के लिए खोलना मतलब दैट इज अ बिग थिंग, राइट। तो ही इवन ओपन द प्रीमिसेस ऑफ द संस्कृत कॉलेज फॉर द पीपल फ्रॉम द लोअर कास्ट। He also encouraged scholars to study ancient text and interpret them for the contemporary, right? Social reformer, एक social reformer थे, polymath reformer मतलब कि बहुत सारी चीज़ों के अंदर reform करा, जैसे हम कह रहे हैं कि उन्होंने संस्कृत कॉलेज को ओपन कर दिया दलित्स के लिए। It was the result of his untiring struggle that then government of India passed the widow remarriage act in 1856 के अंदर widow remarriage act गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पास करा, क्योंकि उनका अनटायरिंग स्ट्रगल था, तब कर नहीं पा। दिस इज हियर वी कंप्लीटेड 2 घंटे का, और क्या देखें 2 घंटे हो गए और अपन ने आई थिंक
35 या 40 अपन ने टॉपिक्स पढ़े, सोशल रिफॉर्म्स, फॉर फॉर द विमेन एजुकेशन, विमेन एजुकेशन रिफॉर्ट करें, चैलेंज द बारबेरिक प्रैक्टिस ऑफ द चाइल्ड मैरिजेस, ही फाउंडेड 35 स्कूल्स फॉर द गर्ल्स थ्रू आउट द बंगाल, ही ऑल्सो फाउट अगेंस्ट देन प्रिवेलिंग सोशल कस्टम कुलीन ब्राह्मण पॉलीगैमी। जैसे देखो पॉलीगैमी का मतलब समझते हैं, ब्राह्मण के अंदर भी पॉलीगैमी थी, और मैं जब आज मैंने हिस्ट्री पढ़ा था, मॉडर्न हिस्ट्री, मैंने ये बताया था स्टूडेंट्स को, चंद्रा के अंदर ये लिखा भी हुआ है कि पॉलीगैमी ब्राह्मण के अंदर बहुत ज़्यादा प्रिवेलेंट, लिख रखा था एक ब्राह्मण के 200 वाइफ्स होती थी, कैन यू इमेजिन 200 वाइफ्स, ठीक है, और कुछ कुछ तो बच्चियाँ होती थी, 8-8 साल की बच्चियाँ। उन्होंने एक एग्जांपल दिया था, एक ब्राह्मण थे जिनकी 200 वाइफ्स थी, और सबसे छोटी वाइफ जो थी वो 8 ईयर ओल्ड थी, ऐसे बिपिन चंद्रा के अंदर एक एग्जांपल दे रहा है, राइट। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। सोशल रिफॉर्मर थे ये, और इन्होंने क्या करा, पॉलीगैमी के अगेंस्ट में गर्ल्स की एजुकेशन के लिए बोला गया, चैलेंज द बारबेरिक प्रैक्टिस ऑफ चाइल्ड मैरिजेस, चाइल्ड मैरिज के बारबेरिक प्रैक्टिस को चैलेंज किया गया, और वीमेन एजुकेशन के लिए उन्होंने फाइट करा, राइट। ये तो अपन ने पढ़ लिया है। नेक्स्ट इज बाथुकम्मा फेस्टिवल। अब बाथुकम्मा फेस्टिवल भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बाथुकम्मा फेस्टिवल के अपन इसके अंदर पढ़ रहे हैं, राइट। तो अब ये देखो, इसे लास्ट में देखो, अम्मा, अम्मा का मतलब क्या है, अम्मा का मतलब है मदर गॉडेस, बाथुकम्मा कम अलाइव, वापस से जिंदा हो गई है मदर गॉडेस, राइट। इसे कलरफुल फ्लोरल फेस्टिवल, अगर यहाँ पे देखेंगे आप, फूल ही फूल है, हाँ जितनी दूर तक मैं देखता हूँ वहाँ पे फूल ही फूल नजर आता है, राइट। देखिए ये क्या है, बाथुकम्मा इज ए ब्यूटीफुल फ्लावर स्टैक ऑफ डिफरेंट यूनिक सीजनल फ्लावर, मोस्ट ऑफ देम, इनकी क्या है, फ्लावर्स की रेस्पेक्ट कर रहे हैं कि भाई फ्लावर तुम हमको मेडिसिन दे दो, मेडिसिनल यूज की फ्लावर्स हैं, और 7 कंसेंट्रिक लेयर्स के अंदर इसको बनाया जाता है, 7 कंसेंट्रिक लेयर्स के अंदर इसको बनाया जाता है बाथुकम्मा को। तो ब्यूटीफुल फ्लावर स्टैक ऑफ डिफरेंट यूनिक सीजनल फ्लावर्स, राइट, यूनिक सीजनल फ्लावर्स, ठीक है। फ्लावर स्टेक ऑफ डिफरेंट यूनिक सीजनल फ्लावर्स, मोस्ट ऑफ देम विद मेडिसिनल वैल्यूज, अरेंज इन द 7 कंसेंट्रिक लेयर्स इन द शेप ऑफ द टेम्पल गोपुरम, टेम्पल गोपुरम के शेप के अंदर इसको बनाया जाता है, इस तरह से कंसेंट्रिक लेयर के फ्लावर्स को बनाया जाता है, 7 लेयर के कंसेंट्रिक फ्लावर्स का, राइट। प्रिपेयरिंग अ बाथुकम्मा इज ए फोक आर्ट एंड रिक्वायर्स केयरफुल अटेंशन, ऑब्वियसली एक के ऊपर एक के ऊपर एक तुम रखते जा रहे हो, ठीक है, तो एक केयरफुल अटेंशन तुम्हें चाहिए, ठीक है। ऑन ए ब्रास प्लेट, ब्रास प्लेट के अंदर नोन एज टम्बलम, ए फ्लावर ऑफ डिफरेंट कलर्स आर केयरफुली अरेंज इन द सर्कुलर रोज, वन लेयर ऑन टॉप ऑफ द अदर, ठीक है। द बाथुकम्मा देन ग्रेजुअली इंक्रीज द साइज, इससे क्या होता है, फिर धीरे धीरे साइज क्रिएट इंक्रीज करते हैं, एंड लुक्स मोर वाइब्रेंट एंड कलरफुल, एंड इज कैप्ड बिफोर द फैमिली गॉडेस एंड प्रेयर्स आर ऑफर्ड, ठीक है। दिस इज नोन एज वॉट, दिस इज नोन एज बाथुकम्मा फेस्टिवल। कैन एनीबडी लेट मी नो दैट दिस विल वर्क, ये वाली जो अभी साउंड है वो वर्क करेगी क्या, बिकॉज आई कैन नॉट होल्ड इट फॉर लॉन्ग, please let me know that this will work or not, phone will work or not, टम्बलन क्या होता है, टम्बलन कुछ नहीं है, ब्रास की प्लेट है, उसके ऊपर फ्लावर सजा रखे हैं, फ्लावर को 7 कंसेंट्रिक लेयर के अंदर सजा रखा है, ठीक है, ऐसे अपन को। विद द ऑनसेट ऑफ द इवनिंग, इवनिंग होते ही विमेन इन देयर बेस्ट अटायर्स, बेस्ट अटायर्स सब सज धज के आएंगी विमेन, ठीक है, बेस्ट अटायर जो भी घर में सबसे अच्छा कपड़ा होता है वो पहन लेती है, ठीक है। इन देयर बेस्ट अटायर्स पुट्स बाथुकम्मा इन देयर कोर्टयार्ड्स एंड सर्कल अराउंड, अब क्या है, बाथुकम्मा प्रिपेयर कर लिया, इतनी मेहनत से प्रिपेयर कर रहा है, अब इसकी चारों तरफ क्या करेंगी, चारों तरफ डांस करेंगी, गाना गाएंगी, सॉन्ग्स क्रिएट एम्बियंस ऑफ द पीस, बहुत अच्छा लगता है और सुनने में बहुत अच्छा लगता है, राइट। बिफोर डस्क, डस्क होने से पहले पहले दे कैरीड इट ऑन देयर हेड, सर पे रखती हैं और वाटर में डाल, इनका मतलब पूरा फेस्टिवल अगर देखें तो टम्बलन दिया लेटली बहुत कल टैक बना दिया इसके चारों तरफ घूमी, घूम घूम के क्या होगा, फिर इसके बाद गाना भी गाएगी, राइट। उसके बाद क्या होगा, लास्ट के अंदर भी सर पे रखेंगी बाथुकम्मा, जाकर इसको वाटर के अंदर, दैट इज द फेस्टिवल एंड बिफोर डस दे कैरी इट ऑन देयर हेड एंड इमर्ज इट इन द वाटर, वाटर के अंदर, राइट। नेक्स्ट इज टंगालिया वीविंग, टंगालिया वीविंग देख रहे हैं यहाँ पर, ये क्या है सर, ये तो ऐसा लग रहा है कि बर्ड्स टाइप का ही है ना,
करेगी तो इसके अंदर बना रखा है ऊपर से, ऊपर कुछ करी होगी, वीविंग करी होगी, उन्होंने तंगाली हुई। जनरली जनरली इट इज इन द रेड एंड ब्लैक, रेड एंड वाइट। वाइट कलर की इनकी क्या होती है, वाइट कलर की एक। तो देखिए तंगाला वीविंग इज 700 ईयर ओल्ड इंडिजीनियस क्राफ्ट। इट यूज इज यूनिक वीविंग टेक्निक्स कंप्राइजिंग थीम्स मेड अप ऑफ द दानास और द बीड्स रेंजिंग फ्रॉम ए फ्यू डॉट्स to a more elaborate arrangement by using the cotton or the, ठीक है। बीच बीच में ऑडियो कट हो रही है बच्चों, प्लीज लेट मी नो क्या करें, अभी कंटिन्यू करें या फिर बाद में करें। प्लीज लेट मी नो अगर वॉल्यूम क्रिएट, बिकॉज आई कैन नॉट हैंडल इट, मैं इसको होल्ड नहीं कर सकता। जल्दी बताएं, शुड वी कंटिन्यू इट और शुड वी, कंटिन्यू कर सकते हैं? ठीक है, प्लीज बियर इट ना, आप हेडफोन लगा लीजिए, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, हेडफोन लगा कर देख लीजिए। और इट इज़ ओनली प्रैक्टिस इन द दंगाशिय कम्युनिटी, दंगाशिय कम्युनिटी इन द सुंदर नगर डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात। तंगालिया टेक्सटाइल और यूजली वॉर्न इज शॉल, शॉल की तरह वॉर्न करते हैं, रैप अराउंड द स्कर्ट, ठीक है, बाय द वीमेन्स ऑफ द भरवाड़ शेफर्ड कम्युनिटी। भरवाड़ शेफर्ड कम्युनिटी की वीमेन्स जो होती है ना, ठीक है, तंगालिया शॉल्स वॉज गिविंग जोग्राफिकल इंडिकेशन रिकॉग्निशन बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट 2009 के अंदर इसको क्या करा है, इसको सेंट्रल गवर्नमेंट का जी आई टैग का इसको रिकॉग्निशन। और दंगाशिया, दंगाशिया का मतलब क्या है, दंग, दंग का मतलब क्या है, दंग का मतलब है डंडा, ठीक है। स्टिक इज ए वर्निकुलर लैंग्वेज, पर्टिकुलर लैंग्वेज स्टिक बोलते हैं, सिग्निफाइज द स्टिक यूज बाय द शेफर्ड टू हर्ड देयर शिप्स, ठीक है। दंग, दंग का मतलब क्या है, स्टिक। दंगाशिया फॉलो हिंदुइज्म, किसको फॉलो करते हैं, हिंदुइज्म को फॉलो करते हैं, राइट। दे आर द बिलीवर्स इन द चामुंडा देवी, चामुंडा देवी के अंदर बिलीव करते हैं, अ फॉर्म ऑफ गॉडेस पार्वती एंड सेलिब्रेट नवरात्रि, नवरात्रि को सेलिब्रेट करते हैं, गॉडेस पार्वती की फॉर्म है चामुंडा देवी, राइट। दे सेलिब्रेट ऑल मेजर हिंदू फेस्टिवल लाइक होली, दिवाली, उत्तरायण, ठीक है, जन्माष्टमी, बिसाइड एक्टिवली पार्टिसिपेटिंग इन द अदर लोकल फेस्टिवल, दूसरे लोकल फेस्टिवल और फेयर्स के अंदर पार्टिसिपेट करने के अलावा होली, दिवाली, उत्तरायण और जन्माष्टमी के अंदर क्या करते हैं, ये भी फेस्टिवल को शेयर क्या करते हैं, सेलिब्रेट करते हैं। दे शेयर ए सिम्बायोटिक रिलेशन, सिम्बायोटिक रिलेशन भरवाड़, भरवाड़ कम्युनिटी के साथ सिम्बायोटिक रिलेशन का, वेयर द लेटर्स प्रोवाइड व्हाट, दंगाशिया कम्युनिटी और भरवाड़, ठीक है, ये क्या है, सिम्बायोटिक रिलेशन। जैसे लेटर प्रोवाइड्स वूल, ये जो होता है इनको वूल देते हैं कि हम तुमको वूल देंगे, बोलते हैं हम तुम्हें गारमेंट्स देंगे, गारमेंट खरीद लेते हैं, वूल खरीद लेते हैं, सेम पार्टिकल, ठीक है। आई होप दिस इज क्लियर। श्री वेदांता दशिकन, अब श्री वेदांता दशिकन के बारे में समझ लेते हैं। देखिए श्री वेदांता दशिकन जो होगा वो जो है ना फिलोसफर है, ठीक है, और जो फिलोसफर है वो रामानुज को फॉलो करते हैं, रामानुज सर, रामानुज वही भक्ति सेंट सर तमिलनाडु से, हाँ बिल्कुल वही, इनको ही फॉलो करते हैं। और रामानुज की जो फिलॉसफी है ना, दैट इज व्हाट, रामानुज की फिलॉसफी जो है ना, दैट इज विशिष्ट, विशिष्ट अद्वैत, मतलब क्वालिफाइड मोनिज्म, क्वालिफाइड मोनिज्म सर, बड़े खतरनाक खतरनाक वर्ड यूज करता हूँ, मोनिज्म, क्वालिफाइड मोनिज्म, क्वालिफाइड मोनिज्म का, मोनिज्म का मतलब क्या होता है, अद्वैत, मतलब जो दो नहीं है, मतलब सिंगल एक, ठीक है, मोनिज्म का मतलब क्या, सिंगल एक, दो नहीं है, देयर इज ओनली वन रियलिटी, ऐसे नहीं बोलेंगे, ये क्वालिफाइड लगाया इसका, क्वालिफाइड। तो अद्वैत जो होता है ना, अद्वैत ये समझो, अद्वैत है शंकराचार्य की फिलॉसफी, शंकराचार्य विल फॉलो द अद्वैत, ठीक है, शंकराचार्य जो होंगे वो अद्वैत को फॉलो करेंगे। दूसरे जो हैं रामानुज, रामानुज भी अद्वैत को फॉलो करेंगे, पर उनका अद्वैत जो होगा विशिष्ट अद्वैत हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा बच्चों, विशिष्ट अद्वैत। विशिष्ट अद्वैत क्या होता है, लेट्स अंडरस्टैंड, ये समझो, इधर देखो सब, ये बोलते हैं तीन रियलिटी संसार में, एक तो ईश्वर, ओ माय गॉड, भगवान सर, गॉड, इसको ब्रह्म भी बोल देते हैं, है ना, रामानुज ब्रह्म भी बोल रहे हैं इसको, ईश्वर, चित्त, चित्त का मतलब क्या है सर, कॉन्शियसनेस, कॉन्शियस जैसे सोल हो गया है, चित्त, और एक है अचित, ओके, एक है अचित मतलब अनकॉन्शियस, गॉड, चित्त और अचित
ईश्वर चित और अचित, और चित और अचित तो ये सर तीन रियलिटी हो गई, इसमें एक रियलिटी कहाँ रही सर? रही है बच्चों, यही तो है। ये देखो इनोवेशन देखो, चित इज इनसेपरेबली कनेक्टेड विद द ईश्वर, अप्रत्यक सिद्धि, ठीक है, अप्रत्यक सिद्धि। सर एक और वर्ड बना दिया, हाँ बिल्कुल याद करना पड़ेगा, अप्रत्यक, जो पृथक नहीं हो पा रहा है, जो अलग नहीं हो पा रहा है, अप्रत्यक सिद्धि। तो चित्त और अचित जो है ना वो ईश्वर के साथ ऐसे बिल्कुल चिपके हुए हैं, जैसे मेरा हाथ मेरी बॉडी से चिपका हुआ है, अंग अंगी रिलेशन, ठीक है, बॉडी और पार्ट रिलेशन। तो बेहोश तो नहीं हो गया यहाँ पर क्लास में, ठीक है। इस जो फिलॉसफी को है ना कि भाई ईश्वर के अंदर ही क्या है, चित और अचित रिसाइड कर रहे हैं, चित और अचित, इसको बोलते हैं अपन अप्रत्यक सिद्धि, अप्रत्यक सिद्धि। देखो हो गया ना मोनिज्म, पर क्वालिफाइड मोनिज्म हुआ, ऐसे नहीं बोला कि एक ही रियलिटी है, इसमें बोला तीन रियलिटी है, ठीक है, ईश्वर है, चित है और अचित है। चित और अचित है ना ईश्वर के साथ इनसेपरेबल रिलेशन में है, और इनसेपरेबल रिलेशन में है तो ये तीनों एक हो गया। देखो ये वाला चीज देखो, एक तो ये देखो इन्होंने इसको ये बना दिया, तो एक तरह से मोनिज्म करा है, राइट। और इस मोनिज्म को क्या बोला गया, इस मोनिज्म को बोला गया क्वालिफाइड मोनिज्म, तो समझना तो पड़ेगा। पूछ लिया क्वालिफाइड मोनिज्म किसकी फिलॉसफी है, क्या लिख कर आओगे, रामानुज की फिलॉसफी है। अप्रत्यक सिद्धि टर्म किसके लिए यूज हो रहा है, और अप्रत्यक सिद्धि मतलब जो पृथक नहीं हो सकते, जैसे चित और अचित ईश्वर से पृथक नहीं हो सकते, तो यहाँ पर क्या बोलेंगे हम, सर ये है रामानुज की फिलॉसफी, और इनके ही फॉलोवर है एक, ये है वेदांत दशिकरण, ठीक है, वेदांत दशिकरण इनके फॉलोवर है, राइट, ठीक है। तो आप देखो विशिष्ट अद्वैत, समझ में आ गया, विशिष्ट अद्वैत, क्वालिफाइड मोनिज्म, क्वालिफाइड मोनिज्म, राइट, विशिष्ट अद्वैत, ठीक है। इट इज नॉन ड्यूलिज्म, नॉन ड्यूलिज्म है भाई, दो चीज नहीं है, ऑफ ए क्वालिफाइड होल, एक क्वालिफाइड होल है, दैट इज ईश्वर, ईश्वर इज ए क्वालिफाइड होल, चित और अचित, ठीक है, ये आपको इसके अंदर समझना है। इट इज स्कूल ऑफ वेदांत फिलोसॉफी विच इज बिलीव इन ऑल डाइवर्सिटी सबस्यूमिंग ऑन ए अंडरलाइंग यूनिटी, मतलब क्या है, यूनिटी इन डाइवर्सिटी का है कि भाई देखो चित्त जो है ना सर ये तो क्या है, कॉन्शियस सर, इसको प्लस मानो, अचित है ना वो हमारा, इसको माइनस मानो सर, चित्त और अचित प्लस और माइनस, पर ये सर एक ही जगह रह रहे हैं, क्या सर क्या बात है, चित्त और अचित एक ही जगह रह रहे हैं, एक ही घर में डायमेट्रिकली अपोजिट लोग रह रहे हैं, उसका नाम है गॉड। तो ये क्या हो गया, यूनिटी इन डाइवर्सिटी हो गया ना बच्चों, दिस कॉन्सेप्ट इज यूनिवर्स, यूनिटी इन डाइवर्सिटी, अब बताओ दिस इज क्लियर। तो ये इट इज स्कूल ऑफ वेदांत फिलोसफी विच बिलीव्स इन डाइवर्सिटी सबस्यूमिंग एंड अंडरलाइन टू एन अंडरलाइन यूनिटी, अंडरलाइन यूनिटी का मतलब क्या है इसमें ये बताओ, अंडरलाइन यूनिटी का मतलब है ईश्वर, डाइवर्सिटी का मतलब है चित्त और अचित, ठीक है। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन, एंड दिस इज अ कॉम्प्लेक्स थिंग, ठीक है, आई होप तुम लोगों को समझ में आया होगा। चलो आगे अपन बढ़े, आगे बढ़ते हैं इसके अंदर। ये सर्व सर्व सर्वतंत्र और स्वतंत्र और मास्टर ऑफ ऑल द आर्ट्स इन द क्राफ्ट की वेदांत दशिकरण बोला जाता है, सर्वतंत्र स्वतंत्र मास्टर ऑफ ऑल द आर्ट्स, इनको कवि तार्किक केसरी भी बोला जाता है। सर काम करें सर, तो इनको याद कर लें या पूरा आर्ट एंड कल्चर पढ़ लें, एक ही बात हो गई सर, कितने सारे नाम बोल दिए, कुछ नाम नहीं बोले बच्चों, अप्रत्यक सिद्धि, क्वालिफाइड मोनिज्म, विशिष्ट अद्वैत, ठीक है, रामानुज, भक्ति सेंट है, वेदांत दशिकरण इनके फॉलोवर हैं, सर्वतंत्र स्वतंत्र इनको बोला जाता है, कवि तार्किक केसरी इनको, राइट, यूनिटी इन डाइवर्सिटी का फॉर्मूला देकर गए हैं, ट्रूली डेमोक्रेटिक मूवमेंट, ठीक है, चित्त और चित्त साथ रह गए, ठीक है। अब देखो लिटरेरी वर्ड्स सर, ये भी याद करें, हाँ, फोर्थ निधि, पादुका आश्रम, ठीक है, रहस्य ग्रंथम एंड श्री देशिका प्रबंधम काव्यम्स, ठीक है, ये सब चीजें इनके लिए, ये वर्क इन्होंने करा है, राइट। नेक्स्ट इज बीबी का मकबरा, ठीक है, बीबी का मकबरा क्या है, आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया विल अंडरटेक साइंटिफिक कंजर्वेशन ऑफ बीबी का मकबरा लोकेटेड इन द औरंगाबाद महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के अंदर ये है बीबी का मकबरा, ठीक है। इट इज अ मॉसोलियम, ठीक है, बिलीव टू बी कंस्ट्रक्टेड बाय द प्रिंस आजम शाह, बिलीव टू बी, ऐसा माना जाता है कि प्रिंस आजम शाह ने ये क्या बनाया था, ये मॉसोलियम बनाया था, सन ऑफ औरंगजेब इन द मेमोरी ऑफ हिज मदर दिलरास बानू बेगम, ठीक है,
तो अभी भी ये मतलब डिबेटेबल है कि औरंगजेब ने बनाया था या इसके बेटे ने बनाया था, प्रिंस आजम सिंह शाह ने बनाया था, डिबेटेबल। तो ये ऐसे बोलते हैं कि भाई औरंगजेब तो वैसे इसको पसंद आना होना ना। तो वो क्या करता था, तो ऐसा बना देता कि प्रिंस आजम शाह ने बनाया है बीबी का मकबरा, राइट। दैट इज नॉट, मतलब अभी तक ये बोला नहीं गया कि हाँ दैट इज नॉट प्रूव्ड येट, कि डिबेटेबल है, डिबेटेबल। हो सकता है कि औरंगजेब गल गए हों, ठीक है, और उन्होंने बना दिया हो वाइफ के लिए, राइट। इट इज इन औरंगाबाद इन महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के अंदर है, औरंगाबाद के अंदर। इट इज ऑल्सो नोन एज ताज ऑफ डेक्कन, ताज ऑफ डेक्कन बोला जाता है बिकॉज इट इज स्ट्राइकिंगली रिजेम्बलेंस ऑफ ताजमहल, ठीक है। ताजमहल की एक ऐसे बोला जाता है कि इनको एक बहुत ही वाहियात कॉपी बनाने की कोशिश। नेक्स्ट इज तोड़ा ट्राइब, ट्राइब जो तोड़ा ट्राइब है, इसके अंदर आप देख रहे हैं दिस एनिमल इज हैविंग अ इम्पोर्टेंस, क्योंकि ये इनकी लाइवलीहुड, ठीक है, और इन सब के काम आते हैं, राइट। तो पेस्ट्रल कम्युनिटी, ये तो आपको देख ही गया होगा। तोड़ा का मतलब क्या है, मान लो ऊपर से गिरते हो, तुम ऊपर से गिरते हो तो हड्डियाँ टूटती हैं और नील आ जाती है चारों तरफ, नील पड़ गई, ऐसा तो नील पड़ गई, तो नील गिरी, गिर गए, नील गिरी प्लेट्यू ऑफ साउथ इंडिया, ठीक है। ऐसे याद करोगे तोड़ा ट्राइब तो आ जाएगा उस वक्त, नहीं तो पता नहीं, ऐसे याद करना पड़ेगा फिर, है ना। तो तोड़ा मतलब टूट गई, हड्डी टूट गई है, तो नीला नीला हो गया है, क्यों तो टूट गई भैया, गिर गए थे, नील गिरी हिल। स्मॉल पेस्टोरल कम्युनिटी विद पॉपुलेशन रेंज टू 700 से 900 ड्यूरिंग द लास्ट सेंचुरी, राइट। During the last decade, both Toda society and the culture have been become the focus of an international effort at culturally sensitive environmental restoration. Culturally sensitive environmental restoration के अंदर इन्होंने इनके योगदान, क्योंकि इनको फोकस किया गया था, राइट, इसको Toda ट्राइब्स को, क्योंकि ये लोग होते हैं इंडिजीनियस वाले, ये बहुत ज़्यादा केयर करते हैं एनवायरनमेंट के, हम लोग तो करते नहीं, दे आर वेरी वेरी सेंसिटिव, भगवान भगवान मांग लेते हैं, सेक्रेड होते हैं उनके लिए, राइट। पता है यहाँ तक क्लियर है सबको। टोटल ट्राइब देयर सोल ऑक्यूपेशन, एकमात्र जो ऑक्यूपेशन है ना, और उसके अलावा इनको कुछ नहीं आता, ठीक है, कुछ नहीं कर पाते हैं, डेरी, डेरी वर्क्स, डेरी में परफेक्ट है। सेंटर्स ऑफ द बफेलो, बफेलो सबसे मेन है, ठीक है, सेंटर ऑफ सेंटर्स ऑन बफेलो, इनका रिलीजन जो होता है ना वो भी बफेलो के ऊपर ही सेंटर होता है, लाइवलीहुड है वो भी बफेलो, बफेलो जो है दैट इज द मेन, ठीक है, आदमी से ज़्यादा इनको बफेलो पसंद है, राइट। दैट क्या है, सम टोडा पेस्चर लैंड वॉज लॉस्ट ड्यू टू द एग्रीकल्चर बाय द आउटसाइडर्स, आउटसाइडर आए और उनका एफोरेस्टेशन करा गया स्टेट गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु के द्वारा, तो क्या हुआ, उसको थ्रेड हो गया हैबिटाट के ऊपर, टोडा ट्राइब, राइट। नेक्स्ट इज दिस वन, बादशाही असुर खाना, बादशाही असुर खाने का रिस्टोरेशन चल रहा है, और रिस्टोरेशन चल रहा है तो तेलंगाना गवर्नमेंट एंड आगा खान ट्रस्ट आर वर्किंग टू रिस्टोर द बादशाही असुर खाना मोन्यूमेंट, ठीक है। तो अब ये क्या है, बादशाही असुर खाना इज शिया मुस्लिम मोरिंग प्लेस, ठीक है, नियर द चार मीनार इन हैदराबाद, हैदराबाद के अंदर चार मीनार के पास शिया मुस्लिम की मॉर्निंग मॉर्निंग प्लेस है, मतलब जहाँ पर शोक बनाते हैं, ठीक है। तो इसमें इट वॉज कंस्ट्रक्टेड इन द मेमोरी ऑफ मार्टेडम ऑफ इमाम हुसैन, इमाम हुसैन शहीद हुए बताए इसके अंदर, कि इन बैटल ऑफ करबला, करबला के बैटल के अंदर शहीद हुए थे, तो उनके एवज के अंदर, उनकी मेमोरी के अंदर, उनकी याद में, स्मृति में बनाया गया है बादशाही, एंड इज यूज ड्यूरिंग द फेस्टिवल ऑफ मुहर्रम, मुहर्रम जो फेस्टिवल होता है ना वक्त, इसको यूज कर देते हैं, और ये क्या है, एक तरह से शोक मनाने की जगह है, राइट। इट वॉज बिल्ड बाय द मोहम्मद कुली कुतुब शाह इन 1611। दिस क्वेश्चन कैन बी आस्क, बादशाह असुर खाना किसने बनाया, सर मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने बनाया, राइट। असुर खाना इज फेमस फॉर द रिस्प्लेंडेंट टाइल वर्क, जो टाइल वर्क है ना बहुत ही लग्जरस और लस्ट्रस टाइल बनाई हुई है, वाइब्रेंट कलर है, इवन आफ्टर द 4th सेंचुरी, 400 साल हो गए, यानी कि चमक है कि जाती ही नहीं, तो टाइलों में टाइल, कौन, असुर खाना वाली टाइल, ऐसे याद रखना, राइट। नेक्स्ट इज मोहम्मद इकबाल, मोहम्मद इकबाल अभी क्या हुआ था, एक हेडमास्टर थे गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल के उत्तर प्रदेश के अंदर, तो उनको सस्पेंड कर दिया गया, क्यों तो सस्पेंड कर दिया गया, क्योंकि तो मोहम्मद इकबाल की शायरी पढ़ दी थी उन्होंने वहाँ पर, जनगणमन पढ़ने की जगह, ठीक है, मोहम्मद इकबाल की शायरी, बोले कि क्या सिखा रहे बच्चों को, जनगणमन जो है वो गाना चाहिए, जब तुम क्या है मोहम्मद इकबाल की शायरियाँ गवारो प्रेयर हॉल के अंदर बच्चों से, तो उस हेडमास्टर को निकाल दिया गया था, ठीक है। क्या पढ़ा था, लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, वाह वाह क्या बात है, जिंदगी समा की सूरत हो खुदाया मेरी, मतलब लब पर आती है, लब मतलब होठों पर आती है, ऐसी दुआ, दुआ बनकर आती है, क्या मेरी डिज़ायर, मेरी तमन्ना जो है डिज़ायर बनकर आती है, ठीक है, डिज़ायर जो है वो दुआ बनकर आती है,
मेरे लबों पे क्या आती है, जिंदगी समा की सूरत हो खुदा है मेरी, है ना। ये बस आपको ऐसे बता रहे हैं जिससे थोड़ा सा शायरी भी हो जाए क्लास के अंदर। जिंदगी समा की सूरत हो खुदा है मेरी, मतलब कि खुदा तुमसे ये हमारी विनती है कि मेरी जिंदगी है ना क्षमा जैसी हो। क्षमा क्या होती है? क्षमा जलती है, ठीक है, किसके लिए जलती है? क्षमा जलती है दूसरों के लिए, कुछ जल जाती है दूसरों को, मतलब सैक्रिफाइशियल जिंदगी होनी चाहिए भगवान। यही मेरी तमन्ना है, यही मेरी दुआ है, ठीक है, यही मेरी तमन्ना है, राइट। ऐसा है, मतलब यह है मोहम्मद इकबाल की। ये गा दिया था तो उसको बोला कि भैया हेडमास्टर जी को हटा दिया, लेकिन जनगणमन गा रहा है ये गाना, ये आप क्या कर रहे हो, ठीक है। तो मोहम्मद इकबाल की शायरी थी और फिलोसफी ऑफ सेल्फहुड उन्होंने लेकर आए थे, डेल्ट विद द इंटेलेक्चुअल एंड कल्चरल रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इस्लामिक वर्ल्ड। उनको ऐसा माना जाता है, ये कंट्रोवर्शियल है थोड़े से, ठीक है, इंटेलेक्चुअल एंड कल्चरल रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर बोला, राइट। तो हिज बेस्ट नोन उर्दू वर्क आर कॉल फॉर द मार्चिंग बेल, ऐसे पूछ सकते हैं, कॉल फॉर द मार्चिंग बेल ये किसका है, ऐसे पूछ सकते हैं, मोहम्मद इकबाल साहब का, राइट। गैब्रियल स्विंग, ठीक है, दिस इज ऑल्सो दिस रोड ऑफ मोसेस एंड अ पार्ट ऑफ गिफ्ट फ्रॉम द हिजाज, ये सब क्या है, ये सब मोहम्मद इकबाल साहब के हैं, क्या आपको इसके अंदर याद रखना। सारे जहाँ से अच्छा फॉर्मल नॉन इज तराने हिंद हिंदी इज एन उर्दू लैंग्वेज पेट्रियाटिक सॉन्ग फॉर द चिल्ड्रंस रिटन बाय द पोइट मोहम्मद इकबाल। मोहम्मद इकबाल ने कहा था, इसको लिखा था इन गजल स्टाइल्स ऑफ द उर्दू पोएट्री, द पोएम वॉज पब्लिश इन 1904 के अंदर पोएम। बच्चों क्लियर है? चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, ही इज वाइडली रिगार्डेड एज हैविंग इंस्पायर्ड बाय पाकिस्तान मूवमेंट। ओ सर, दैट्स व्हाई ही इज व्हाट ही इज सर कंट्रोवर्शियल, इसलिए कंट्रोवर्शियल है। ही इज कॉल्ड द स्पिरिचुअल फादर ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान के स्पिरिचुअल भी बोले जाते हैं। हु इज द स्पिरिचुअल फादर ऑफ पाकिस्तान? मोहम्मद इकबाल, राइट। इन 1930 ड्यूरिंग 25th सेशन ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग इन अलाहाबाद, सर ये तो पाकिस्तान है, पाकिस्तान पहले 1947 से पहले 1930 के अंदर 25वां सेशन जो था ऑल इंडिया मुस्लिम लीग इन अलाहाबाद, ही डिलीवर्ड हिज मोस्ट फेमस और मोस्ट कॉन्ट्रोवर्शियल प्रेसिडेंशियल स्पीच नोन एज अलाहाबाद एड्रेस। अलाहाबाद एड्रेस को एड्रेस किसने किया? मोहम्मद इकबाल। इन दिस ही पुश्ड फॉर द क्रिएशन ऑफ मुस्लिम, यहाँ से पाकिस्तान नामक स्टेट स्थापना की, मतलब पाकिस्तान तो नाम बहुत पहले दे दिया था चौधरी साहब ने, ठीक है, बट यहाँ पर ऐसा बोला गया कि एक सेपरेट मुस्लिम स्टेट चाहिए। ऐसा बोला गया कि इन्होंने नींव रख दी फिट की, ठीक है। नेक्स्ट इज क्रिस्ट क्राइस्ट क्राइस्ट चर्च कॉल टू एक्शन, क्राइस्ट चर्च कॉल टू एक्शन क्या डॉक्यूमेंट कॉल्ड क्राइस्ट चर्च कॉल टू एक्शन द पार्टिसिपेशन इंक्लूडिंग इंडिया, 26 नेशन इंडिया के साथ साथ ये इन्होंने क्राइस्ट कॉल टू एक्शन क्या कराया, एक डॉक्यूमेंट बनाया। क्या है ये डॉक्यूमेंट? ये है कि देखिए, दानिश्री नंबर ऑफ गवर्नमेंट्स फ्रांस एंड इंग्लैंड along with the top social media company for the Christian church church पर अटैक हुआ, उसके बाद ये डॉक्यूमेंट का सारी सोशल था कि अटैक क्यों हुआ, क्योंकि इंटरनेट के ऊपर इतना ज़्यादा एक्सट्रीमिज्म फैल रहा है, फेक न्यूज़ फैल रही है, और बहुत ही ज़्यादा क्या है इंटरनेट का नेट को कंट्रोल करने के लिए रिलीजियस लोगों, राइट। इट आउटलाइंस कलेक्टिव वॉलेंट्री कमिटमेंट फ्रॉम द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट कलेक्टिव वॉलेंट्री and online service providers intended to address the issue of the violent extremism, right? To prevent the abuse of the internet while maintaining international human rights, ठीक है, human right law बनाए international और abuse करें internet, to prevent the abuse of the internet. The signatory includes France, New Zealand, ये सब चीज़ें। USA declined to join the call citing freedom of expression. तो ये art and culture में कहाँ से आ गया गलती से, राइट, आर्ट एंड कल्चर, राइट। चलिए नेक्स्ट इज स्टूको स्कल्पचर। स्टूको स्कल्पचर क्या है? देखो, एक स्कल्पचर मिला गया है, ठीक है, रिसेंटली आर्कोलॉजिस्ट हैव अनअर्थड लाइफ साइज स्टूको स्कल्पचर इनको मिला है फ्रॉम ए बुद्धिस्ट साइट से मिला गया है, फनीगिरी तेलंगाना के अंदर से मिला गया है, राइट। इट इज प्रोमिनेंट बुद्धिस्ट साइट है इन तेलंगाना एंड हैज रिलिक्स डेटिंग बैक टू द 1st century AD which were unearthed during the excavation in 2001. The sculptures wealth from the site shows a gradual transition between the Satavahana period and Ikshvaku period, right?
द साइट वॉज वन ऑफ द बिगेस्ट ट्रेनिंग एंड द ध्यान केंद्र, ठीक है, बहुत बड़ा एक बिगेस्ट ट्रेनिंग एंड ध्यान केंद्र है फॉर द बुद्धिस्ट मॉन्क एस 200 विहारास इन विच बुद्धिस्ट मॉन्क्स आर लीव टू हैव रिसाइडेड वर लोकेटेड इन द हिलॉक, ठीक है। स्टूको आर्ट के बारे में अगर हम बढ़े तो स्टूको आर्ट इज यूज एज अ डेकोरेटिव कोटिंग फॉर द वॉल्स एंड द सीलिंग, वॉल्स और सीलिंग के ऊपर जैसे वो होता है ना स्टूको मतलब प्लास्टर ऑफ पेरिस, मान लो आज के टाइम का प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है, तो वॉल के ऊपर डेकोरेटिव कोटिंग करने के लिए इस काम के लिए मानता है। तो स्टूको आर्ट से बना हुआ एक अपन को क्या मिला है, स्टूको आर्ट से बना हुआ एक अपन को यहाँ पर स्कल्पचर मिला है, ठीक है। तो देखो वॉल और सीलिंग पे क्या होता है डेकोरेटिव कोटिंग की जाती है, ठीक है। ट्रेडिशनल स्टूको का मतलब क्या है, लाइम सैंड वाटर चूना लिया, सैंड ली और वाटर लिए उसको मिला दिया और ये क्या है ट्रेडिशनल स्टूको बन गया। आज का स्टूको जो होता है मॉडर्न स्टूको दैट इज पोर्टलैंड सीमेंट प्लास्टर ऑफ पेरिस सैंड एंड वाटर, राइट। एज ए प्लास्टिक मटेरियल इट इज अप्लाइड वेट, ऑब्वियसली प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या होता है पहले घोल बनाते हैं फिर चिपकाते हैं दीवार पे एंड हार्डन्स टू ए वेरी डेंस सॉलिड, उसके बाद वो बिल्कुल ऐसा सॉलिड बन जाता है, डेंस सॉलिड। इंडियन आर्किटेक्चर यूज स्टूको एज मटेरियल फॉर द स्कल्पचर इन आर्किटेक्चर कॉन्टेक्स्ट, आर्किटेक्चर कॉन्टेक्स्ट के अंदर इंडियन आर्किटेक्चर वाले जो थे स्टूको को किस लिए यूज करते थे, स्कल्पचर की तरह स्कल्पचर बनाने के लिए, राइट। इस क्लियर। नेक्स्ट इज ममलापुरम तमिलनाडु, ममलापुरम तमिलनाडु क्या है इज एन इम्पॉर्टेंट टाउन इन द अस्टवाइल पल्लवा डायनेस्टी, पल्लवा डायनेस्टी के अंदर टाउन है ना। नेम ममलापुरम, ममलापुरम नाम कैसे है, ममलम, ममलन का मतलब होता है ग्रेट वॉरियर, ए टाइटल विद द पल्लवा किंग नरसिम्हम वर्मन फर्स्ट वॉज नोन फॉर इट्स आर्किटेक्चर, ममलम, ठीक है, ये क्या है ग्रेट वॉरियर, राइट। ममलापुरम तमिलनाडु के अंदर है ये अपन को यार, राइट। तो अब देखो इसका चाइना से कनेक्शन क्या है, इट वॉज ड्यूरिंग द रेन ऑफ द पल्लवा किंग नरसिम्हम वर्मन फर्स्ट दैट द ह्यूंगशांग, ह्यूंगशांग द चाइनीज बुद्धिस्ट मॉन्क ट्रैवलर विजिटेड द पल्लवा कैपिटल एट कंचीपुरम, कांचीपुरम पल्लवा कैपिटल जो है कांचीपुरम के अंदर उसको विजिट किया था चाइनीज बुद्धिस्ट मॉन्क ने, ठीक है। कौन था, ह्यूंगशांग थे और नरसिम्हा वर्मन जो है फर्स्ट उनकी रेन के अंदर ये हुआ था, राइट। चाइनीज कनेक्शन ये है इसका। दूसरा नरसिम्हा वर्मन सेकेंड जो है सेंट ए मिशन टू टांग कोर्ट, ये कौन है टांग, ये टांग है, टांग, टांग की कोर्ट के अंदर भेजा था नरसिम्हा वर्मन सेकेंड ने, चाइना के रूलर थे ये, चाइना के डायनेस्टिक रूलर थे। पल्लवा किंग साउट द परमिशन ऑफ एम्परर जुआंग जोंग, ठीक है, जुआंग जोंग को बोला था टू फाइट बैक द अरब एंड तिब्बतन इंट्रूजन इन द साउथ एशिया, कि साउथ एशिया के अंदर अरब और तिब्बतन के इंट्रूजन को हम क्या करें रोके। चाइनीज कनेक्शन क्या है, चाइनीज कनेक्शन ये भी है कि प्लीज विद द किंग इंडियन किंग्स ऑफर टू फॉर्म ए कॉलिशन अगेंस्ट द अरब एंड तिब्बतन द चाइनीज एम्परर बेस्टोड द टाइटल ऑफ वादीन जून, वादीन जून क्या होता है कि भाई तुम्हारी आर्मी तो बहुत ही वर्चुअस आर्मी है, नरसिम्हा सेकेंड ट्रूप्स को बोला गया हमारी जो आर्मी है ना दैट इज़ वन ऑफ द बेस्ट आर्मी, ठीक है। ममलापुरम को और भी चीज़ों के लिए जाना जाता है, क्यों जाना जाता है ये समझो, बस ये इसके अंदर ऐसा माना जाता है अर्जुन जो थे ना अर्जुन उन्होंने फिनेंस करा था, फिनेंस का मतलब समझ दो, फिनेंस करा था मतलब कि उन्होंने पश्चाताप करा था और बहुत कड़ी तपस्या करा दैट इज़ फिनेंस, क्योंकि वो चाहते थे कि शिव जी आए और क्या करें उनको अपना अस्त्र देके चलते, राइट। तो देखो सब्जेक्ट टू मैसिव स्ट्रक्चर इन द आइदर अर्जुनास फिनेंस, तो ऐसा माना जाता है कि अर्जुना फिनेंस का ये स्ट्रक्चर है, पर इस पर अभी डिबेट है, हिस्टोरियंस डिवाइडेड है, हिस्टोरियन बोलते हैं नहीं नहीं भागीरथ जी ने जो गंगा बुलाई थी ना भागीरथ की गंगा, ठीक है, उसके लिए उन्होंने पूजा करी थी ना वो बैठे हैं यहाँ पर, बोलते नहीं नहीं ये अर्जुन बैठे हैं यहाँ पर, तो ऐसा बोलते हैं। हिस्टोरियंस एंड एक्सपर्ट ऑफ द आर्कियोलॉजी, हिस्टोरियंस और एक्सपर्ट जो है आर्कियोलॉजी के, ठीक हैव नेवर सेटल्ड ऑन वन अकाउंट कि कौन है ये, ये नहीं पता चला है अर्जुन है कि कौन है भागीरथ है, राइट। इस क्लियर, आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। अर्जुन फिनेंस इज एन एक्सट्रैक्ट फ्रॉम द महाभारत ऑफ हाउ अर्जुन वन ऑफ द पांडव्स परफॉर्म सीवियर ऑस्टेरिटीज इन ऑर्डर टू ऑब्टेन शिवा विपन, कि लॉर्ड शिव आ जाए खुश होकर विपन दे जाए, ठीक है। डिसेंट ऑफ गंगा का मतलब क्या है, भागीरथ ने पूजा करी कि भगवान गंगा को अपनी जटाओं में से खोलो और धरती पे भेजो, ठीक है, दैट इज डिसेंट ऑफ गंगा, राइट। नेक्स्ट इज साहित्य अकेडमी अवार्ड, ठीक है बच्चों, अब ज़्यादा कुछ बचा नहीं है, अपन एक काम करते हैं, ठीक है, कि अब एक काम करते हैं अपन, ये सारी पीपीटी अभी मैं आपको दे देता हूँ, ठीक है, तो आप उसमें से रिवाइज कर लेना और जितने हो गए आई थिंक 50 प्लस टॉपिक्स हैज़ बिन डन या फिर 40 प्लस टॉपिक हैज़ बिन डन, राइट। बाकी आप क्या कर लेना, बाकी रिवाइज कर लेना, राइट। कोई प्रॉब्लम होती है तो आप पूछ लीजिएगा। अब देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है कि मैं थोड़ा सा पर्सनल लाइफ में बिजी हूँ, तो अप्रॉक्सीमेटली 10 डेज का लीव मैं आपसे दे रहा हूँ, ठीक है, 10 दिन का
उसके बाद वापस से अपन साइंस टेक क्लास स्टार्ट कर देंगे, डोंट वरी। और जब 10-12 दिन बाद आएंगे तो बहुत अच्छे अच्छे कोर्स लेकर आएंगे। मैं सोच रहा हूँ एक बार तुमको ज्योग्राफी भी अच्छे से पढ़ाई दूँ। ज्योग्राफी का बुक जो है जी सी लियोंग, वो मैं आपको पढ़ा दूँगा। अच्छा, एक कमेंट सेक्शन में लिख देना कि जी सी लियोंग बुक पढ़नी है आपको कि नहीं पढ़नी, ठीक है। जी सी लियोंग बाय देवराज वर्मा, करना है कि नहीं करना, ये बता दीजिएगा। तो मैं इसके ऊपर फिर प्लानिंग करूँ, ठीक है। कमेंट सेक्शन में एक बार लिख कर बता देना, यहाँ पर नहीं, कमेंट सेक्शन, राइट। इस क्लियर? तो आपको एक तो ये बता देना है, ठीक है। 10 डेज कहाँ जा रहे हो? कहीं जा नहीं रहे, है तो यहीं पर, ठीक है, बट पर्सनल वर्क है कुछ, राइट। साइंस टेक और ज्योग्राफी, साइंस टेक तो अपन कंप्लीट करेंगे। मेरे को एक बार ये बता देना कि जी सी लियोंग आपको पढ़नी है कि नहीं पढ़नी, या फिर आप लोग पहले पढ़ चुके हैं, प्लीज़ लेट मी नो सो दैट आई कैन मेक द वीडियो। अगर आप बोलेंगे तो ही बनाएंगे, ऑन योर डिमांड ओनली वी विल डू, राइट। सो आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। एनी डाउट्स यू कैन आस्क मी। हाँ, 1.5 ईयर, अरे हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात तो बताना ही भूल गए आप लोगों को, ये सुनिए कि मार्च तक अपन ने कर लिया है, ठीक है। मार्च तक अपन ने करंट अफेयर कर लिया, सॉरी, मई तक अपन ने करंट अफेयर कर लिया। अब जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर, ठीक है। 1.5 ईयर करंट अफेयर्स कंटिन्यू करेंगे अपन, नाम ये लिख देंगे 1.5 ईयर करंट अफेयर्स, जून से लेकर सेप्टेम्बर, 8 सेकेंड, जून से सितंबर अपन, ठीक है। अब क्लियर है, ठीक है। शबनम, आपने सही गैस करा, ठीक है, बाकी लोग देख ले, शबनम ने जो सही गैस करा। आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन। जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर भी करवा देंगे, डोंट यू वरी। दैट्स ऑल फॉर टुडेज क्लास, थैंक यू सो मच, बाय बाय, टेक केयर, और मिलते हैं ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आपको कोर्सेज लेकर आते हैं, मौसम कोर्सेज कराएंगे, जीसी लॉन्ग पढ़नी है या फिर आपको कोई और बुक पढ़नी है तो वो भी लिख सकते हैं कमेंट सेक्शन, जो भी कमेंट सेक्शन के बाद आपका फोटो डिस्क क्लास। रमेश शर्मा भी है, सॉरी, तो फॉरमी की बुक बहुत सारे लोग बोलते हैं, करा दीजिए वाली बुक भी करा देंगे। हर्ष फॉरमी, रमेश सिंह वो करवानी है या फिर जिसकी लॉन्ग करवानी है, क्योंकि बिपिन चंद्रा मैं करा ही चुका हूँ। मैं सोच रहा हूँ कि बुक पे एक बार कंसंट्रेट करके तुमको पढ़ा दूँ सब, दैट्स ऑल फॉर टुडेज क्लास।